you on behalf of our Pusa Road CP Study Circle on today's webinar on how to read and interpret DTA and issued in 15 CACB. And on this subject, our authority on this subject, Regional Council Member and again re-elected Regional Council Member, CA Nitin Kanwarji is with us. I welcome you, sir. Welcome, Nitin ji. He is a fantastic speaker on the subject, having the command over the subject. I also welcome Sunil Dhamija ji, Anil Kumar Srivastav ji, Hemant Pava ji. As there is no need to introduce him, he is a very well known in CA fraternity. I also got a chance to work with him in Regional Council Member during 2016-19. And but it is still my duty to introduce him very briefly. CA Nitin Kanwarji is a managing partner of AJKR and Associate, one of the leading chartered accountancy firm in India, with the office in Gurgaon, New Delhi, and Daryaganj. His field of specialization is direct taxes and especially international taxation. He has handled matters of clients from diverse industries and has represented them before various authorities. CA Nitin Kanwarji received his bachelor degree in commerce with honors from Ramjas College, Delhi University, and also completed his law from Delhi University. He is currently a fellow member of ICAI and holds a certificate of international taxation. He has been instrumental in building the international tax practice of AJKR and Associates. His depth knowledge in international tax matter, foreign exchange regulations, and transfer pricing has allowed him to successfully advise multinational companies on a host of issues like FDI policy, entry strategy, setting up offices in India, cross-border tax structuring, transfer pricing, merger and acquisition, inbound investment structuring, tax controversy matters, and other regulatory matters. He has an excellent blend of experience. He is an independent and specialized provider of expert transfer pricing, tax valuation consultancy services, corporate matters, etc. to his foreign clients headquartered in Denmark, Thailand, German, Japan, Belgium, US, etc. Besides advising top multinational client, CA Nitin Kanwarji is a regular speaker at International Taxation PMLA Benami Act, PMGKY Scheme, Income Competition Disclosure Standard, ICDS. He regularly travels to different cities like Simla, Amritsar, Bhatinda, Panipat, Sonipat, Karnal, Rohtak, Faridabad, New Delhi, and other various prominent study circle of ICAI to speak on international tax, Benami Act, PMGKY, ICDS, and transfer pricing. All in, sir, in northern region. सारी नॉर्दर्न रीजन में ट्रेवल करते हो सर? नॉर्दर्न रीजन में नहीं, आई वेंट टू उदयपुर आल्सो सर, उदयपुर आल्सो, इंदौर आल्सो. हां ये मेरे को मालूम है कि ऑन नॉर्दर्न इंडिया में ज्यादा जाते हो आप. ही एक्टिवली एंगेज इन राइटिंग वेरियस आर्टिकल्स लिटरेचर एटसेट्रा एंड आल्सो हैज वन बेस्ट कंट्रीब्यूटर ऑफ आर्टिकल इन न्यूज़लेटर ऑफ एनआईआरसी ऑफ आईसीआई इन 2007. ही स्पेशलाइजेस इन प्रोवाइडिंग स्पेशलाइज्ड सॉल्यूशन टू मल्टीनेशनल in international taxation on various matter. This is the brief profile of today's our brother CA Nitin Kanwarji. Today's topic, you know very well that how to read and interpret the DTA and issued in 15 CACB. We will also discuss that how much dollar we can send in a year, or which the form is required, and which money after paying the tax or before tax, which money we can send. So with this, I once again welcome you, Nitin bhai, and over to you, sir. First of all, I just want to thank Rajesh bhai from the core of my heart. He's also my big brother, बड़े भाई की तरह है, और पिछले 3 साल 16 19 उन्होंने बहुत कुछ सिखाया है कैसे बात करनी है. क्योंकि जब स्टार्टिंग में जब आरसी में आया तो कई बार क्या हो रहा है कि आप ऑफिस से उठ के आते हो, यू गो टू आरसी, तो पता लगता है कि बात करने का ढंग, बोलने का ढंग, चीजी से कैसे बात करनी है, कब क्या बात करनी है, ये सारी जितनी वैचारिकपन जो बात थी और व्यवहारिक था, सारा राजेश भैया ने 3 साल में बहुत कुछ सिखाया, और कोशिश है मैं उसको अगले 3 सालों में कंटिन्यू कर रहा हूँ. नाउ हैविंग सेड दैट, राजेश भैया हैज रादर मुझे एक अपॉर्चुनिटी थी टू स्पीक ऑन दिस सब्जेक्ट. द सब्जेक्ट इज वेरी क्लोज टू मी. व्हाई इट इज सो? बिकॉज
मेरी स्टार्टिंग जब एज अ स्पीकर बोलने की हुई थी दैट इज ओनली फ्रॉम इंटरनेशनल. आज की डेट में दो आई एम स्पीकिंग ऑन ऑलमोस्ट एवरी सब्जेक्ट, टू नेम अ सब्जेक्ट आई एम स्पीकिंग अप डे आफ्टर टुमारो आई एम स्पीकिंग ऑन बेसिकली ऑन 9B एंड 45-4. तो अलग अलग सब्जेक्ट 148 147 में अभी मैंने 7 घंटे का एक इस सिर्फ 148 सिर्फ 7 घंटे बोला दो दिन के अंदर लगातार के अंदर आई स्पोकन ऑलमोस्ट ऑन एवरी लेवल. बट दिस इज माय मेन टॉपिक जिससे मैंने एक्चुअली बोलना शुरू किया. और आई ऑलवेज बिलीव दैट ये पर्टिकुलर सब्जेक्ट कुछ ऐसा है कि सर कमाने के लिए बहुत कुछ है. वो इसलिए मैं कह रहा हूँ आपको कि आज 148 की बात करूँ तो हेमंत पावा जी भी करीबन 2-3 घंटे 4 घंटे बोल लेंगे, तमेजा साहब भी बोल देंगे, अनिल कुमार श्रीवास्तव जी भी बोल देंगे, राजेश जी भी बोल देंगे. पर इंटर मैं कह रहा हूँ सारे के सारे प्रैक्टिस करते हैं. श्रीवास्तव जी हिमसेल्फ इज अ टाइकून, मैं जस्ट एग्जांपल समझाने के लिए नाम दे रहा हूँ. तो मुझे बताया कि सारे के सारे यहाँ पे जो लोग बैठे हैं मुझसे फार फार बेटर है. पर मेरा सिर्फ कहने का पर्पज ये है कि इंटरनेशनल टैक्सेशन में जो सेक्शन पढ़ने हैं बहुत कम पढ़ने हैं आपने, राइट. कोशिश ये करनी है आपने कुछ कम सेक्शन पढ़ने हैं, और कम कुछ सेक्शनों की वजह से जो कमाई है कमाई बहुत ज्यादा है. नाउ आज जो मैंने टॉपिक लिया है दैट इज हाउ टू रीड एंड इंटरप्रेट टेक्स्ट पीटी. और राजीव भैया का सुबह फोन भी आया था, नितिन यार 15CA 15CP पे हमारे यहाँ ज्यादा क्वेश्चन आते हैं तो उस पर और ध्यान देना तुमने. तो हम मैंने so what we did is करीबन 1.25 से 1.5 घंटा I will devote in this thing. Why it is so? क्योंकि जब तक मुझे DTAA समझ में नहीं आएगा तब तक मुझे ये समझ में नहीं आएगा कि रॉयल्टी और FTS किसे कहते हैं, इंटरेस्ट कैसे कहते हैं, कब मैं इंटरेस्ट का आर्टिकल DTAA में यूज करूंगा, कब मैं मेरा परमानेंट सब्सक्रिप्शन बनेगा नहीं बनेगा. प्लस हाथ के हाथ मैंने जो टॉपिक में एक चीज ऐड करी है, इन स्पाइट ऑफ डिस्कसिंग ओनली रॉयल्टी ओनली FTS मैंने कोशिशें करी है विद एग्जाम्पल्स कि इंडियन कंटेक्स्ट में देयर कुड बी अ पॉसिबिलिटी ट्रीटी टू ट्रीटी में जमीन आसमान का फर्क पड़ सकता है. जैसे मैं एग्जांपल दूं कि अगर मान लीजिए आपने एक पर्टिकुलर केस लॉ पढ़ा रिलेटिंग टू से इंडिया यूके ट्रीटी इंडिया यूएस ट्रीटी. अब इन ट्रीटीज में अगर FTS की बात करूं तो वहां पे मेक अवेलेबल क्लॉज है. अभी मैं समझाऊंगा मेक अवेलेबल क्लॉज क्या है. पर बहुत सारी ट्रीटीज मोर देन 90% ट्रीटी में मेक अवेलेबल क्लॉज ही नहीं. तो व्हाट आई वांट टू से देयर कुड बी एन नंबर ऑफ डिफरेंसेस बिटवीन द वर्डिंग्स ऑफ द ट्रीटी. और जब आपको ट्रीटी को इंटरप्रेट करना है तो ट्रीटी की जो स्पेसिफिक लैंग्वेज है उसको इंटरप्रेट करना है. उसमें मैंने हर आर्टिकल में कुछ ना कुछ इशू क्रिएट मैंने करके बताए सो दैट मैं आपको बोलूं कि पता लगा आपको किसी ने कोई डिसीजन बताया, पता लगा आपके यहाँ कोई स्पीकर आया. सर सर आप म्यूट हो गए सर, नितिन भाई म्यूट हो गए. जी सर आपने अपने आप से पढ़ लिया, अब पता लगा वो दैट इज रिलेशन टू इंडिया यूए ट्रीटी. अब आपके पास यूके का केस आता है, आपके पास यूएस का केस आता है, ये जरूरी नहीं है वो इंडिया यूई वाला जो पर्टिकुलर केस लॉ है वो आपके यूके या फिर यूएस में भी लगेगा. तो मैं आपको कुछ एग्जांपल्स देके समझाऊंगा सो दैट मेरा पर्पस ये है सर ट्रीटी को पढ़ना शुरू करें, ट्रीटी की स्पेसिफिक लैंग्वेज पढ़ने की कोशिश करें और उसकी लैंग्वेज में और देयर कुड बी अ पॉसिबिलिटी जो केस लॉ आप रेफर कर रहे हैं उसकी लैंग्वेज में जमीन आसमान का फर्क हो सकता है. पता लगा कोई चीज है ही नहीं उस पर्टिकुलर आर्टिकल में और आप पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, दैट इज बैड इन लॉ. Right, sir. No. Sir, allow me to start my screen. Sir. Is it visible, sir? Yes, sir. So, sir, आज जब हम start करेंगे, this is a glossary. Act, AO, CBDT, Central Government, DTAA, FTS. This is a glossary which मैंने use किया होगा. Now, आज जो हमारा target है वो पढ़ के हो रहे हैं. सर आज हम बात करते हैं 195(6) के अंदर एक सर्टिफिकेट इशू करना पड़ता है 15CA 15CB या फिर 15CA का पार्ट ए या पार्ट बी या फिर पार्ट डी. तो क्वेश्चन ये उठता है मान लीजिए SSC को वो इशू करना था और 195(6) में इशू नहीं किया तो सबसे पहला दिमाग में क्वेश्चन आएगा नितिन भाई क्या कोई पेनल्टी है. यस अब पेनल्टी हो गई है दैट इज 271(I) 1,00,000 की पेनल्टी है सर. और प्लीज नोट कर लीजिए हम 1,00,000 की पेनल्टी की बात करते हैं इट इज पर सर्टिफिकेट. अब मान लीजिए राजेश भाई का जो क्लाइंट है उसने करीबन 5 सर्टिफिकेट इशू करने हैं. अब राजेश भाई एक सर्टिफिकेट के मान लीजिए 10,000 रुपए चार्ज करते हैं, वो कहता है यार एक या फिर 20 सर्टिफिकेट इशू करने हैं. तो ऐसे केस में अगर 10,000 के हिसाब से मान लीजिए 2,00,000 रुपए लेते हैं, वो कहता है यार मैं सर्टिफिकेट इशू नहीं कराता मेरे को तो 1,00,000 की पेनल्टी लगी. आंसर इज नो सर टेक माई वर्ड्स 1,00,000 × 20 बचा रहा है वो 2,00,000 रुपए पर पेनल्टी लगी 20,00,000 रुपए की. अब साथ के साथ मान लीजिए वॉट अबाउट चार्ट अकाउंटेंट हू इज इशूइंग 15CB तो प्लीज नोट कर लें अगर आपने 15CB इशू किया और ऐसे केस में जो उसमें फैक्ट्स हैं दैट इज मटेरियली इनकरेक्ट. लेट अस से एग्जांपल सर आपको TRC नहीं मिला लेकिन आपने बोला मेरे को TRC मिला था. सर मान लीजिए एक साफ साफ लिखा हुआ है ये पर्टिकुलर आर्टिकल सर FTS क्लॉज में आता है, आप बोलते हो भाई ये तो बिजनेस इनकम है
और आपके पास कोई सब्सटैंशिएट करने के लिए कोई केस लॉ नहीं है सर, टेक माय वर्ड्स, अब 10,000 रुपए की पेनल्टी है 271J पे। और आप प्लीज नोट कर ले, जब 271J की पेनल्टी लगेगी तो वो 271J की सिर्फ पेनल्टी नहीं है, इट इज अमाउंट टू प्रोफेशनल नेग्लिजेंस, और डिस्ट्रिक्ट कमिटी आपकी तैयार बैठी हुई है टू इशू अ नोटिस टू यू। और प्लीज एक बात को नोट कर लें, पहले आप 2-3 साल लगते थे, अभी आपके टाइम राजेश जी तो आहूजा साहब को बहुत बार बुलाते हैं, और आहूजा साहब ने बहुत बार बार सबको समझाया सर 360 डिग्री बन रहा है, 360 डिग्री के अंदर दिस इज ऑल्सो वन ऑफ द टूल। अब सर्टिफिकेट्स सर 2-3 महीने में लोग ये चेक कर पा रहे हैं, और ये देगा आइडेंटिफाइंग कि कौन से सर्टिफिकेट गलत आ रहे हैं, जो सर्टिफिकेट गलत आ रहे हैं उनके खिलाफ नोटिस इशू किए जा रहे हैं इवन अ चार्ट अकाउंटेंट। अब ये तो नेगेटिव आउटलुक हो गया, अगर पॉजिटिव आउटलुक की बात करूं मैं, क्यों पढ़ा आज क्यों सेमिनार हो रहा है, तो प्लीज नोट कर लें सर देयर इज अ बेनिफिट ऑफ DTAA। मैं आपको जब हम एक्ट विजवेस DTA की बात करेंगे यू विल कम टू नो बहुत सारे बेनिफिट है DTAA के अंदर जहां पे इनकम टैक्सेबल नहीं होती। तो व्हाट इज गोइंग टू हैपन, अगर आप अच्छे पैसे कमाना चाहते हैं और DTA में आपकी अच्छी कमांड है तो आप एग्रीमेंट ड्राफ्टिंग कर सकते हैं फॉर इनबाउंड एंड आउटबाउंड, राइट, इससे आपकी अपॉर्चुनिटीज ज्यादा इंक्रीज हो जाएंगी और प्रोफेशनल डेवलपमेंट भी होगा। नाउ सो बिफोर गोइंग टू DTAA, क्योंकि नॉर्मली क्या है, जैसे आज राजेश जी को अगर अपने घर पे जाना है तो एक मान लीजिए घर घर पे बाकी फैमिली मेंबर बाहर गए हुए हैं, से बाकी बिहारी गए हुए हैं, अब राजेश जी दिल्ली में है तो ऑफिस वाले ताला लगा के जाएंगे तो एक चाबी राजेश जी के पास होगी। तो क्वेश्चन ये उठता है, अगर राजेश जी का घर एक DTAA है, डबल टेंशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट है, तो वो कौन सी चाबी है जिससे वो अपने घर में घुस पाएंगे? तो DTAA की चाबी क्या है? TRC, टैक्स रेजिडेंस सर्टिफिकेट। तो व्हाट आई वांट टू से सर, TRC अगर आपके पास नहीं है, दो कुछ चीजें और हैं जो इन डिफरेंट ओपिनियन है वो भी मैं आपको समझाऊंगा, पर आज की डेट में आप प्रैक्टिकली पर्पस ये समझ लें सर, अगर आपके पास TRC नहीं है आप DTAA नहीं पढ़ सकते। अब क्वेश्चन उठता है ये TRC क्या चीज है सर? 2009 में आपको याद होगा, 2009 में पहली बार 15CA 15CB का कॉन्सेप्ट आया। अब होता क्या था, राजेश जी का मैं मान लीजिए क्लाइंट था, अब मैंने 2009 में राजेश जी को एक बिल रेज किया, बिल भेजा कि सर ये यूएसए का बिल है, प्लीज एक 15CA 15CB इशू कर दे। अब राजेश जी ने सर अपना इंडिया यूएस ट्रीटी पढ़ी और बोला नितिन इसमें 20% TDS कटेगा। मैंने कहा सर बिल वापसी भेज दीजिए, इन्होंने बिल वापसी भेज दिया। 15 दिन बाद मैंने उस पर मॉरिशियस का पीओ बॉक्स डाला, बाकी चीजें सेम और बिल भेज दिया। अब 2009 में TRC का कोई कंसेप्ट नहीं था, अब ऐसे केस में उन्होंने बोला मॉरिशियस का एड्रेस है तो इंडिया मॉरिशियस ट्रीटी पढ़ ली, और अगर मान लीजिए वो FTS आर्टिकल है तो FTS आर्टिकल इज मिसिंग इन मॉरिशियस, तो उन्होंने बोला यार इनकम टैक्सेबल नहीं होगी। तो व्हाट इज गोइंग टू हैपन सर, क्योंकि TRC का कंसेप्ट नहीं था, हम वहां के एड्रेस जो बिल पे जो एड्रेस आता था उस एड्रेस को देख के हम ये चेक कर पा रहे थे कि 15CA 15CB में हम कौन सी कंट्री का DTAA पड़े, दैट इज नथिंग बट अ TT अब्यूज। अब इंडियन कंटेक्स्ट की बात कर रहा हूं सर, 2012 में पहली बार TRC का कंसेप्ट लेके आए, पर उस टाइम पे गवर्नमेंट से गलती हो गई, गवर्नमेंट ने क्या बोला कि ये मेरा मैंडेट है फॉर TRC, आप अपनी अपनी कंट्री में बोलिए कि भैया इस मैंडेट के हिसाब से TRC देना शुरू कर दें। अब प्लीज नोट करें सर, ये मैंडेट है इंडियन गवर्नमेंट का सर, स्पेन गवर्नमेंट, जर्मन गवर्नमेंट या फिर रशियन गवर्नमेंट इंडियन गवर्नमेंट के मैंडेट के हिसाब से TRC क्यों देगा, वो तो अपने रूल्स के हिसाब से देगा। तो ऐसे केस में उनको एक साल लग गया इंडिया को ये समझने के लिए कि सर ये मेरे मैंडेट के हिसाब से नहीं देंगे। 2013 में उन्होंने एक नोटिफिकेशन निकाला और बोला ये 6 चीजें, क्या चीज, स्टेटस, पैन नंबर, नेशनलिटी, टैक्स पेयर, टैक्स आइडेंटिफिकेशन नंबर, जो अगर उस नॉन रेजिडेंट का उस जैसे हमारे यहाँ पैन नंबर होता है वैसे टैक्स आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है से इन US, UK, व्हाटएवर द कंट्री इट इज, पीरियड और फिर एड्रेस। अगर ये 6 चीजें आपकी TRC में लिखी है तो ठीक, अगर जो चीज आपकी TRC में मेंशन नहीं है बिकॉज वो अपने रूल्स के साथ मेंशन कर रहे हैं, तो ऐसे केस में वो जो TRC है दैट शुड बी अकंपनीड बाय फॉर्म 10F, उस फॉर्म 10F में आपने वो चीजें लिखनी है जो TRC में नहीं लिखी। लेट अस एग्जांपल, मान लीजिए एड्रेस इज नॉट मेंशन, अगर एड्रेस नहीं लिखा है तो आपको फॉर्म 10F में एड्रेस लिखना है। आपका मान लीजिए पैन नंबर, वो पैन नंबर ऑफिस बात नहीं लिख के देगा, तो अगर पैन नंबर इशूड है तो पैन नंबर को भी 10F में लिखना है। एक बात और सर, जो TRC में लिखा हुआ है उसके लिए प्रूफ की कोई जरूरत नहीं है, आपको उसको सब्सटैंशिएट करने की जरूरत नहीं है, बट जो आप फॉर्म 10F में लिखेंगे उसको सब्सटैंशिएट करने की जरूरत है। तो जैसे आपका एड्रेस है तो एड्रेस में आप पासपोर्ट की कॉपी दें या बैंक अकाउंट की कॉपी दें जहां पे आपका एड्रेस लिखा हो, अगर पैन नंबर है तो पैन नंबर की लेटर की कॉपी, दैट शुड बी मेंशन्ड। व्हाट आई वांट टू से, व्हाट इज रिटन इन 10F सर, वो कॉपी होना उसका, उसको सब्सटैंशिएट जरूर करेंगे
जो टीआरसी में लिखा है उसे सब्सटेंशिएट करने की जरूरत नहीं है। नाउ अब एक क्वेश्चन दिमाग में उठता है कि सबको ठीक है ये पीरियड जो लिखा हुआ है व्हाई द पीरियड वाज रिटर्न, तो प्लीज नोट करें सर मेरा टैक्सेशन ईयर जो फाइनेंशियल ईयर या फिर असेसमेंट ईयर कहते हैं फॉर इंडिया इट इज 1 अप्रैल से 31 मार्च। अगर मैं ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड की बात करूं तो 1 जुलाई से लेकर 30 जून। अगर मैं यूएसए कैनेडा और सिंगापुर की बात करूं तो वहां पे है 1 जनवरी से लेकर 31 दिसंबर। तो प्लीज नोट करें सर टैक्सेशन पीरियड टैक्स पीरियड या टैक्स ईयर हर कंट्री का अपने अपने हिसाब से है। तो इसका मतलब जो टीआरसी इशू किया जाएगा मान लीजिए सिंगापुर ने इशू किया तो वो उस साल में जब 1 जनवरी से एप्लीकेबल है 31 दिसंबर को वो खत्म हो जाएगा। अब क्वेश्चन ये उठता है कि नितिन भाई अगर अगर टीआरसी क्या 2 कंट्री इशू कर सकती है? सर आंसर इज मे बी यस, पॉसिबिलिटी यस है। लेट अस टेक एग्जांपल, धमेजा साहब का क्लाइंट है वो यूएस का सिटीजन है और साथ के साथ क्योंकि पेंडेमिक और ये प्रॉब्लम बहुत ज्यादा पड़ेगी पेंडेमिक में और मैं आर्टिकल 4 को भी थोड़ा सा डीपली स्टडी करूंगा क्योंकि पेंडेमिक में आपके पास बहुत सारे केस ऐसे आने वाले हैं जहां पे आप बोलोगे कि सर मेरा जो क्लाइंट है वो तो यूएसए का सिटीजन है या फिर दो कंट्री में रेजिडेंट हो रहा है। अब ऐसे केस में क्या उसकी इनकम टैक्सेबल होगी नहीं होगी, क्या इंडिया में वर्ल्ड वाइड इनकम पर टैक्सेशन देना नहीं पड़ेगा देगा पड़ेगा, क्या वो नॉन रेजिडेंट बन सकता है नहीं बन सकता, इस तरह के बहुत सारे क्वेश्चन आपको उठेंगे। अब मान लीजिए धमेजा साहब का एक क्लाइंट है वो यूएसए का सिटीजन है बट ड्यू टू पेंडेमिक ही स्टेइंग इन इंडिया। अब इंडिया आज की डेट में नंबर ऑफ डेज के हिसाब से बात करता है, जब वो नंबर ऑफ डेज की बात करता है तो व्हाट आई वांट टू से, अब ऐसे केस में यूएसए बोल रहा है सिटीजन पे टैक्सेशन और वेयर एज इंडिया क्या बोल रहा है सर क्या बोल रहा है सर नंबर ऑफ डेज के हिसाब से। तो मान लीजिए वो 300 दिन इंडिया में रह गया और ऐसे केस के अंदर ही हैज बिकम अ रेजिडेंट ऑफ यूएस आल्सो एंड रेजिडेंट ऑफ इंडिया आल्सो। अब क्वेश्चन ये उठता है क्या अगर मुझे इंडिया मॉरिशस ट्रीटी पढ़नी है तो क्या मैं इंडिया का टीआरसी इशू कर लूं और अगर यूएसए यूके पढ़नी है क्या यूएसए का पढ़ लूं? आंसर इज नो सर, एक पर्टिकुलर पीरियड का सर एक ही टीआरसी चलेगा। तो व्हाट आई वांट टू से इधर आप उस पीरियड के लिए यूएसए के रेजिडेंट रहेंगे या इंडिया के रहेंगे। तो इसका मतलब जब मैं आर्टिकल 42 अभी आर्टिकल 4 जब पढ़ेंगे तो मैं बताऊंगा जब आर्टिकल 42 इफ आई एम इंडिविजुअल और 43 अगर मैं अदर इंडिविजुअल हूंगा तो एक टीआरसी कैंसिल हो जाएगा, आप दोनों टीआरसी को अलग अलग यूज नहीं कर सकते फॉर पर्टिकुलर पीरियड। अगला क्वेश्चन दिमाग में आता है लेकिन यार टीआरसी किस पीरियड का लेना है, डेट ऑफ क्रेडिट और पेड। अच्छा बिफोर गोइंग ऑन दैट 2-3 चीजें आपको इंपॉर्टेंट है वो बता दूं मैं आपको, वर्ल्ड वाइड इनकम में टैक्सेशन होता सॉरी ओवरऑल वर्ल्ड में टैक्सेशन कैसे होता है। सर एक तो कंसेप्ट है वर्ल्ड वाइड इनकम टैक्सेशन का जैसे हमारे इंडिया में होता है, इंडिया बोलता भाई तू अगर राजेश जी आर ओ आ रहे हैं इनकी वर्ल्ड वाइड इंडिया में टैक्सेबल टैक्सेशन होगा राइट। एक होता है सर मान लीजिए टेरिटोरियल बेस ऑफ टैक्सेशन, जैसे मैं एग्जांपल देता हूं आपके बहुत सारे क्लाइंट 2019 से पहले, 19 के बाद तो बहुत सारी कंपनियां बन गई, 19 से पहले क्योंकि मैं 19 पहले से बोल रहा हूं सर हांगकांग में ट्रीटी वॉज साइंड इन 2018 और इट हैज बीन नोटिफाइड इन 2019। सर ट्रीटी ना होना एक अपने आप में एक डीमेरिट है, उसके बावजूद आपके बहुत सारे क्लाइंट सर हांगकांग में कमी बनाते थे 2016 में 2017 में, ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि हांगकांग इज कॉल्ड एज टेरिटोरियल बेस ऑफ टैक्सेशन। लेट अस एग्जांपल मान लीजिए ये पर्टिकुलर जगह जहां पे बैठा हुआ हूं ये हांगकांग है और राजेश जी यहीं पे बैठे हुए हैं, मैं राजेश जी के साथ कोई धंधा कर रहा हूं कोई बिजनेस कर रहा हूं दैट इज टैक्सेबल इन हांगकांग टेरिटोरियल बेस ऑफ टैक्सेशन। बट मान लीजिए मेरे घर के बाहर जो एरिया है दैट इज आउटसाइड हांगकांग और मैंने अगर आउटसाइड हांगकांग कोई धंधा किया तो ऐसे केस के अंदर दैट इनकम जो मैं वो इनकम कमाऊंगा क्योंकि मैं हांगकांग का रेजिडेंट हूं That will not be taxable in Hong Kong. तो ऐसे केस के अंदर सर जो बाहर की इनकम है आउटसाइड जो हांगकांग की इनकम हांगकांग में टैक्सेबल नहीं होती। The same is the case of Singapore. Singapore is same as Hong Kong, but to a limited extent. Singapore में जो सिंगापुर में आप पैसे कमाएंगे टैक्सेबल होगा बट सिंगापुर से जो बाहर पैसे कमाएंगे वो टैक्सेबल तभी होगा जब पैसे आप सिंगापुर में लेके आएंगे। तो what I want to say, अगर आप पैसे सिंगापुर में नहीं लेके आए तो ऐसे केस में सर सिंगापुर में टैक्सेशन नहीं होगा। इसीलिए मैं आपको एक बात नोट करा रहा हूं, वो डायरी में नोट कर लें, इंडिया सिंगापुर ट्रीटी, और मैं इसलिए बोल रहा हूं बिकॉज कभी भी कोई कंट्री अगर मान लीजिए कोई ट्रेडिंग कर रहा है चाहे आप माइक्रोसॉफ्ट की बात कर लें या कुछ भी बात कर लें, सबसे पहले अगर एशिया में हब बनाते हैं दे ऑलवेज मेंटेन अ हब इन सिंगापुर। अब ऐसे केस के अंदर प्लीज नोट कर लें अगर पैसे आप सिंगापुर के अलावा किसी और कंट्री भेज रहे हैं, बिल तो आया आपका सिंगापुर से पर आप पेमेंट भेज रहे हैं मॉरिशस, आप पेमेंट भेज रहे हैं से दुबई या फिर नीदरलैंड, टेक माय वर्ड्स सर आर्टिकल 24 बोलता है इस ट्रीटी की एप्लीकेबिलिटी नहीं होगी। क्यों? क्योंकि इंडिया बोलता है आप तो टैक्स लोगे नहीं क्योंकि सिंगापुर में तो पैसे जा नहीं रहे और साथ के साथ
इंडिया बोल रहा भाई तू मुझे टैक्स नहीं देगा, बोले ये नहीं चलेगा। अगर मैं पैसे सिंगापुर में नहीं भेज रहा तो ऐसे केस में क्या होगा सर? सर इस ट्रीटी की एप्लीकेबिलिटी नहीं होगी। तो देयर इज सम एक्सेप्शन, मैं अगर आर्टिकल 8 में आऊंगा तो आपको समझाऊंगा कुछ एक्सेप्शन भी है इस आर्टिकल 24 के, बट आप ये मान के चल रहे जो आपके थिल 9 है, अगर वो पैसे आप सिंगापुर नहीं भेज रहे कहीं और भेज रहे हैं तो इंडिया सिंगापुर ट्रीटी की एप्लीकेबिलिटी नहीं होगी, इवन दो आपके पास टीआरसी है। नाउ अब जब मैं इस क्वेश्चन पे आता हूं कि भैया टीआरसी किस पीरियड का लेना है, क्या डेट ऑफ क्रेडिट और पेड, तो प्लीज नोट कर ले थंब रूल क्या है कि भैया जिस साल आप पेमेंट क्रेडिट और पेड विचेवर इज अर्लियर, टीडीएस कब काटते हैं आप, क्रेडिट और पेड विचेवर इज अर्लियर। बट सर ऑलमोस्ट 50% टीटी की बात करो, 50% टीटी में आर्टिकल 10 11 12 नोट कर ले भैया, 10 11 12 डिविडेंड इंटरेस्ट रॉयल्टी एंड एफटीएस, इसमें करीबन 50% टीटी में कुछ ऐसे लिखा होता है सर, मैं रॉयल्टी पढ़ के बता रहा हूं, आर्टिकल 12 रॉयल्टी अराइजिंग इन अ कॉन्ट्रैक्टिंग स्टेट एंड पेड टू द रेजिडेंट ऑफ अदर कॉन्ट्रैक्टिंग स्टेट शैल बी टैक्सेबल इन रेजिडेंट स्टेट, मतलब रॉयल्टी अराइजिंग बट पेड ऑल्सो वो टैक्सेबल होगी रेजिडेंट स्टेट। और सोर्स कंट्री जैसे इंडिया अगर पेमेंट कर रहा है तो इंडिया के लिए बोलता है हाउएवर सच रॉयल्टीज मे ऑल्सो बी टैक्स इन विच दे अराइज। तो सर ऊपर जब पहले वाले पैराग्राफ में लिखाओ अराइजिंग एंड पेड, दो कंडीशन लिखी हो अराइजिंग एंड पेड, और साथ के साथ नीचे लिखाओ हाउएवर सच रॉयल्टीज, तो इसका मतलब टीडीएस की लाइबिलिटी कब होनी है, टीडीएस की लाइबिलिटी कटेगी सर पेड बेसिस पे, क्रेडिट बेसिस पे नहीं। अब आपका क्वेश्चन ये आएगा नितिन भाई मैं क्रेडिट बेसिस पे काट लूंगा तो क्या होगा? सर प्लीज नोट कर ले सर, जब ट्रीटी का बेनिफिट मिलता है, जब क्योंकि आपको टैक्स रेट लेना है, अगर मान लीजिए राजेश भाई यूएसए बैठे हुए उन्होंने मेरा टीडीएस काट लिया तो मुझे क्रेडिट इंडिया में चाहिए, तो रेजिडेंट कंट्री टैक्स का क्रेडिट देती है। तो प्लीज नोट कर ले आर्टिकल 23 बोलता है कि भैया मैं उसी क्रेडिट टैक्स का बेनिफिट दूंगा जो कटेगा एज पर द टर्म्स ऑफ द टीटी। अगर कोई चीज एज पर द टर्म्स ऑफ द टीटी नहीं कटा तो सर आपको बेनिफिट नहीं मिलेगा। मैं एग्जांपल देके बताता हूं, लेट अस से एग्जांपल हाइपोथेटिकली सर मैं यूएस या फिर सिंगापुर की बात करता हूं, मान लीजिए सर बिल रेज हुआ नवंबर में और पेमेंट हुई फरवरी या मार्च में, सर बिल रेज हुआ नवंबर में पर पेमेंट करी आपने फरवरी मार्च में, और वहां पे अगर आप इंडिया यू सिटी पढ़े तो आर्टिकल 12 में इसी तरह की बात की हुई है जैसे मैंने पढ़ के बताया। अब इससे क्या होगा सर, व्हाट इज गोइंग टू हैपन सर, ऐसे केस में अगर आपने नवंबर में टीडीएस काट लिया उनका फाइनेंशियल ईयर पुराने वाला है, जबकि इनको टीडीएस का क्रेडिट कब मिलना चाहिए था, अगले साल में, तो आर्टिकल 23 में सर वो आपको क्रेडिट देने नहीं देगा और इसलिए वो व्यक्ति आपको टीडीएस काटने नहीं देगा। दूसरी बात सर, व्हाट यू डू इफ टीआरसी इज इन डिफरेंट लैंग्वेज, मतलब टीआरसी डिफरेंट लैंग्वेज में तो क्या करें, जैसे मैं एग्जांपल देता हूं, राजेश भाई का फोन आया, उन्होंने बोला नितिन यार एक टीआरसी आया समझ में नहीं आ रहा किस लैंग्वेज में, मैंने कहा सऊदी अरेबिया का क्या, कहते हाँ, तो व्हाट हैपेंड जब सऊदी अरेबिया जैसी कंट्री या फिर कुछ और कंट्री जैसी है जो अपनी लैंग्वेज में लिख के देती है। तो प्लीज नोट करें सर, कभी भी कोई फॉरेन डायरेक्टर्स आते हैं कंपनी बनाने आते हैं तो आप क्या करते हैं, आप क्या करते हैं कि भैया मुझे डॉक्यूमेंट को लीगलाइज करके दे दीजिए। अब लीगलाइज कैसे होते हैं सर, आप ये चेक करें सामने वाली कंट्री, सर सामने वाली कंट्री क्या कॉमनवेल्थ कंट्री है या नहीं है, जैसे मान लीजिए जिस कंट्री से वो टीआरसी आया है, क्योंकि आप ट्रांसलेट करेंगे और आपको ये कंफर्म होना चाहिए जो लिखा है वो सेम होना चाहिए। तो ऐसे केस में आप पहले ये चेक करें सामने वाली कंट्री कॉमनवेल्थ है या नहीं, कॉमनवेल्थ क्या है सर, जो कॉमनवेल्थ गेम्स खेलती है और इंडिया के सबसे ज्यादा गोल्ड कॉमनवेल्थ में आते हैं, तो जो कंट्री कॉमनवेल्थ कंट्री कॉमनवेल्थ कंट्री है तो वहां पे नोटरी पब्लिक। मान लीजिए सामने वाली कंट्री कॉमनवेल्थ कंट्री नहीं है बट उसने हेग कन्वेंशन या अपोस्टाइल कन्वेंशन साइन करी हुई है, तो क्या होगा सर, आप ट्रांसलेशन को या तो अपोस्टाइल साइन अपोस्टाइल करा के देंगे। अब मान लीजिए सामने वाली कंट्री ना तो कॉमनवेल्थ कंट्री है ना उसने हेग कन्वेंशन ना अपोस्टाइल कन्वेंशन साइन करी है, तो ऐसे केस में क्या होगा सर, उनके मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस से ठप्पा प्लस इंडियन कॉन्सुलेट से ठप्पा, ये दो चीजें उनके मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस प्लस इंडियन कॉन्सुलेट से सर उस ट्रांसलेशन में ठप्पा लगेगा, तब जाके आपका लीगलाइज टीआरसी आपको ट्रांसलेटेड मिलेगा। अब आपको ये कहना होगा हेमपावा साहब पूछेंगे ना, बोले नितिन यार हम बिल तो रेस करते हैं 5000 रुपए का, तो क्या इस तरह का टीआरसी इशू करने के लिए क्या इतनी कॉस्ट आएगी? तो सर तो मैं ओनली देस बता देता हूँ सर, वैसे तो क्योंकि सिंस वी डू अ लॉट इन इंटरनेशनल टैक्सेशन तो हमें आइडिया हो जाता मोटा मोटा क्या लिखा हुआ है, बट हैविंग सेड दैट सर आप गूगल में डाल के भी कंफर्म कर सकते हैं, पर दैट रिस्क यू हैव टू टेक इट, यू हैव टू बियर इट। व्हाट आई वांट टू से आप गूगल में भी डालेंगे तो भी चीजें सर आज की डेट में गूगल में बहुत सारे सॉफ्टवेयर है जो चीज आपको बन के आपके पास आ जाएगी, पर वो रिस्क पर्टिकुलर रिस्क वो आपको बॉर्न करना पड़ेगा। नाउ अब एक क्वेश्चन आता है कि यार क्या टीआरसी मैंडेटरी है फॉर रीडिंग डीटीडबल ए? सर जजमेंट आई है अभी 2020 में हैदराबाद की, उन्होंने ये बोला है कि अगर अब इस केस में क्या हुआ सर,
नॉन रेजिडेंट ने एक जो ऑस्ट्रेलियन रेजिडेंट था उसने इंडिया में रिटर्न भर दी और ये फाइल करते हुए कि भैया मैं इंडिया ऑस्ट्रेलिया का टीटी का बेनिफिट ले रहा हूं, पर लेकिन टीआरसी कॉपी नहीं थी। अब यहां पे उसने ये बोला सरकमस्टेंशियली ये दिखाया कि सर मैं रेजिडेंट हूं ऑस्ट्रिया कंट्री का। अब ऐसे केस के अंदर पर टीआरसी लेना अपने आप में हरकुलिन टास्क है। दैट वॉज एक्सेप्टेड बाय हैदराबाद ब्रांच ओ हैदराबाद ट्रिब्यूनल। दे सेड हैदराबाद ट्रिब्यूनल सेड कि जहां पे टीआरसी लेना हरकुलिन टास्क हो और जहां पे सरकमस्टेंशियली सर अगर एसएससी ये दिखा सकता हो तो ये ऐसे केस के अंदर कि इज अ रेजिडेंट ऑफ ऑस्ट्रिया तो सर ऐसे केस में सर टीआरसी जरूरी नहीं है। अब एक क्वेश्चन और सर, क्या टीआरसी हर बार लेना है? जैसे मैंने आपको बताया डीडब्ल्यूएल पढ़ना है तो टीआरसी लेना बहुत जरूरी है, तो प्लीज नोट करें सेक्शन 90। ये सर मैं आपको लीगल पॉइंट ऑफ व्यू बता रहा हूं। सेक्शन 90 के 91 बोलता है कि सर आप किसी कंट्री के साथ ट्रीटी साइन कर सकते हैं। तो चार ऑब्जेक्टिव, चार ऑब्जेक्टिव क्या है? पहला क्या है? रिलीफ। दूसरा है अवॉइडेंस ऑफ टैक्सेस। तीसरा क्या है कि सर मान लीजिए आपको एक्सचेंज ऑफ इन्फॉर्मेशन करना है। और चौथा है रिकवरी ऑफ टैक्सेस। फिर से बोल रहा हूं, पहला रिलीफ, दूसरा अवॉइडेंस ऑफ टैक्सेस, फिर है आपका एक्सचेंज ऑफ इन्फॉर्मेशन, और चौथा है सर टैक्सेशन, टैक्स की रिकवरी। मान लीजिए कोई टैक्स चोरी करके भाग गया और उसके एसेट्स बाहर है, तो ऐसे केस में उसके बाहर के एसेट्स को कैसे बेच के इंडिया टैक्स रिकवर करेगा? दैट इज वन ऑफ द ऑब्जेक्टिव। नाउ पर सेक्शन 90 सब्सेक्शन 4 जो बोलता है टीआरसी कंपलसरी है, प्लीज सेक्शन को नोट करें। सर सेक्शन 94 सिर्फ रिलीफ की बात कर रहा है, सर अवॉइडेंस ऑफ टैक्सेस की बात करता ही नहीं। अब आप बोलोगे नितिन भाई अवॉइडेंस ऑफ टैक्सेस में और रिलीफ में फर्क क्या है? सर अवॉइडेंस ऑफ टैक्सेस और रिलीफ में फर्क क्या है? रिलीफ के अंदर हमेशा क्या होता है सर, आप टैक्स पहले पे करते हो और उसके बाद उसका क्रेडिट लेते हो। मैं क्लियर फिर से बोल देता हूं, रिलीफ में क्या होता है सर, पहले आप टैक्सेस पे करते हो फिर उसका रिलीफ लेते हो। और अवॉइडेंस ऑफ टैक्सेस का मतलब ये है कि एज इफ टीडीएस कटना ही नहीं चाहिए। जैसे मान लीजिए मैंने एफटीएस का आर्टिकल बताया, इंडिया यूके टीटी, इंडिया सिंगापुर टीटी, इंडिया ऑस्ट्रेलिया टीटी, इंडिया ऑस्ट्रिया टीटी, इन सब टीटी में लिखा हुआ मेक अवेलेबल क्लॉज। और मेक अवेलेबल क्लॉज के केस में आप क्या बोलते हो कि भैया सिंस जो भैया जो सर्विस है वो मेक अवेलेबल नहीं हुई, वो मुझे आपने सिखाई नहीं कि मुझे कैसे काम करना है, तो ऐसे केस के अंदर टीडीएस कटेगा ही नहीं। तो ऐसे केस में वन कैन टेक अ कॉल कि भैया सेक्शन में सर रिलीफ की बात कर रहा है और अवेयरनेस ऑफ टैक्सेस की बात नहीं कर रहा, तो ऐसे केस में सर टीआरसी कंपलसरी नहीं है। सर मैंने ये जो पॉइंट बताया ना सर, दैट इज मोर ऑफ अ लीगल नेचर। तो प्रैक्टिकली सर मेरी पर्सनल आपसे रिक्वेस्ट है, कोशिश करें डीडब्ल्यूएल जब भी पढ़े सर टीआरसी जरूर लें। ये तब है जब आप कहीं फंस जाओ, राइट सर। अब जब मैं टीटी की बात करता हूं तो सर प्लीज नोट करें, टीटी में नॉर्मली सर नॉर्मली 29 आर्टिकल, 30 आर्टिकल या 31 होते हैं, डिपेंडिंग ऑन एक आधे आर्टिकल कम है या ज्यादा है। पर अगर मैं प्राइमरी बताऊं कि 5 आर्टिकल सर नॉर्मली आर्टिकल 1-5 टॉक्स अबाउट डेफिनेशन की बात करता है, 6-22 बात करता है कि टैक्सेस कैसे डिस्ट्रीब्यूट होने, और देन उसके बाद सर 23 बात करता है कि भैया मेरे को कैसे आपको फॉरन टैक्स रेट कैसे मिलेगा, आर्टिकल 24 बात करता है नॉन डिस्ट्रीब्यूशन क्लॉज, और इस तरह सो एंड सो फोर्थ। उसके बाद तो वी आर कन्फाइंड टू आर्टिकल 24 तक हम बात करेंगे मोटा मोटा आज, और उसमें मुझे जहां तक आज राजेश जी ने बताया कि आई विल ट्राई टू कन्फाइन माई सेल्फ जो 15 CFTCB के लिए बहुत ज्यादा रेलिवेंट हो, आई विल कन्फाइन टू दैट सर। एक बात और बिफोर आई गो फर्दर सर प्लीज एक बात को नोट कर लें कि जो मैं इश्यूज आपको बता रहा हूं और केस लॉज बता रहा हूं, दीज आर नॉट द ओनली इश्यूज इन पर्टिकुलर आर्टिकल। तो जैसे मैं अगर आर्टिकल 5 की बात करूं, परमानेंट एस्टेब्लिशमेंट की बात कर रहा हूं, तो आप नोट कर ले, आप 6 दिन लगातार भी बात करते चले जाएं, परमानेंट एस्टेब्लिशमेंट नहीं खत्म होगा। सर एफटीएस रॉयल्टी, आप 6 दिन लगातार बात करते रहे सर, एफटीएस रॉयल्टी नहीं खत्म होगा। तो कुछ कुछ आर्टिकल ऐसे है वो 3-3, 4-4 घंटे एक एक दिन के हैं, और कुछ कुछ आर्टिकल ऐसे हैं जिनको आप 6 दिन भी पढ़ ले खत्म ना हो पाए। तो व्हाट आई वांट टू से, मैं आपको जो बता रहा हूं, मैंने जो आपको कुछ इश्यूज हैं जो मुझे लगता है आपके डे टू डे रूटीन में काम आएंगे, मैंने उन इश्यूज को टेकअप किया है। पर प्लीज ये मत मान के चले कि यही ओनली इश्यूज है, राइट सर। नाउ अब सर टैक्सेशन की बात करते हैं, व्हाट डू यू बाय ज्यूरिडिकल एंड इकोनॉमिक। सर देखिए डबल टैक्सेशन दो तरीके से होता है, एक होता है ज्यूरिडिकल, एक होता है इकोनॉमिक। अब दोनों में फर्क क्या है और ये समझना इसलिए जरूरी है क्योंकि जब मैं आर्टिकल 7 में एक चीज बताऊंगा जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सर मान लीजिए कोई पर्टिकुलर इनकम एक व्यक्ति के हाथ में 2 कंट्री बोल रही है मैं टैक्स करूंगी इन सेम पीरियड, that is called juridical double taxation. Let us take example. Hemant Bawa ji ने कोई सर्विस दी से इंडिया में और वो मान लीजिए फ्रांस के रेजिडेंट है। अब ऐसे केस में सर क्योंकि इंडिया इज अ सोर्स कंट्री,
इंडिया ने उस पर टैक्स काट लिया, तो इंडिया कहता मैं भी टैक्स लूंगा। अब फ्रांस कहता है या फ्रांस मत लीजिए, सिंगापुर ले लीजिए, क्योंकि फ्रांस इज अ टेरिटोरियल बेस ऑफ टैक्सेशन, सिंगापुर ले लीजिए। तो सिंगापुर बोलता है कि ऐसे केस के अंदर सिंगापुर बोलता है क्योंकि ये रेजिडेंट इंडिया है और रेजिडेंट इन सिंगापुर है, मैं भी उस पर टैक्स लूंगा क्योंकि पैसे सिंगापुर में भी आ रहे हैं। अब ये देखिए सर, एक ही इनकम को दो कंट्री पर्टिकुलर पीरियड के लिए बोल रही है टैक्स है, तो दैट इज कॉल्ड ज्यूरिडिकल डबल टैक्सेशन। तो सर बेसिकली DTAA का पर्पस क्या है, वो ज्यूरिडिकल डबल टैक्सेशन को अवॉइड करता है। वो अवॉइड कैसे करेगा, तो जो सोर्स कंट्री टैक्स काट लेगा उसको रेजिडेंट कंट्री क्रेडिट देगा, राइट सर। नाउ अब बोला होता है इकोनॉमिक डबल टैक्सेशन, वो इसे कैसे कहते हैं। लेट अस से एग्जांपल, से मैं एक एंटिटी हूं इंडिया में, धर्मेंद्र साहब एक फॉरेन एई है, मान लीजिए ही इज माय एसोसिएटेड एंटरप्राइज इन से यूके। अब ऐसे केस में मान लीजिए इन्होंने कोई मुझे रॉयल्टी की सर्विस दी, सर मैं बोल रहा हूं ब्रांच नहीं हूं, मैं एक अलग सब्सिडरी हूं, ही माइट बी अ होल्डिंग कंपनी यूके, तो ये फॉरेन एई है। अब ऐसे केस में मान लीजिए इन्होंने रॉयल्टी का कुछ मुझे बिल रेज किया, मैंने 100 करोड़ की रॉयल्टी पेमेंट कर दी। अब पावा साहब बीइंग एन एसेसिंग ऑफिसर, उन्होंने बोला नितिन ट्रांसफर प्राइसिंग की जब मेरी बेंचमार्किंग हुई, तो उन्होंने बोला यार तेरे को रॉयल्टी की पेमेंट 100 करोड़ नहीं करनी चाहिए थी, ये तो 90 करोड़ रुपए करनी चाहिए थी, बिकॉज सेक्शन 92 सब्सिडियरी ये कहता है एज टू ट्रांसफर प्राइसिंग खर्चा कम हो सकता है बढ़ नहीं सकता। अब व्हाट हैपेंड सर, मेरा 100 करोड़ का तो 90 करोड़ कर दिया, पर इनकी इनकम 100 करोड़ रही, तो व्हाट आई वांट टू से, अब 10 करोड़ रुपए मैंने टैक्स फालतू दे दिया और इन्होंने भी टैक्स दे दिया। अब एक पर्टिकुलर इनकम को दो व्यक्ति के हाथ में अलग अलग टैक्स किया जा रहा है, तो टेक माय वर्ड्स, इट इज कॉल्ड इकोनॉमिक डबल टैक्सेशन। तो प्लीज नोट कर रहे हैं कि सर DTAA सिर्फ ज्यूरिडिकल डबल टैक्सेशन को अवॉइड करता है, पर इकोनॉमिक को सिर्फ आर्टिकल 7 में, दैट टू डिपेंडिंग ऑन द लैंग्वेज, अभी मैं एग्जांपल देकर समझाऊंगा, कुछ कंटेक्स्ट में कुछ हद तक करता है, पर अदरवाइज इकोनॉमिक डबल टैक्सेशन को सर DTAA कवर अप नहीं करता। नाउ अब देखो क्लॉज होता है, जब हम DTAA पढ़ते हैं तो एक क्लॉज है सर MFN क्लॉज, वो भी समझ ले सर, मोस्ट डिविडेंशियल क्लॉज इसे कहते हैं। सर मैं बात करता हूँ, लेट अस से एग्जांपल, मैं इन कंट्री की बात करता हूँ, कभी भी क्या होता है जैसे इंडिया फ्रांस ट्रीटी, और कैसे काम करता है मैं एग्जांपल देता हूँ। से धर्मेंद्र साहब इज अ जर्मनी, लेट अस से एग्जांपल, मैं इंडिया हूँ और इंडिया जर्मनी में मान लीजिए ट्रीटी साइन नहीं है। अब धर्मेंद्र साहब मेरे पास आए, बोले नितिन यार एक काम कर, ट्रीटी मुझसे साइन कर। मैं तो ठीक है सर कर लेते हैं। सर मैं बोलता हूँ सर रॉयल्टी और FTS में 20% और इंटरेस्ट और डिविडेंड में 15%। तो धर्मेंद्र साहब कहते हैं भाई ये शेयरिंग ऑफ टैक्स है, सारा टैक्स तू ले लेगा, तो हम वहां पे क्या करेंगे। मैंने कहा सर ट्रीटी साइन करनी है करो, नहीं साइन करनी मत करो। अब धर्मेंद्र साहब पे इनके इंडस्ट्री का पूरा प्रेशर है कि भैया हमें तो इंडिया के साथ ट्रीटी साइन करनी करनी है, तो क्योंकि इंडस्ट्री का प्रेशर है धर्मेंद्र साहब कहते हैं ओके नितिन लेट अस साइन दिस ट्रीटी, बट आफ्टर साइनिंग द एग्रीमेंट विद मी, अगर आपने किसी और कंट्री के साथ सर या तो सर रेट्स से, मान लीजिए मैंने धर्मेंद्र साहब के साथ साइन की, उसके बाद पावा साहब के साथ साइन करी और उसमें मैंने लिख दिया से इनके में 20% था, पावा साहब में लिखा 10%, तो उन्होंने बोला अगर तू रेट कम लिखे तो बोला रेट पढ़ूंगा, या फिर तूने स्कोप, मान लीजिए मैंने सर पावा साहब धर्मेंद्र साहब के साथ लिखा सर इक्विपमेंट रॉयल्टी है, राइट, एक इक्विपमेंट की रॉयल्टी है, या फिर इक्विपमेंट पीई है, या फिर मैंने साथ के साथ ये भी लिख दिया से सर्विस पी भी है, पर जो लेकिन पावा साहब के साथ मैंने ऐसा कुछ नहीं लिखा, तो उन्होंने बोला अगर तूने स्कोप कम किया या टैक्सेस का रेट कम किया तो जिस तरह से लिखा हुआ है मैं उस तरह से पढ़ूंगा। तो व्हाट आई वांट टू से सर MFN आर्टिकल जो लिखा होता है वो आपके प्रोटोकॉल में होता है, तो प्लीज नोट करें जब आपको TT पढ़ना है तो अलॉन्ग विद द प्रोटोकॉल पढ़ना है, और जब प्रोटोकॉल आप पढ़ेंगे तो ऐसे केस के अंदर प्लीज डायरी में नोट कर ले, जब आप प्रोटोकॉल पढ़ेंगे तो पहले आप चेक करेंगे वर्डिंग्स ऑफ द प्रोटोकॉल क्या है, वो किस रेलिवेंट आर्टिकल की बात कर रहा है, कई बार वो पूरी ट्रीटी की बात कर रहा होता है, कई बार वो रेलिवेंट 10 आर्टिकल 10 11 12 की बात कर रहा होता है, कई बार वो रेलिवेंट आर्टिकल 25 या 26 की बात कर रहा होता है, तो यू हैव टू चेक इट। प्लस क्या वो रेट की बात कर रहा है, क्या वो स्कोप की बात कर रहा है, क्या वो दोनों की बात कर रहा है, तो ये भी आपको चेक करना पड़ेगा। क्या वो ये बात कर रहा है कि मैं आपने OECD से साइन किया हो या नॉन OECD से साइन किया हो, तो ये भी नोट करने वाला। तो व्हाट आई वांट टू से सर प्लीज रीड द वर्डिंग्स ऑफ द TT, प्रोटोकॉल में क्या लिखा हुआ है, किस आर्टिकल की बात कर रहा है, स्कोप की बात कर रहा है, रेट की बात कर रहा है, तब जाके आप MFN क्लॉज लगाएंगे। मैं कुछ एग्जांपल देता हूं आपको कौन सी कंट्री में है वो दिखा देता हूं आपको मैं। सर देखिए बेल्जियम, फ्रांस, नीदरलैंड, नॉर्वे, स्पेन, स्वीडन, स्विट्जरलैंड, इसराइल, कजाकिस्तान, फिलीपींस, रशिया, श्रीलंका, इन सब कंट्री के अंदर MFN आर्टिकल हैं। तो प्लीज नोट करें जब भी आपको TT पढ़ रहे हैं तो MFN आर्टिकल पढ़ के रेलिवेंट आर्टिकल के अंदर आप बेनिफिट उठा सकते हैं। नाउ
अब मैं सीधा ट्रीटी पे आता हूँ, क्योंकि सिंस आई ऑलरेडी लता हमने आधा घंटा यूज कर लिया, लेट अस कम टू आर्टिकल, बिकॉज ये भी टॉपिक बड़ा गुरु आता 15-20-25 मिनट, फिर 15 CA 15 CB भी देने। सर पहले बात करते हैं आर्टिकल वन पे। सर आर्टिकल वन कुछ ऐसे बोलता है कि दिस ट्रीटी इज एप्लीकेबल टू द रेजिडेंट ऑफ ईदर ऑफ द कॉन्ट्रैक्टिंग स्टेट। लेट अस टॉक अबाउट पावा साहब से। पावा साहब अगर कोई इंडिया यूएस ट्रीटी पढ़ना चाहते हैं तो वो या तो ये प्रूव करेंगे कि मैं तो या तो इंडिया का रेजिडेंट हूं, या वो प्रूव करेंगे मैं यूएस का रेजिडेंट हूं, या फिर मैं दोनों का रेजिडेंट हूं। तो व्हाट आई वांट टू से, मान लीजिए पावा साहब सर रेजिडेंट है यूके के, तो ऐसे केस में वो इंडिया यूएस ट्रीटी नहीं पढ़ सकते। तो व्हाट आई वांट टू से, अगर किसी व्यक्ति को सर कोई ट्रीटी पढ़नी है तो दोनों बायलैटरल ट्रीटी के अंदर किसी ना किसी कंट्री का आपको रेजिडेंट होना जरूरी है, या तो आप दोनों में से किसी एक का होंगे या दोनों के होंगे। अगर आप किसी भी की रेजिडेंट नहीं है तो आप रेलिवेंट ट्रीटी नहीं पढ़ सकते। अब देखिए मैंने एक लाइन लिखी हुई है रेड में, ओपेक वर्सेस एंड ट्रांसपेरेंट एंटिटी। अब इसे किसे कहते हैं सर, प्लीज नोट कर ले, हमारे इंडिया में जितनी भी एंटिटीज बनती हैं ऑल और ओपेक। ओपेक किसे कहते हैं सर, जो सी थ्रू आप नहीं कर सकते। लेट अस एग्जांपल ऑफ पार्टनरशिप फर्म। सर पार्टनरशिप फर्म जब काम करती है सर, टैक्सेशन पार्टनरशिप फर्म को होता है, पार्टनर्स को नहीं होता। सर अगर मैं कंपनी की बात करता हूं तो कंपनी को टैक्सेशन होता है सर, उनके शेयरहोल्डर्स को नहीं होता है। पर REIT से एक नया कंसेप्ट आया 2016 के अंदर, ये अकेला एक कंसेप्ट है इन इंडिया के अंदर जो ट्रांसपेरेंट है, जहां पे सर कमाई तो REIT की होगी पर सर टैक्सेस को लेगा यूनिट होल्डर्स को। अब आपका क्वेश्चन ये है लेकिन ये सब क्यों पढ़ रहे हैं सर, इंटरनेशनल टैक्सेशन इज नॉट ओनली डिस्कसिंग व्हाट इज हैपनिंग इन इंडियन डोमेस्टिक लॉ और TT। सर अगर आपको इंटरनेशनल टैक्सेशन में सर ऊपर पहुंचना है और आपको अच्छी प्रैक्टिस करनी है, तो जिन जिन कंट्री के साथ आपके क्लाइंट डील कर रहे हैं उन कंट्री का भी टैक्सेशन तरीका भी आपको पता होना चाहिए। जैसे मैं आपको यूके की बात करता हूं सर, इंडिया यूके के अंदर अगर कोई पार्टनरशिप फर्म है तो अगर वो पार्टनरशिप फर्म यूके में एस्टैब्लिश्ड है तो सर वहां पे टैक्सेशन पार्टनरशिप फर्म का नहीं होता, उनके पार्टनर्स का होता है। इसका मतलब वहां पे जो पार्टनरशिप फर्म है दैट इज सर ट्रांसपेरेंट एंटिटी। अब ऐसे केस के अंदर मान लीजिए एक पर्टिकुलर पार्टनरशिप फर्म बनाई से इन यूके, अब उसके पार्टनर कौन है, धमिया साहब, बाबा साहब और श्रीवास्तव जी। बाबा साहब मान लीजिए रेजिडेंट है से यूके के, धमिया साहब स्विट्जरलैंड के और श्रीवास्तव जी यूएस के, और मान लीजिए तीनों 33% की शेयर होल्डिंग है और इंडिया से मैं पैसे रेमिट कर रहा हूं इनको, इन्होंने कोई सर्विस प्रोवाइड करी है और मुझे अगर TDS काटना है तो प्लीज नोट कर लें, मैं 33% के लिए इंडिया यूके TT पढ़ूंगा, 33% के लिए मैं इंडिया स्विट्जरलैंड TT पढ़ूंगा, और सर 33% के लिए मैं सर इंडिया यूएस TT पढ़ूंगा। मैं क्लियर हूं आपको सर? तो व्हाट आई वांट टू से सर, आपको डिपेंडिंग ऑन, बिकॉज मैंने बताया टैक्सेशन किसका हो रहा है, उनके पार्टनर्स का, तो इस वजह से सर आपको रेजिडेंस स्टेटस किसका चेक करना पड़ेगा, ऑफ द पार्टनर्स। अच्छा एक बात और मैं आपको एक पॉइंट बता दूं, ड्यूरिंग माय ऑल डेलिब्रेशन जहां जहां मैं बोलूं कि इंडिया यूके TT एप्लीकेबल है तो आप ये मान के चलिएगा कि उसके सारे पार्टनर यूके के रेजिडेंट है। तो व्हाट आई वांट टू से, दो मैंने आपको तरीका बता दिया, आपको वन शुड नो कि वो आर द पार्टनर्स अगर यूके TT लगा रहे हैं। अगर पार्टनर्स किसी और कंट्री के हैं तो ऐसे केस के अंदर आपको रेलिवेंट TT उस तरीके से भी अलग अलग पढ़नी पड़ेगी। नाउ अब एक क्वेश्चन दिमाग आता है आर्टिकल 2 में टैक्सेस की बात करते हैं। अब एक टैक्सेस में कई बार क्वेश्चन आता है, मुझे अभी राजीव भैया का फोन आया, नितिन यार मैं DTAA यूज कर रहा हूं यार, क्या वो टैक्सेस के अंदर मुझे सरचार और एजुकेशन से जोड़ना है? तो प्लीज नोट कर लें सर, जब आप टैक्सेस देखते हो, टैक्सेस की डेफिनेशन वॉज गिवन इन आर्टिकल 2, अगर वो जिस कंट्री की बात करती है उस कंट्री की बात भी कर रहा है, इंडिया की बात भी कर रहा है कि इंडियन इनकम टैक्स में क्या है। और जब आप इंडियन टैक्सेस की बात करते हो तो नोट करें वहां पे लिखा होता है सर टैक्स इंक्लूड सरचार्ज ऑल्सो, और ये तीनों जजमेंट बता रहा हूं, 2019 की, 2015 की, ऐसी बहुत सारी जजमेंट आपको मिल जाएंगी। वो जजमेंट में ये बोला गया एजुकेशन सेस इज नथिंग बट अ एडिशनल सरचार्ज। इसलिए जब जब आप DTAA का रेट लगा रहे हैं तो वो जो रेट लिखा हुआ है 10%, 15%, 20% और 5% दैट इज इंक्लूसिव ऑफ सरचार्ज एंड एजुकेशन सेस। अब एक फूड फॉर थॉट आपके लिए, तो 2020 में एक जजमेंट आई थी सीसा गोवा की इन रिलेशन टू एजुकेशन सेस, आपको याद होगा पंजी बेंच बॉम्बे हाईकोर्ट। अब उस जजमेंट में सर हाईकोर्ट ने यह बोला था सर एजुकेशन सेस एक टैक्स नहीं है, और प्लीज नोट करें ऐसे केस के अंदर आप एजुकेशन सेस का खर्चा आप डिडक्शन क्लेम कर सकते हैं। तो मेरा क्वेश्चन ये उठता है, अगर उस कंटेक्स्ट के अंदर अगर ये डिस्कस करना शुरू कर जाए तो देयर कुड बी अ पॉसिबिलिटी कल को डिपार्टमेंट ये आर्ग्यू करना शुरू कर देगा कि भाई ठीक है सरचार्ज आप मत जोड़िए, पर एजुकेशन सेस क्योंकि टैक्स नहीं है इसलिए एडिशनल सरचार्ज भी नहीं है,
इसलिए आपको सर जब आप टैक्स लगाएंगे तो यूएस एसएससी अलग से जुड़ना पड़ेगा, पर आज तक का जो कॉल है केसेस एसएससी के फेवर में है, आप ये मान के चले सर टैक्स इंक्लूड सरचार्ज एंड रेगुलेशंस एज ऑन, मैंने लेकिन फूड फॉर थॉट आपको अलग से दे दिया। अब क्वेश्चन ये उठता है व्हाट अबाउट क्रिएट ऑफ न्यू टैक्सेस लेविड बाय गवर्नमेंट आफ्टर नोटिफिकेशन ऑफ ट्रीटी। लेट अस एग्जांपल हेमंत जी और मैं, हेमंत जी यूएसए में, इंडिया। अब मान लीजिए इंडिया यूएस ट्रीटी साइन हो गई से 1989। अब 89 के बाद करीबन 10-15 साल बाद ट्रीटी तो बर्बाद चेंज होगी नहीं, पर 10-15 साल बाद यूएस ने बोला भाई हमारे यहां से इनकम टैक्स खत्म, इन्होंने कोई टर्नओवर टैक्स लगा दिया जैसे जर्मनी लगा रखा। अब क्वेश्चन उठता है इनकम टैक्स तो खत्म हो गया, अब ये जो यूएस ने जो ये टर्नओवर टैक्स लगाया हुआ है क्या मुझे इसका क्रेडिट मिलेगा या क्या मुझे दोबारा ट्रीटी को दोबारा साइन करना पड़ेगा? तो प्लीज नोट कर लें, अगर कोई ऐसा टैक्स है जो नया टैक्स है पर वो चाहे नाम जो मर्जी हो पर वो आपको सर इन सब्सटेंस इट इज टैक्सेस ऑन इनकम। जैसे मैं आपको जर्मनी की बात बताता हूं, तो जर्मनी के अंदर आपको टर्नओवर टैक्स एक लगता है इंडियन जर्मनी के अंदर, पर अगर आप इन सब्सटेंस देखेंगे दैट टर्नओवर टैक्स वो तभी टैक्स लगता है जब आप इनकम कमाते हैं, अगर आप पैसे नहीं कमाते तो सर ऐसे केस में देयर इज नो टर्नओवर टैक्स। तो नाम होने से कुछ नहीं होता, अगर इन सब्सटेंस वो टर्नओवर टैक्स आपका इनकम इनकम के ऊपर लगता है तो ऐसे केस में आपको टैक्स रेट मिलेगा। सेम इज द केस ऑफ यूएस, सर यूएस ने सर 2006-07 के अंदर ब्रांच प्रॉफिट टैक्स लगाया था, तो आप जब ब्रांच प्रॉफिट टैक्स को इन सब्सटेंस पढ़ते थे तो इट इज नथिंग बट अ टैक्सेस ऑन इनकम, इस वजह से उस टैक्सेस पे भी आपको क्रेडिट मिलेगा। अब एक क्वेश्चन आता है अबाउट इक्वलाइजेशन लेवी। सर इक्वलाइजेशन लेवी पे मेरा पर्सनल मानना ये है, अगर आप इन सब्सटेंस अगर 124 पेज की रिपोर्ट पढ़ें तो ऐसे केस के अंदर जब आप 124 पेज की रिपोर्ट पढ़ें उसमें कुछ ऐसा लिखा हुआ है, मैं इक्वलाइजेशन लेवी क्यों लगा रहा हूं, बिकॉज इंडिया में पी नहीं है, मतलब पी होता तो ऑफिस बात है इनकम टैक्स में टैक्सेशन हो जाता, क्योंकि पी इंडिया में नहीं है इसलिए मैं टैक्स लगा पा रहा हूं और इंडिया टैक्स रिकवर नहीं कर पा रहा। तो मेरा पर्सनल मानना यह है इक्वलाइजेशन लेवी इज नथिंग बट अ इनकम टैक्स ओनली, तो देयर कुड बी अ पॉसिबिलिटी आप इक्वलाइजेशन लेवी का क्रेडिट बाहर की कंट्रीज में भी ले सकते हैं। अभी क्वेश्चन ये उठता है कि पहली बात तो इक्वलाइजेशन लेवी का क्रेडिट आप कैसे लेंगे, तो प्लीज नोट कर ले ऐसे केस में जब आप इक्वलाइजेशन लेवी पे करते हैं और आप सामने वाला एसएससी आपसे क्लाइंट आपसे मांगता है तो आप एक सर्टिफिकेट बना के यू कैन गेट इट साइंड बाय एसेसिंग ऑफिसर और वो आप उसको कॉपी दे सकते हैं और दे आर डूइंग इट, कोई दिक्कत नहीं। अब एक क्वेश्चन दिमाग में और आता है, क्या इक्वलाइजेशन लेवी दो तरीके से होता है, एक तो होता है दबिजा साहब को मैंने पेमेंट करनी है मैंने उनके पैसे काट लिए, और एक तरीका होता है कि मैंने अपनी जेब से जमा करा दिया, कि दोनों टाइम पे मिलेगा? मेरा पर्सनल मानना है दोनों टाइम पे मिलेगा, प्लीज नोट कर लें। सर ऐसे केस के अंदर वन कॉन टू नॉट टेक द कॉल कि सर उसने क्या ग्रॉसअप करके इनकम दिखाई है नहीं दिखाई है, क्योंकि मेरा पर्सनल मानना है आज आई बिलीव वो पॉइंट रेज नहीं कर पाएंगे हम डिस्कस नहीं कर पाएंगे, मेरा पर्सनल मानना है फॉरेन टैक्स क्रेडिट जो मिलता है वो आपकी इनकम नहीं है। जैसे मैं एग्जांपल देके बताता हूं आपको, हेमंत पावा साहब ने कोई 100,000 रुपए कमा लिए सर जापान से और 10,000 रुपए का टीडीएस काट लिया, तो प्लीज नोट कर ले मेरा पर्सनल मानना है रेवेन्यू 90,000 रुपए है 100,000 नहीं है। बिकॉज चलिए मैं आपको क्रक्स भी बता देता हूं, सेक्शन 198 अगर आप पढ़ेंगे तो 198 ये बोलता है कि सर जो टीडीएस कटा है ना एज पर दिस चैप्टर, जो चैप्टर में कटा हुआ इनकम टैक्स एक्ट के चैप्टर में, वही आपकी डीम टू बी इनकम रिसीव्ड है। तो इसका मतलब जो दूसरा जो टीडीएस कटा हुआ है जो फॉरेन गवर्नमेंट ने काटा हुआ है वो इनकम आपकी नहीं बननी चाहिए, राइट? नाउ अगर मैं जनरल डेफिनेशन की बात करूं तो एक क्वेश्चन दिमाग में आता है कि यार ये जो अमेंडमेंट होती है, मान लीजिए ट्रीटी को साइन हुई अब उसके बाद कोई अमेंडमेंट हुई, जैसे आपको 2012 में आप देखोगे रॉयल्टी एफटीएस में बहुत सारी अमेंडमेंट हो गई, सर सेक्शन 911 में इनडायरेक्ट ट्रांसफर में बहुत सारी अमेंडमेंट हो गई जहां पे वोडाफोन को ओवररूल करने की कोशिश करी इन्होंने, तो क्वेश्चन ये उठता है क्या वो सारे एक्सप्लेनेशन जो लिखे हुए हैं और एक्सप्लेनेशन कब से होते हैं 1961 से 1976 से जब से वो सेक्शन आया, तो क्वेश्चन दिमाग में आता है कि क्या वो सारी एक्सप्लेनेशन को क्या मैं ट्रीटी में पढ़ सकता हूं? तो आंसर इज नो। सो प्लीज नोट कर ले ट्रीटी में जो लिखा है उतना ही पढ़ना है, अगर कोई चीज यूनिलेटरली आपने ऐड करके सर आपने टैक्सेशन करने की कोशिश करी है अंडर इनकम टैक्स एक्ट दैट कांट बी रेड इनटू डीटीडब्ल्यूए, अगर आपको डीटीडब्ल्यूए में पढ़ना था तो उस ट्रीटी को आपको अमेंड करना चाहिए था, नोबडी इज स्टॉपिंग इंडिया टू डू दैट, राइट सर? व्हाट अबाउट टैक्सेशन ऑफ यूके पार्टनरशिप इन इंडिया? जैसे मैंने आपको बताया सर यूके में जो पार्टनरशिप जो कंसर्न होती है ट्रांसफर एंटिटी होती है, टैक्सेशन सर वहां पे पार्टनर्स का होता है। लेट अस एग्जांपल उस यूके पार्टनरशिप ने इंडिया में कुछ काम कर लिया, अब ऐसे केस के अंदर जब इंडियन इनकम टैक्स अथॉरिटीज कोई नोटिस देंगे या रिटर्न भरने की बारी आएगी
तो वो पार्टनर रिटर्न भरेंगे या यूके पार्टनरशिप भरेगी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत फाइनल है, समझ लीजिए सर। सर जब मैं इंडियन कंटेस्ट की बात करता हूं और इंडिया में रिटर्न भरने की बात करता हूं, तो प्लीज नोट कर लें सेक्शन 2 सब क्लॉज 23 क्या बोलता है। सर फर्म कोई भी होगी या फिर कोई भी अनइनकॉर्पोरेटेड बॉडी होगी, जो भी वो कहां पे होगी, इट विल टर्म्ड इन अ फर्म डेफिनेशन, और सेक्शन 2 सब क्लॉज 31 में वो फर्म की डेफिनेशन में भी आ जाएगी। तो प्लीज नोट करें ऐसे केस के अंदर व्हाट इज गोइंग टू हैपन, प्लीज नोट कर ले ऐसे केस के अंदर क्या होगा सर, सर वो पर्सन की डेफिनेशन हो जाएगा, तो ऐसे केस में नोटिस भी किसको जाएगा, यूके पार्टनरशिप फर्म को जाएगा सर, उसके पार्टनर्स को नहीं जाएगा, राइट सर, क्योंकि इंडियन कॉन्टेक्स्ट में सर पार्टनरशिप फर्म इज अ ओपेक एंटिटी इन रिलेशन टू इंडियन इनकम। जो आप डीटीडब्ल्यूए की बात कर रहे हैं वहां पे, क्योंकि आपको डीटीडब्ल्यूए पढ़ना है इसलिए आपको पार्टनर का सर रेजिडेंटशिप देखना है, राइट सर। अब एक और क्वेश्चन दिमाग में आया, जो एक केस है 2019 में अभी जजमेंट आई है कोचीन ट्रिब्यूनल की, उन्होंने बोला यार क्या शेयर्स को और जो इक्विटी ओरिएंटेड म्यूचुअल फंड्स हैं जो लिस्टेड होते हैं क्या उनको बराबर माना जा सकता है। आंसर इज नो सर। सर अगर वहां पे वर्ड शेयर्स लिखा हुआ है तो व्हाट आई वांट टू से, मैं आपको बार बार ये बस तरह की चीजें इसलिए बता पा रहा हूं कि अगर जो चीज लिखी है सर अपने आप से चीजों को बड़ा मत करें। अगर शेयर्स लिखे हैं तो शेयर्स का मतलब अंडर कंपनीज एक्ट, और शेयर्स कौन इशू कर सकता है, कंपनीज ओनली। Whereas, जो म्यूचुअल फंड है वो कौन इशू कर सकते हैं, दैट शुड बी डन ओनली बाय द ट्रस्ट, दैट टू विच आर रजिस्टर्ड बाय द सेबी। तो व्हाट आई वांट टू से सर, कंपनी सर कभी भी यूनिट म्यूचुअल फंड नहीं इशू कर सकती। तो प्लीज डायरी में नोट कर लें सर, जो चीज लिखी है उसको उतना ही पढ़ना है, इंटरप्रिटेशन को अपने आप से वाइडर नहीं करना है। नाउ दिस इज आर्टिकल 4, इट इज वेरी वेरी रेलिवेंट, व्हाई इट इज सो, मैं आपको इसलिए बात बता रहा हूं क्योंकि आपके साथ बहुत सारे केस लॉ ऐसे आएंगे जिसके अंदर आप बोलोगे यार कि एक हमारा क्लाइंट है, जैसे मैंने एग्जांपल दिया तमीजा साहब का क्लाइंट है, अब यूएसए का सिटीजन था या फिर वो यूके का यूके में रहता था, अब वो ड्यू टू पेंडेमिक इंडिया में रह रहा है, अब क्योंकि इंडिया में बैठे बैठे वो काम कर रहा है, अब क्वेश्चन ही उठता है सर वो स्टेटस का रेजिडेंट बन गया, अब क्या उसकी वर्ल्ड वाइड इनकम टैक्सेशन होगी नहीं होगी, अगर दोनों कंट्री में रेजिडेंट है या दोनों जगह टैक्स देगा। तो ऐसे केस में अगर नोट करें, अगर कोई व्यक्ति ऐसा है, अगर वो इंडिविजुअल है और ऐसे केस में वो रेजिडेंट बन जाता है दोनों कंट्री का, तो आप आर्टिकल 42 पढ़ेंगे इन द केस ऑफ इंडिविजुअल। तो इंडिविजुअल क्या बोलता है सर, ये चार टाई ब्रेकर टेस्ट, और प्लीज नोट कर लें, जब मैं टाई ब्रेकर की टेस्ट की बात करता हूं तो आपकी मर्जी नहीं है, जो मर्जी लगा दो सर, जो लिखा है सर वैसे ही वॉटरफॉल ऊपर से नीचे जाएगा। तो व्हाट आई वांट टू से, पहले वाला चेक करोगे, अगर उसी में डिसाइड हो गया तो बात खत्म, आगे नहीं बढ़ोगे, अगर पहले वाले से डिसाइड नहीं हुआ तो दूसरे पे, फिर तीसरे पे, फिर चौथे पे, फिर पांचवे पे जाएंगे। जैसे पहला बोलता है ऑलरेडी ऑफ परमानेंट होम, जब मैं परमानेंट होम की बात करता हूं तो प्लीज नोट कर लें सर, परमानेंट होम लिखा हुआ है, उसने ये नहीं बोला ओन्ड होम। सर घर आपका अपना हो सकता है या लीज हो सकता है, मान लीजिए आपने किसी होटल में बातचीत कर रखी है, उसको बोला हुआ भैया मैं जब भी आऊंगा इसी कमरे में ठहरूंगा और ये कमरा हमेशा मेरे डिस्पोजल पे रहना चाहिए, और अगर आप इंडिया में नहीं रहते हो तो वो कमरा किसी को किराए पे मिल जाता, तो सर वो आपके पास परमानेंट होम है। पर मान लीजिए आपने मेक माई ट्रिप से बातचीत की हुई है और ये बोला हुआ भाई साहब मैं जब भी आऊंगा आपको इंटीमेट कर दूंगा, मुझे सर इस कैटेगरी में 5-star होटल दे दीजिएगा, तो प्लीज नोट करें, कभी आपको वेस्ट एंड होटल में कभी 102 कमरा मिल रहा है, कभी 501 मिल रहा है, तो दैट इज नॉट योर परमानेंट होम। तो व्हाट आई वांट टू से, परमानेंट होम क्या होता है, जो आपके डिस्पोजल पे हो, इट कुड बी रेंटेड, इट कुड बी ओन्ड। अब मान लीजिए ये प्रॉपर्टी परमानेंट होम दोनों जगह अवेलेबल है, तो ऐसे केस में आप जाओगे क्लोजनेस ऑफ पर्सनल एंड इकोनॉमिक रिलेशन विद द स्टेट। जब मैं क्लोजेस ऑफ पर्सनल इकोनॉमिक रिलेशन द स्टेट की बात करता हूँ, सेंट्रल वाइटरी ट्रस्ट, तो सर एक केस आया अभी 2019 में, उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से समझाया कि कौन से फैक्टर लुक्ड इनटू करने चाहिए टू सी टू इट कि भैया क्लोजेस ऑफ पर्सनल एंड इकोनॉमिक रिलेशन विद द स्टेट क्या है, वो क्या क्या हो सकते हैं। और प्लीज नोट कर लें सर, कोई एक फैक्टर नहीं बताएगा, क्यूमुलेटिव फैक्टर्स देखने पड़ेंगे, क्या फैमिली मेंबर कहां पे रहते हैं, पर्सनल बिलोंगिंग्स कहां पे होती है उसकी, वोटिंग राइट कहां पर है, ड्राइविंग लाइसेंस कहां पे है, सोशल टाइज कहां पे है, इन्वेस्टमेंट कहां कर रखी है सर, सेटलमेंट कहां पे है, और सोशल सिक्योरिटी कहां पे, इस तरह के सारे ऐसे और भी इस तरह के बहुत सारे आपके फैक्टर्स होते हैं, तो आपको यू हैव टू सी वेरी क्यूमुलेटिवली सर। मान लीजिए आपका परमानेंट होम दोनों जगह नहीं है, और या फिर आपके दोनों टेस्ट में आप पता नहीं कर पाए, आप ऐसे चेक में क्या करोगे, आप चेक करोगे हैबिचुअल अबोर्ड। हैबिचुअल अबोर्ड किसे कहते हैं सर, मान लीजिए आज की डेट में पेंडेमिक में कहां पे रह रहा हूं, जहां पे मेरे बीवी बच्चे रहते हैं, तो मान लीजिए कोई व्यक्ति बोले भैया किसी के दो हो, तो ऐसे केस में नेशनैलिटी, आप बोलोगे नितिन
नेशनलिटी का और सिटीजनशिप क्या आंसर इज नो सर. सर प्लीज नोट कर ले, सुप्रीम कोर्ट हैज डिफाइंड इट कि नेशनलिटी इज अ वेरी वेरी वाइड टर्म. ये कहीं नहीं लिखा हुआ कि अगर, प्लीज नोट करें, अगर कोई सिटीजन है वो तो नेशनल होगा ही होगा, बट देयर कुड बी अ पॉसिबिलिटी दोस पर्सन हु हैज ऑलरेडी रीअनाउंस या फिर प्रोनाउंस कर चुके हैं अपनी सिटीजनशिप, तो उसके बावजूद उसके अगर पेरेंट्स इंडियन थे और यहां पे पैदा हुआ था, तो ऐसे केस में ही विल रिमेन एज इंडियन नेशनल. तो व्हाट आई वांट टू से, नेशनल इज अ वाइडर टर्म. अब मान लीजिए नेशनैलिटी से ही पता लग पाता तो मैप म्यूचुअल एग्रीमेंट प्रोसीजर, तो आप बोलोगे मैप में क्या होगा सर, क्या होगा हमारी इंडियन कंप्यूटर अथॉरिटी और ऐसे ही सर बाहर की कंट्री की कंप्यूटर अथॉरिटी. हमारे यहाँ कंप्यूटर अथॉरिटी कौन है, सेक्रेटरी, रेवेन्यू सेक्रेटरी जो ऑथराइज्ड है टू साइन दिस एग्रीमेंट. तो ऐसे केस में जब ये दोनों अथॉरिटी मिलेंगी, चार पांच छह सालों में डिसाइड हो जाएगा आप कहां के रेजिडेंट है. अगर मान लीजिए देयर कुड बी अ पॉसिबिलिटी आप इंडिविजुअल से अलग हो, जैसे मैं एग्जांपल देता हूं आपको, आज की डेट में बहुत सारे आपके क्लाइंटों ने कंपनी बना रखी दुबई सर, से इन सिंगापुर, से इन हांगकांग, और टेक माय वर्ड्स, कहीं ना कहीं सिंगापुर और हांगकांग एक बार को छोड़ दो, या दुबई या फिर इन कंट्रीज में इनका टारगेट ये है जस्ट टू गेट टैक्स बेनिफिट. I'm not saying everybody is doing this, but mostly just to get to have a tax benefit because वहाँ पे taxation है नहीं. Now, अब ऐसे केस के अंदर वो बोलता है जहाँ पे POM होगा, place of property management होगा. अब please note करें, हमारे यहाँ section 63 was already amended from 2015, जहाँ पे उन्होंने बोला है अगर आपकी और दो circular से उन्होंने control management को shift करके POM कर दिया है, और एक उसके बाद एक circular number 8 डाल दिया था जहाँ पे उन्होंने बोला था कि भैया ये POM तभी आप पढ़ोगे जब सामने वाली कंपनी की जो टर्नओवर है दैट इज मोर देन 50 करोड़. तो अगर 50 करोड़ से कम है तो कंट्रोल मैनेजमेंट चेक करना है. कंट्रोल मैनेजमेंट का मतलब है सो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स. वेयर एज सो प्लेस ऑफ इट मैनेजमेंट का मतलब ये है हु इज कॉलिंग द शॉट. देयर कुड बी अ पॉसिबिलिटी सर, डायरेक्टर्स तो हैं धमेजा साहब और पावा साहब, पर दे आर ओनली एक्टिंग एज अ रबर स्टैम्प. सर सारा काम तो मैं कर रहा हूं, मैं आई बीइंग अ मैनेजर और मैं सीईओ हूं, पॉसिबिलिटी हो सकती है. तो प्लीज नोट कर ले सर, कंट्रोल मैनेजमेंट कुड बी एक्ट विद सुनील धमेजा जी एंड हेमंत पावा जी, पर अगर मैं पोयम की बात करूं दैट विल बी विद मिस्टर नितिन कनवर. मैं क्लियर हूं आपको सर? तो व्हाट आई वांट टू से सर, लेकिन अब आपका आंसर क्वेश्चन ही हो सकता है नितिन भाई, इसका मतलब ये है जब भी पोयम इंडिया में हो गया तो इसका मतलब इंडिया की रेजिडेंट रहेगा वो हमेशा? आंसर इज नो सर. सर प्लीज नोट कर ले, जैसे मैं यूके की बात करता हूं, यूके में अगेन कंट्रोल मैनेजमेंट की बात करता हूं, इनकॉर्पोरेशन की बात करता है. मान लीजिए वो कंपनी यूके में इनकॉर्पोरेटेड है और उसका पोयम इंडिया में है एज पर रूल 6.63 के अंदर जो रूल्स दिए हुए हैं. अब 63 के रूल्स में दिक्कत कहां पे है जो उन्होंने रूल्स और सर्कुलर बनाए? सर जो डेफिनेशन दी वो तो ठीक है, और उसको डिफाइन करने के लिए खिचड़ी पका दी. अब वो खिचड़ी कैसे पका दी? दे स्टार्ट टॉकिंग अबाउट एक्टिव बिजनेस, देन पैसिव बिजनेस. सर ये सारी चीजें रेलिवेंट थी फॉर सीएफसी जो अभी तक इंडिया में आया नहीं है. सीएफसी होता है कंट्रोल्ड फॉरेन कंपनी, पर इन्होंने क्या किया, पोएम के अंदर सीएफसी को भी मिक्स कर दिया. तो व्हाट आई वांट टू से सर, करना कुछ और चाहते थे, कर कुछ और दिया. नाउ इसका मतलब देयर कुड बी अ पॉसिबिलिटी पोएम कुड बी इन इंडिया इन टू सम एक्सटेंट, बट अगर मैं पोएम की ओएसीडी मॉडल टीटी पढ़ू या फिर यूएन मॉडल टीटी पढ़ू, तो ऐसे केस के अंदर पोएम कुड बी इन डिफरेंट कंट्री. तो व्हाट आई वांट टू से, अगर टाई ब्रेकर टेस्ट हुआ तो ऐसे केस के अंदर सर जो पोएम का आउटलुक है वो कहां से चेक करोगे आप? यूएन मॉडल या फिर ओएसीडी मॉडल से चेक करोगे. सर पोएम जो इंडियन कंटेक्स्ट में है दैट इज a different one from OECD. So what I want to say, India ने अपनी खिचड़ी बना दी है, वो आप नहीं पढ़ पाओगे. सर पी डेफिनेशन में बहुत ज्यादा लंबी डिटेल में नहीं जा रहा, पर दो तीन चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, जो मैं तीन चार इश्यूज को लूंगा. इश्यूज एक्चुअली बहुत सारे हैं क्योंकि मुझे 1550 से भी बोलना है, तो मैं बस दो तीन इश्यूज बहुत इंपॉर्टेंट है जो बोलना बहुत जरूरी है. सर कई बार आपके दिमाग में आता है यार नितिन भाई, ये जब हम आर्टिकल 5 पढ़ते हैं तो वो उसको बोलता है कि अगर प्रिपेटरी एंड ऑक्सिलरी एक्टिविटी होगा वो पी की डेफिनेशन में नहीं आएगा. जैसे मान लीजिए लाइजन ऑफिस है, क्या लाइजन ऑफिस प्रिपेटरी ऑक्सिलरी एक्टिविटी में आएगा नहीं आएगा, इसमें क्या इश्यूज है? तो अच्छा प्रिपेटरी ऑक्सिलरी एक्टिविटी कहते किसे हैं? सर प्रिपेटरी ऑक्सिलरी एक्टिविटी वो कहते हैं जो चीज कोर इशू ना हो आपका, जो आपका इंटीग्रल पार्ट ना हो. मतलब दैट इज कि एज इफ मान लीजिए मैं ऑफिस अगर मान लीजिए अगर सेमिनार कर रहा था, मुझे टेबल रखनी थी, लैपटॉप रखना था, पर उससे मेरे सेमिनार करने से मतलब नहीं है. पर अगर मैं पीपीटी बना रहा हूं, प्लीज नोट करें, वो मेरा कोर इंटीग्रल पार्ट है. सर फाइल मेरे को अपने हाथ में टेबल रखना, टेबल तो मैं यहां पे बैठ जाऊं चाहे कमरे के दूसरे बैठ जाऊं चाहे मैं नीचे कर लूं, बस इंटरनेट आना चाहिए, मुझे कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है. पर पीपीटी बनाना, जूम, दैट इज
अ बेसिकली अ कोर और इंटीग्रल पार्ट, या फिर कोई भी एक्टिविटी जो फिर जो चीज रेवेन्यू जनरेट कर रही हो, या फिर अमाउंट ऑफ एक्सपर्टीज जहां पे बहुत ज्यादा आ रहा हो, या फिर प्रेजेंस ऑफ टेक्निकल एस्पेक्ट्स हो, तो प्लीज नोट कर लें ऐसे केसेस के अंदर, प्लीज नोट करें सर वो आपकी कोर एक्टिविटी मानेगी, वो प्रिमिटिव ऑब्जेक्टिविटी नहीं माना जाएगा। अब आपका क्वेश्चन ये होगा इससे क्या फर्क पड़ेगा सर, अगर आपकी एक्टिविटी ये सारे फैक्टर्स काउंट नहीं करती है और वो प्रिपेटरी और ऑब्जेक्टिविटी में आता है, इवन दो आपके क्लाइंट का ऑफिस यहाँ पे एक साल से बैठा हुआ है, तो उसके बावजूद सर इंडिया में पी नहीं बन पाएगा, क्योंकि जब आप सेक्शन 53 आर्टिकल 53 पढ़ते हैं वो क्या बोलता है, नॉट बी सेंडिंग एनीथिंग कंटेन्ड इन आर्टिकल 51 एंड 52। तो 51 या 52 में अगर पी बन भी रहा है लेकिन वो एक्टिविटी प्रिपेटरी ऑब्जेक्टिव एक्टिविटी कर रहा है, तो उसके बावजूद सर पी इंडिया में नहीं बन पाएगा। तो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, तो जो जो एक्टिविटी वो कर रहा है तो आपको ये पूछना पड़ेगा क्या वो कोर इंटीग्रल रेवेन्यू जनरेटेड जनरेशन कर रहा है, या फिर क्वांटम एक्सपेंडिचर बहुत ज्यादा तो नहीं है, कि ऐसा तो नहीं है उस एक्टिविटी को करने के लिए यू नीड अ प्रेजेंस ऑफ टेक्निकल पर्सन या एक्सपर्ट्स की जरूरत है। अगर ऐसा कुछ है तो ऐसे केस में इसका कोर एक्टिविटी वो प्रिपेटरी ऑब्जेक्टिविटी नहीं है। अगर इन सारे फैक्टर्स काउंट नहीं होते तो ऐसे केस में सर इंडिया में पी नहीं बन पाएगा। नाउ एक और इशू जो बहुत इंपॉर्टेंट है एज टू डेप डिपेंडेंट इन पी, मैं केसेस का नाम पे नहीं जा रहा सर, प्लीज नोट कर लें, बहुत लोगों के मन में कंफ्यूजन है। मान लीजिए धमिया साहब से मैं कोई सर्विस दे रहा हूं, मैं कोई मेरा कोई सर्विस ले रहा हूं, मान लो अब इस केस में क्या हुआ सर, एक कंपनी ने किसी और कंपनी के साथ एक एग्रीमेंट किया, से मैं बता देता हूं ताज लिमिटेड केस 10 स्पोर्ट्स की बात बता रहा हूं आपको, उन्होंने बोला कि भाई साहब आपका सारा एडवर्टाइजिंग का काम हम देखेंगे इंडिया में, आपके जो भी डिस्ट्रीब्यूटर डिस्ट्रीब्यूशन होगा एज टू राइट्स वो भी हमारे पास रहेंगे। तो बहुत लोगों के मन में कंफ्यूजन ये है, अगर मैं किसी एक एक्टिविटी के लिए डे बन जाऊंगा तो हर चीज के लिए डे बन जाऊंगा, आंसर इज नो सर, आपको हर एक्टिविटी को अलग अलग तरीके से देखना पड़ेगा। तो व्हाट आई वांट टू से सर, अगर मान लीजिए मैं इस केस में क्या हुआ, एडवर्टाइजमेंट सर्विस के लिए सर डे बन गया, तो क्वेश्चन यू उठा व्हाट अबाउट डिस्ट्रीब्यूशन राइट्स। अब जब डिस्ट्रीब्यूशन राइट्स के बारे में बात करी तो सर बॉम्बे हाईकोर्ट हैज सीन इट, उन्होंने चेक किया कि भैया जो भी काम हो रहा है दैट टू इन अ प्रिंसिपल टू प्रिंसिपल बेसिस, जो मैं डील कर रहा हूं धमेजा साहब से प्रिंसिपल टू प्रिंसिपल मतलब आर्म्स लेंथ पे काम कर रहा हूं। दूसरी बात सर, जो मेरे आगे फर्दर जो मेरे क्लाइंट है उनके साथ कोई प्रीविटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट नहीं है ऑफ धमेजा साहब एंड दैट क्लाइंट। लेट अस एग्जांपल से धमेजा साहब ने मुझे बोला होता कि नितिन तूने पावा साहब को, मैं तेरे को एजेंट तो बना रहा हूं पर तूने पावा साहब को इतने रुपए में सर्विस देनी है, तो प्लीज नोट करें ये प्रीविटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट हो गया। तो व्हाट आई वांट टू से इफ आई एम डीलिंग, अगर ऑन द वाइस वर्सा If I'm dealing with Sunil Dhamija ji on a principal to principal basis, same as Hemant Pawaji se, jo mere customer hai, principal to principal basis, aur koi privity of contract nahi hai with Dhamija ji and Hemant Pawaji, jo mere immediate customer hai, aur jo mere immediate, jinse main source kar raha hu, to aise case ke andar DAP nahi ban paega. To what I want to say, sir, DAP kahin pe hai ya nahi, aapko activity wise dekhna padega. Ye man mein bahut logon ke notion hai, agar ek mein DAP ban gaya, dusri mein bhi DAP apne aap hi ban jayega. Now, एक पॉइंट और जो बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे आपने जब सर्विस पी की बात करते हैं या फिर आप किसकी बात करते हैं तो बोलता है भैया पिछले 12 महीने के अंदर 90 दिन, पिछले 12 महीने में 6 महीने, कई बार लिखा होता है किसी 12 दिन में 120 दिन या फिर 182 दिन ऐसे में लिखा होता है। तो क्वेश्चन ये उठता है सर, एनी विद इन एनी 12 मंथ का मतलब क्या है? एनी 12 का मतलब ये है कि मान लो जनवरी से शुरू हो गया मार्च दिसंबर तक, या फरवरी से शुरू हो गया अगले फरवरी तक। तो सर यहां पे सर मुंबई ट्रिब्यूनल में लिंक लेटर से केस में क्या समझाया, उन्होंने समझाया 2019 के अंदर जहां पे 12 मंथ की बात कर रहा हूं तो वो टैक्सेशन पीरियड की बात कर रहा है, और इंडिया में टैक्सेशन पीरियड क्या है सर, 1 अप्रैल से 31 मार्च। तो व्हाट आई वांट टू से, मान लीजिए कोई व्यक्ति यदि 12 मंथ के अंदर आपका जनवरी से शुरू होता है और टिल सेप्टेम्बर मान लीजिए जून तक आया और 6 महीने पूरे हो गए, पर ऐसे केस में आप जनवरी टू लेकर दिसंबर नहीं देखेंगे, आप ही देखेंगे भैया पिछले साल में अप्रैल टू मार्च कितना आया, 3 महीने, और चाहिए 6 महीने पूरे नहीं होते, अप्रैल टू मार्च फिर 3 महीने हुए पूरे नहीं हुए, तो ऐसे केस में सर सर्विस पी नहीं बन पाएगा। एक और क्वेश्चन जो मैं आपको इंटरप्रिटेशन वाला इशू बता रहा था, इंडिया यूके टीटी की बात बता रहा हूं आपको। मान लीजिए हाइपोथेटिकली दबेजा साहब यूके के रेजिडेंट है और वो इंडिया में सर्विस देने आ रहे हैं, राइट। अब क्वेश्चन ये उठता है ऐसे केस के अंदर, उन्होंने बोला यार जब मैं इंडिया में आया हूं मैं ताजमहल भी देख लूं, मैं लाल किला भी देख लूं, 2-4 जगह कन्याकुमारी अच्छी अच्छी जगह है वो भी घूम लूं। अब ऐसे केस में वो 20-25 दिन घूमने भी चले गए, अब टोटल मिला के सर 90 दिन हो गए, वो 25 दिन मिला के जो घूमने गए थे। तो क्वेश्चन ये उठा
क्या वो 25 दिन भी काउंट कर रहे हैं? देखिए काम किया 65 दिन, बाकी 25 दिन वो घूमने गए थे, तो क्वेश्चन ये उठाइए भैया ये 25 दिन भी काउंट होने हैं? तो प्लीज नोट कर ले सर, लिंग लेटर्स है केस के अंदर, सर मुंबई ट्रिब्यूनल ने कैसे इसको डिफाइन किया था, सेड सर अगर आप आर्टिकल 2K पढ़े, 2K पढ़े तो बोलता है फर्निशिंग ऑफ सर्विसेस, सर प्लीज डायरी में नोट कर ले क्या लिखा हुआ है, फर्निशिंग ऑफ सर्विसेस। और जब वो नीचे बात करता है कि भैया एक्टिविटी ऑफ दैट नेचर, तो व्हाट आई वांट टू से, जब आप दिन काउंट करोगे तो फर्निशिंग ऑफ सर्विसेज वाले काउंट करोगे। तो व्हाट आई वांट टू से, मैं फिर आपको क्वेश्चन कर रहा हूं, जरूरी नहीं है जो इंडिया यूके ट्रीटी में मैंने लिंक लेटर्स पढ़ा है वो इंडिया स्पेन ट्रीटी में भी लग जाए। आपको सर रेलिवेंट ट्रीटी की कॉपी पढ़नी पड़ेगी तब आपको समझ में आएगा। अब यहां पे क्या है, वर्डिंग्स में लिखा हुआ था फर्निशिंग ऑफ सर्विसेज और नीचे लिखा हुआ था एक्टिविटीज ऑफ दैट नेचर, तो इसका मतलब वही दिन काउंट होंगे जब आप सर्विस दे रहे हो। तो मैं आपको जो इंटरप्रिटेशन करने का तरीका बता रहा हूं, आपको ये चेक करना पड़ेगा क्या उस ट्रीटी के अंदर भी इसी तरह लिखा हुआ है या किसी और तरीके से लिखा हुआ है। तो देयर कुड बी अ पॉसिबिलिटी, अगर इसी तरह से लिखा हुआ है तो ये आपको इंटरप्रिटेशन काम आएगी, पर मान लीजिए ऐसा कुछ नहीं लिखा हुआ, तो ऐसे केस के अंदर देयर कुड बी अ पॉसिबिलिटी 65+25 90 दिन आपके पूरे पूरे आपको काउंट करने पड़ेंगे। नाउ अब एक और क्वेश्चन है इन रिलेशन टू ग्राउटिंग एक्टिविटी, मैं इश्यूज में नहीं जा रहा कि क्या क्या था। अब इस केस में क्या था सर, द एसएससी आर्ग्यूड कि भैया मेरी तो कंस्ट्रक्शन सर्विस है और कंस्ट्रक्शन सर्विस करीबन 5-6 जगह हो रही थी, अलग अलग जगह पे, कुछ इंटरकनेक्टेड थी कुछ अलग अलग थी। अब एक काम पे एसएससी ऑफिसर ने आर्ग्यू किया, एसएससी ऑफिसर आर्ग्यू किया कि सर पहली बात तो ये कंस्ट्रक्शन पी नहीं है, अगर ये कंस्ट्रक्शन पी है भी, मान लीजिए है भी, तो ऐसे केस में जितनी भी एक्टिविटी अलग अलग हो रही है, अलग अलग कंस्ट्रक्शन साइट्स है, सबके डेज आप इकट्ठे काउंट कर लें। सर यहां पे प्लीज नोट करें, सर अगर आप नोट करें इंडिया इन रिलेशन टू दिस पर्टिकुलर ट्रीटी, इंडिया यूए ट्रीटी, जहां पे आर्टिकल 5-2H वहां पे वर्ड लिखा हुआ अ बिल्डिंग, मैं फिर से बोल रहा हूं वर्ड क्या लिखा हुआ है, अ बिल्डिंग अ कंस्ट्रक्शन साइट। जब उन्होंने बोला अ बिल्डिंग अ कंस्ट्रक्शन साइट, तो इसका मतलब क्या है, वो एक बिल्डिंग की बात कर रहा है। तो यहां पे सर बकायदा दिल्ली ट्रिब्यूनल बोला अगर एग्रीगेशन करना होता तो ट्रीटी में ऑलरेडी डिफाइंड होता, जैसे सर ऑस्ट्रेलिया में है, थाईलैंड में है, कनाडा में है, यूएसए में है, डेनमार्क में। तो व्हाट आई वांट टू से सर, आपको ट्रीटी वाइज चीजें को सर सेग्रीगेट करके चेक करना पड़ेगा। अगर वहां पे सिर्फ अ बिल्डिंग लिखा हुआ है और एग्रीगेशन की बात नहीं करता है, तो ऐसे केस में जो डिफरेंट कंस्ट्रक्शन साइट में जो आपका टाइम लग रहा है वो आपको काउंट नहीं करना है, राइट सर, टू मेक अ पीई। अब इस केस में फर्दर सर यहां पे एक और आर्गुमेंट दिया डीआरपी ने, वहां पे बोला ये तो इक्विपमेंट पी बन जाएगा, तो प्लीज नोट कर लें सर इक्विपमेंट पी ऑस्ट्रेलिया स्पेन और जर्मनी में है, इंडिया यूए ट्रीटी में नहीं है। तो व्हाट आई वांट टू से, इवन दो सर आपके एक्ट में इक्विपमेंट पी बन रहा हो, सर आपके ट्रीटी में दिक्कत या पॉसिबिलिटी शायद इक्विपमेंट पी नाम की कोई चीज नहीं है, तो आपको ट्रीटी वाइज भी इन चीजों को पढ़ना पड़ेगा। नाउ देन आई टॉक अबाउट आर्टिकल 6, और आर्टिकल 6 में बहुत ज्यादा दिक्कत आती है। अच्छा एक बात मैं आपको समझाना भूल गया, सब प्रिंसिपल ऑफ टैक्सेशन किस तरह से, सब प्रिंसिपल ऑफ टैक्सेशन कुछ इस तरह की, इसे आप ये मान के चले कि मान लीजिए वी विल हैव द फर्स्ट बाइट ऑफ द एप्पल, और सेकंड प्रिंसिपल इज वी विल हैव ओनली बाइट ऑफ द एप्पल। लेट मी गिव एग्जांपल, सर मैंने बताया आर्टिकल 6 से लेकर 22 बताता है कि भैया राइट्स कैसे एक्सरसाइज होते हैं। तो व्हाट आई वांट टू से, अगर आपको राइट्स को डिवाइड करना है तो दो आपको रेलिवेंट आर्टिकल के अंदर दोनों व्यक्ति के हाथ में चीजें डिवाइड करनी पड़ेगी। जैसे मैंने आपको रॉयल्टी बताया था कि रॉयल्टी अराइजिंग इन अ कॉन्ट्रैक्टिंग स्टेट एंड पेड टू द रेजिडेंट ऑफ द कॉन्ट्रैक्टिंग स्टेट शैल बी टैक्सेबल रेजिडेंट से, और सोर्स कंट्री के लिए आया था हाउएवर सच रॉयल्टीज। तो इसका मतलब यहां पे डिवीजन ऑफ राइट्स है कि भैया रेजिडेंट कंट्री भी ले सकता है और सोर्स कंट्री भी ले सकता है। पर किसी किसी आर्टिकल में सर वहां पे कुछ लिखा ही नहीं होता, सिर्फ सर एक ही कंट्री को राइट दिया जाता है या फिर एक ही कंट्री के बारे में लिखा जाता है। तो अगर आपने सर राइट किसी और कंट्री में डिवाइड नहीं किया, तो वहां पे चाहे वर्ड लिखाओ मे बी टैक्स, चाहे लिखाओ शैल बी टैक्स, चाहे ओनली लिखाओ, मैटर नहीं करता। मैटर सिर्फ करता है क्या आपने राइट्स दो जगह डिवाइड किए या नहीं किए। अगर आपने राइट दो जगह डिवाइड नहीं किए, एक ही कंट्री को दिए, तो ऐसे केस के अंदर दूसरी कंट्री के पास राइट नहीं है। अब आपका दिमाग, आपके दिमाग में क्वेश्चन आएगा, नितिन यार एक 2008 में एक नोटिफिकेशन आया था जहां पे मे बी टैक्स को डिफाइन कर दिया था इन रिलेशन टू सेक्शन 90 सेक्शन 3, और 90 सेक्शन 3 आया था 2004 से, जहां पे उन्होंने बोला था मे बी टैक्स जहां पे भी लिखा हो वहां पे इंडिया के पास राइट है। सर प्लीज नोट कर लें, आर्टिकल जब 3-2 की बात करते हैं, आर्टिकल 3-2 ये बोलता है, जो हम पढ़ते हैं, बोलता है जो आर्टिकल जो चीज वर्ड नहीं डिफाइंड है अंडर द ट्रीटी
उसकी जो डेफिनेशन आप सर इनकम रेलिवेंट एक्ट से ले सकते हो, अगर इंडिया तो इंडिया इनकम टैक्स से ले सकते हो, तो प्लीज नोट करें यहाँ पे जो पावर दी गई है जस्ट टू डिफाइन इट, पर डेफिनेशन की आड़ में आप यूनिलेटरली पावर नहीं ले सकते। मैं फिर से बोल रहा हूं सर, आपको ये समझाया गया, ये बोला गया आर्टिकल 32 में कि भैया पहली बात कि आपको अगर डेफिनेशन इज नॉट डिफाइंड ओवर देयर कि आप डेफिनेशन यहां से बोरो कर ले, पर बोरो के नाम पे आप सर पावर नहीं ले सकते टू टैक्स इट, जो पावर आपको सर वहां पे डीटीडब्ल्यू में नहीं दी गई है। तो व्हाट आई वांट टू से दैट इज सर बैड इन लॉ। दूसरी बात जो लोगों को लोग ध्यान नहीं करते सर, वहां पे लिखा हुआ है अनलेस द कंटेस्ट अदरवाइज रिक्वायर्स, और प्लीज नोट करें ये आर्टिकल 32 में लिखा हुआ है, और ऐसा नहीं है ये लाइन पहली बार आ रही है सर, इवन सेक्शन 2 ऑफ इनकम टैक्स एक्ट डेफिनेशन सेक्शन वहां पे भी बोलता है अनलेस द कंटेस्ट अदरवाइज रिक्वायर्स। तो इसका मतलब अगर कंटेस्ट कुछ और रिक्वायर करेगा तो आपको डेफिनेशन कुछ और लेनी पड़ेगी। तो व्हाट आई वांट टू से सर, यहां पे जब हम बात कर रहे हैं कि राइट जब आपने दो बंदों में बांटा ही नहीं, राइट अगर आपने एक को ही दिया है तो कंटेक्स्ट रिक्वायर करता है कि ये डेफिनेशन आप नहीं पढ़ोगे। तो इसके लिए दो जजमेंट भी है, कर्नाटक हाईकोर्ट की, मद्रास ट्रिब्यूनल की, दो उसके बाद एक मुंबई ट्रिब्यूनल की जजमेंट आई थी शाहरुख खान की, जिसके अंदर उन्होंने बोल दिया था दोनों टैक्स लगाएंगे। मेरा पर्सनल मानना है विद ड्यू रिस्पेक्ट, मुंबई ट्रिब्यूनल की जजमेंट वो सही नहीं है। अब एक और केस आता है कि मान लीजिए अगर कोई व्यक्ति से धबैया साहब की एक प्रॉपर्टी है ऑस्ट्रेलिया में, अब धबैया साहब ने उस प्रॉपर्टी को बनाने के लिए लोन भी ले लिया, अब उसको रेंटल पे चढ़ा दिया, अब रेंटल तो कम आया सर इंटरेस्ट ज्यादा है, तो क्वेश्चन उठ सकता है कैन ही टेक अ डबल डिप। वो ये बोल सकते हैं कि भाई वो जो प्रॉपर्टी पे जो इंटरेस्ट का जो खर्चा है मैं अपने इंडिया में अपने इंडिया के अटेस्ट में रिटर्न भरूंगा, आई बीइंग एन आरओआर, क्या मैं ये बोल सकता हूं कि सर वो इनकम हाउस प्रॉपर्टी से लॉस हो गया? आंसर इज यस, यू कैन ऑलवेज डू इट। मैंने बताया सर पहली बात सर आप ये पहले चेक करेंगे एक्ट और डीटीडब्ल्यू में कौन सा बेनिफिशियल है, सेक्शन 90 सेक्शन 2 कहता है व्हिचएवर इज मोर बेनिफिशियल। अगर इनको एक्ट बेनिफिशियल है, क्योंकि सर क्या हो रहा है सर वहां पे आपको लॉस आ रहा है, तो ऐसे केस में ये क्या करेंगे, ये बोलेंगे मेरी तो वर्ल्ड वाइड इनकम टैक्सेशन है। पर अगर मान लीजिए वहां पे रेंटल इनकम आ रही होगी और इनको लग रहा होगा रेंटल इनकम का जो टैक्स है उसका क्रेडिट पूरा इंडिया में नहीं मिल रहा, ही कैन ऑलवेज से लाइक दिस कि मुझे आर्टिकल 6 की रेलिवेंस, मैं आर्टिकल 6 पढ़ूंगा, मैं सेक्शन एक्ट नहीं पढ़ पाऊंगा, इनकम टैक्स एक्ट नहीं पढ़ूंगा। अब कई लोगों के मन में कंफ्यूजन ये भी रहती है कि भैया मूवेबल प्रॉपर्टी जो इमूवेबल प्रॉपर्टी जो लिखी हुई आर्टिकल 6 के अंदर उससे मूवेबल प्रॉपर्टी नहीं आती। नहीं सर ऐसा नहीं है, अगर इनकम आप कमा रहे हैं लाइफ स्टॉक से, लाइफ स्टॉक किसे कहते हैं सर, जो गाय बकरी इस तरह की चीजें, या फिर आप पैसे कमा रहे हैं सर इक्विपमेंट यूज फॉर एग्रीकल्चर पर्पसेस, तो प्लीज नोट कर ले वो भी आर्टिकल 6 में कवर्ड होगा। दूसरी बात सर, आपका फिक्स बेस इंडिया में है या नहीं है, पी इंडिया में है या नहीं है, वो मैटर नहीं करता सर। अगर इमूवेबल प्रॉपर्टी सर इंडिया में लोकेटेड है तो ऐसे केस में टैक्सेशन इंडिया में होगा। अगर साइटस ऑफ प्रॉपर्टी यूएई में है या फिर दुबई में है, सॉरी यूके है या यूएसए है, तो जहां पे साइटस ऑफ प्रॉपर्टी होगा टैक्सेशन सिर्फ वहीं पे होगा, इंडिया में टैक्स नहीं होगा। नाउ आर्टिकल 7, तो मैं आर्टिकल 7 की बात करता हूं, मैंने लिखा हुआ कैन वी टेक डबल डिप। सर फिर मैं अगेन बता रहा हूं सर, अगेन इट ऑल डिपेंड्स ऑन द टर्म्स ऑफ द टीटी, वर्ड्स क्या लिखे हुए, स्पेशली बता रहा हूं इंडिया बांग्लादेश, नोट कर लें सर, इंडिया बांग्लादेश, इंडिया बांग्लादेश में ये लिखा हुआ है कि अगर आर्टिकल 5 के साथ पी के हिसाब से अगर पी है, तो ऐसे केस के अंदर एज पर डीटीडब्ल्यूए द इनकम एट्रीब्यूटेबल टू दैट पी विल बी टैक्सेबल ओनली इन बांग्लादेश, वर्ड लिखा हुआ ओनली, व्हेन द वर्ड ओनली हैज बीन रिटर्न, तो क्या आप डबल डिप ले सकते हो? द आंसर इज यस। लेट अस से एग्जांपल, आपने ब्रांच कोई बनाई, कोई पी बनाई से इन बांग्लादेश, आपका पहले साल लॉस आ गया, तो आप क्या बोलोगे, भैया मैं डीटीडब्ल्यू लेनी पड़ूंगा, लेट मी रीड इनकम एसेट, मेरी वर्ल्ड वाइड इनकम टैक्सेशन है, तो लॉस को मैं अपने प्रॉफिट से एडजस्ट करूंगा और मैं रिटर्न भर दूंगा इंडिया, ठीक है। नाउ अगले साल फिर प्रॉफिट हो गया, तो एज फार एज बांग्लादेश इज कंसर्न, तो वो जो क्योंकि मैंने जो लॉस आया था उससे इनकम सेट ऑफ होगा, सब्जेक्ट टू दैट जो रिटर्न में टैक्स देना है वो टैक्स दे दूंगा। पर मैं इंडियन कंटेक्स में क्योंकि अब इनकम आ चुकी है और लॉस को मैं ऑलरेडी सेटअप कर चुका हूं, तो आई कैन ऑलवेज से लाइक दिस कि सर वहां पे वर्ड ओनली लिखा हुआ है। अगले साल मैं बोलूंगा आर्टिकल 7 को रीड करूंगा, सर बांग्लादेश की इनकम बांग्लादेश में टैक्सेबल होगी, इंडिया में एक्सेप्ट बांग्लादेश होगी, तो मैं डबल डिप ले सकता हूं डिपेंडिंग ऑन द टर्म्स ऑफ ट्रीटी। और प्लीज नोट करें सर, हर ट्रीटी में ओनली वर्ड नहीं लिखा हुआ, तो आपको ये प्रॉपर पढ़ना पड़ेगा। नाउ अब व्हाट अबाउट इकोनॉमिक डबल टैक्सेशन? यस सर, इन द कंटेक्स्ट ऑफ आर्टिकल 7, आर्टिकल 9 में बात नहीं कर रहा आपको ट्रांसफर प्राइसिंग के लिए, पर एट्रीब्यूशन ऑफ प्रॉफिट जहां पे ब्रांच है, प्लीज नोट कर ले कुछ कुछ ट्रीटीज के अंदर इकोनॉमिक डबल टैक्सेशन को भी अवॉइड किया जा सकता है,
but that too as per the terms of the treaty, ye aapko alag alag padhna padega. Now ab aate hain sir article 8 pe, sir income from shipping and aircrafts. Sir sabse pehla question ye aata hai ki jab hum international traffic ki baat karte hain aur aapke bahut sare case aate hain export import ke jahan pe aap shipping companies ko payment kar rahe hain, non resident shipping companies ko payment kar rahe hain, to question ye uthta hai. पहली बात तो जो मैं इनकम एसेट की बात करता हूं तो भैया टैक्सेशन कैसे होगा और DWA में कैसे होगा, इसको नोट कर लें सर. एज पर इनकम एसेट सर, अगर मैं शिपिंग की बात करूं दो सेक्शन रेलिवेंट है 172 एंड 44B, और वेरस सर एयरक्राफ्ट के लिए 44B है. पर प्लीज नोट कर ले 172 सेक्शन जो है 172 सेक्शन वो दैट इज रेलिवेंट टू द शिप्स ओनली. तो व्हाट आई वांट टू से इट इज नॉट एंटिटी स्पेसिफिक, द सर्टिफिकेट इज इश्यूड बाय द सीबीडीटी एज टू शिप स्पेसिफिक. तो मान लीजिए शिप के हिसाब से एक सर्टिफिकेट मिलता है 172 के अंदर, तो अगर कोई चीज आपको 172 का सर्टिफिकेट मिल गया तो आपकी टीडीएस काटने की कोई लायबिलिटी नहीं है. अब आपको 172 सर्टिफिकेट मिलता किस कॉन्टेक्स्ट में है, दैट इज ओनली इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ सर एक्सपोर्ट्स, जहां पे आप एक्सपोर्ट्स कर रहे हो बस. अगर लेकिन अगर आपके पास शिप का सर्टिफिकेट नहीं मिला 172 का, तो ऑफिस बात है यू हैव टू कम टू 44B. तो 44B में सर यहां पर भी बहुत लोग कंफ्यूजन होता है, प्लीज नोट कर ले सर. एक्सपोर्ट के केस में बोलता है अमाउंट पेड और पेबल इन और आउटसाइड इंडिया. अगर कोई चीज आप सर इंडिया से पोर्ट से आप शिप कर रहे हैं तो फिर बात है एक्सपोर्ट ही होगा. तो अगर वो अमाउंट पेड या अमाउंट पेमेंट कर चुके हो या फिर पेबल है, या फिर इंडिया में कर चुके हो या इंडिया के बाहर कर चुके हो, मैटर नहीं करता, इट विल बी टैक्सेबल. वेयर एज जहां पे आपके गुड्स सर शिप हो रहे हैं आउटसाइड इंडिया, आउटसाइड इंडियन पोर्ट से बाहर के किसी पोर्ट में हो रहे हैं, ऑफिस बात है इट विल ऑलवेज टॉक अबाउट इंपोर्ट. तो ऐसे केस के अंदर वो इंडिया में टैक्सेबल तब होगा जब अमाउंट इज रिसीव्ड और डीम्ड टू बी रिसीव्ड इन इंडिया. प्लीज नोट कर ले मैंने बोला अमाउंट टू बी रिसीव्ड और डीम्ड टू बी रिसीव्ड इन इंडिया. जब मैं अमाउंट रिसीव्ड की बात करता हूं तो प्लीज नोट कर ले जब आप इंपोर्ट के केस में शिपिंग के टाइम पे पेमेंट करते हैं, आप पेमेंट बाहर भेजते हैं से बर्मुडा, पनामा या फिर सिंगापुर, श्रीलंका या फिर यूएसए आप भेज रहे हैं, तो प्लीज नोट कर ले पेमेंट कहां पे हुई है, इट हैज बीन डन आउटसाइड इंडिया. तो ऐसे केस में इंपोर्ट के केस के अंदर अगर पेमेंट इंडिया में भी नहीं हो रही है तो इट विल नॉट बी टैक्सेबल. अब क्वेश्चन ये उठता है यार ये डीम टू बी रिसीव्ड इन इंडिया का मतलब क्या है. सर डीम टू बी रिसीव्ड का मतलब ये है सर कंस्ट्रक्टिव. लेट अस से एग्जांपल से मैं फॉरेन शिपिंग कंपनी हूं और हेमंत पावा जी मेरे एजेंट है और मैंने पावा जी को कोई पेमेंट करनी है हाइपोथेटिकली, तो मैं बोलता हूं धमीजा साहब को, धमीजा साहब एक काम करो इंस्पाइट ऑफ पेइंग टू मी आप पावा साहब को पेमेंट कर दो, पहले आप मुझे भेजोगे फिर मैं पावा साहब को भेजूंगा, धमीजा साहब डायरेक्टली पावा साहब को इंडिया में पेमेंट कर देते हैं. तो प्लीज नोट करें इट इज डीम्ड टू बी रिसीव्ड इन इंडिया, सर ये कंस्ट्रक्टिव रिसीट माना जाएगा तो इंडिया में टैक्सेबल होगा. बट अगर पेमेंट सीधा आपने इंपोर्ट केस में बाहर भेजी है तो ऐसे केस में उसकी टैक्सेबिलिटी इंडिया में नहीं होगी. नाउ अगर मैं DWA की बात करता हूं तो प्लीज नोट करें जहां पे प्लेस ऑफ एक्टिव मैनेजमेंट और इसमें बहुत रिलेवेंट इशू है जो नोट कर लें. लेट अस से एग्जांपल से पावा साहब इज अ शिपिंग कंपनी हु इज अ रेजिडेंट ऑफ यूएस. मान लीजिए अब ऑफिस बात है आई बीइंग इन इंडिया मैं इनको पेमेंट करना चाहता हूं और मैं DTA का बेनिफिट लेना चाहता हूं आर्टिकल 8 का पोएम का. अब पता लगा सर जब मैंने पेमेंट करने की बात करी मैंने कहा सर आपका पोएम कहां पे, इन्होंने बोला पोएम तो मेरा पनामा में है. तो प्लीज नोट करें यहां पे DTAA की एप्लीकेबिलिटी नहीं होगी. तो व्हाट आई वांट टू से सर DTAA तभी एप्लीकेबल होगा अगर पोएम यूएस में होता. तो जब बायलेटरल TT की बात कर रहे हैं तो पोएम या तो इंडिया में होना चाहिए या यूएस में होना चाहिए. अगर मैं इंडिया यूएस TT की बात कर रहा हूं, अगर पोएम इज समवेयर आउटसाइड यूएस आउटसाइड इंडिया तो ऐसे केस में सर उस TT की एप्लीकेबिलिटी आपकी नहीं होगी. तो व्हाट आई वांट टू से व्हेन आई से पोएम इट इज इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ टू कंट्रीज ओनली. नाउ अब एक और क्वेश्चन दिमाग में आता है कि जब आप एयरपोर्ट्स की बात करते हो, कई लोगों के बहुत सारे क्लाइंट होंगे जॉर्डन एयरलाइंस, जापान एयरलाइंस, तो बहुत सारे केसेस आपके पास आते होंगे जहां पे आप बोलते होंगे यार ग्राउंड और टेक्निकल हैंडलिंग सर्विस से धमीजा साहब इस मान लीजिए जॉर्डन एयरलाइंस है, बाबा साहब मान लीजिए से ऑस्ट्रेलियन एयरलाइंस है, मैं मान लीजिए सिंगापुर एयरलाइंस हूं. अब ऐसे केस में क्या होता है कि मान लीजिए मैं जॉर्डन एयरलाइंस का और ऑस्ट्रेलिया एयरलाइंस का सर काम यहाँ पे सारा ग्राउंड हैंडलिंग और टेक्निकल सर्विस मैं देख लेता हूँ तो, और इससे कुछ पैसे भी कमाता हूँ इनसे. तो क्वेश्चन ही उठता है कि ऐसे केस के अंदर सर ये इनकम मेरे हाथ में टैक्सेबल होगी. अगर मैं सर सीधा सीधा पढ़ू तो प्लीज नोट कर लें सर ये इट कांट बी फॉर्म ए ऑपरेशन ऑफ एयरक्राफ्ट, तो ऐसे केस में दिस इनकम शुड बी टैक्सेबल. बट सर KLM रॉयल डच एयरलाइंस केस के अंदर
What happened? Delhi Tribunal has said ki it will not be taxable following the decision of Delhi High Court. Ab is case mein sir uniqueness kya thi? Please note karna. Sir, यहाँ पे इन्होंने एक agreement दिखाया जहाँ पे इन्होंने बोला सर कि सर एक हमारा एक pool बन रखा है. अब बहुत सारी airlines ने एक pool बना रखा है. हम एक दूसरे को इस तरह की services different different airport पे देते हैं. तो what I want to say, if I am giving some service to Dhamija साहब and Hemant जी in Delhi Airport, तो there could be a possibility जॉर्डन में सर सुनील धमीजा जी मेरे को और हेमंत जी को दे रहे हैं. ऑस्ट्रेलिया में हेमंत जी मेरे को और सर सुनील धमीजा जी को दे रहे हैं. तो व्हाट आई वांट टू से इट इज पार्ट ऑफ एयर ट्रैफिक. इससे क्या होगा, हमारे खर्चे कम हो जाएंगे. तो ऐसे केस को कंसिडर करते हुए सर यहाँ पे सर दिल्ली हाईकोर्ट ने बोला विच वॉज एक्सेप्टेड बाय दिल्ली ट्रिब्यूनल अगेन इन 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 द फोर्थकमिंग जजमेंट. दे सेड कि ऐसे केस के अंदर सर ये माना जाएगा ऑपरेशन ऑफ शिप्स. अब एक और इशू आता है जो नॉर्मली लुधियाना जलंधर और कई बार दिल्ली वालों को भी दिक्कत आती है सर, इंडिया सर इनलेट हॉलेज चार्जेस आईएचसी. तो पहला क्वेश्चन आता है यार आईएचसी कहते किसे. सर प्लीज नोट कर लें सर, जब शिप है देखिए कैसे काम होता है. शिप मदर वेसल होती है. मदर वेसल किसे कहते हैं, क्यों कहते हैं कि सर आप ऐसा तो है नहीं कि जब बहुत बड़ी शिप आएगी वो आपके तट पे लग जाएगी. वो ऐसा नहीं होता बिकॉज तट पे तो पानी बहुत कम होता है तो चल ही नहीं पाएगा. तो होता क्या है, शिप बहुत पहले ही रुक जाता है जहां पे पानी सफिशियंट मात्रा पे होता है जिसपे वो दिक्कत ना है आगे वो आगे चल पाए. अब वहां से जब शिप के अंदर माल भरना है या निकालना है तो वहां पे फीडर वेसल्स होती हैं. फीडर वेसल्स छोटी छोटी वेसल्स होती हैं जो शिप तक आती है वो माल भरती है और करती है. अब ऑफिस बात है फीडर वेसल का माल कैसे जाता है. फीडर वेसल में क्या होता है, सर मान लीजिए धमेजा साहब के यहाँ से माल जाना है और इनका ऑफिस इनका एक जो फैक्ट्री है से एक लुधियाना में है एक अंबाला में है. अब वहां पे समुद्र रखता नहीं है तो होता क्या है, वहां पे ट्रक आते हैं, वहां पे अपने बकायदा बॉर्डर ट्रक आते हैं, वो अपना माल भिजवाते हैं उस ट्रक के थ्रू. सर वो फीडर वेसल्स के पास आता है, फीडर वेसल्स से मदर वेसल्स में चला जाता है. अब मान लीजिए देयर कुड बी अ पॉसिबिलिटी, सारी एक्टिविटी ये मान लीजिए फॉरेन शिपिंग कंपनी कर रही है, तो क्वेश्चन ही उठा क्या ये जो आईएचसी के जो चार्जेस है कैन इट बी कंसिडर्ड टू द ऑपरेशन ऑफ शिप्स. आंसर इज यस. तो प्लीज नोट कर ले, अगर ये सारी एक्टिविटी एक ही फॉरेन शिपिंग कंपनी कर रही है और आईएचसी और ऐसे केस के अंदर एक ही सर्विस कर रही है और फॉरेन शिपिंग कंपनी ऑपरेशन शिप्स में इन्वॉल्व है, तो प्लीज नोट कर लें सर ऐसे केस में ऑपरेशन शिप्स में आर्टिकल 8 में ये कवर होगा. और प्लीज नोट कर लें जब मैं ऑपरेशन ऑफ शिपिंग एक्टिविटी की बात करता हूं तो इट कुड बी ओन्ड वन, इट कुड बी लीज्ड वन, इट कुड बी चार्टर्ड वन. पर ऐसे केस में अगर मेरा शिप अपना है पर सर ऑपरेशन ऑफ शिप्स चलाने वाला काम पावा साहब कर रहे हैं तो इनको तो आर्टिकल 8 लगेगा, पर जो ये पेमेंट करेंगे दैट कुड बी इक्विपमेंट रॉयल्टी ऑल्सो. मैं क्लियर हूं आपको सर? तो व्हाट आई वांट टू से मेरे हाथ में रॉयल्टी हो सकता है, इनकम हो सकती है, पर क्योंकि शिप्स का काम ये चला रहे हैं, सारा काम लाना ले जाना ये कर रहे हैं, चाहे मैंने इनको लीज कर रखा है, तो ऐसे केस में आर्टिकल 8 का बेनिफिट इनको मिलेगा, मुझे नहीं मिलेगा, चाहे वो शिप मेरे नाम पे है. नाउ अब एक और इश्यू आता है सर आर्टिकल 10 में, डिविडेंड. अभी देखिए डिविडेंड लास्ट ईयर का टैक्सेबल नहीं था, अब आफ्टर डीडीटी नाउ डिविडेंड हैज बीन टैक्सेबल. अच्छा आप डिविडेंड की बात करते हैं तो आपको सेक्शन 8 ध्यान आना चाहिए, सेक्शन 8 ऑफ इनकम टैक्स. वो क्या बोलता है, 8 के दो पार्ट है, एक इंटरिम डिविडेंड की बात करता है और एक पहला पार्ट बात करता है सर जो नॉर्मल डिविडेंड आप डिक्लेयर करते हो, फाइनल डिविडेंड की बात करते हो. तो जब आप सेक्शन 8 पढ़ते हो, 81A क्या बोल रहा है, मुझे बोलता है डिविडेंड आपने अगर डिक्लेयर कर दिया हो, डिस्ट्रीब्यूट कर दिया हो या फिर पेमेंट कर दी हो, तो ये सारे इवेंट है आपके टैक्सेशन के लिए डिपेंडिंग ऑन पहले क्या हुआ है. अगर मान ली सब इकट्ठे हुए हैं तो बात है ही नहीं. अदरवाइज सर अगर आपको टैक्सेशन करना है एज टू रेजिडेंट सर, ऐसे केस में जैसे डिक्लेरेशन ऑफ डिविडेंड हुआ आपके हाथ में टैक्सेबिलिटी बन जाएगी सब्जेक्ट टू, प्लीज नोट कर ले सब्जेक्ट टू सेक्शन 145. मान लीजिए धमीजा साहब बोलते हैं भैया मैं तो कैश बेसिस अकाउंटिंग करता हूं, तो जब तक पेमेंट नहीं मिलेगी तब तक टैक्सेशन नहीं होगा. पर अगर इनका मर्केंटाइल सिस्टम अकाउंटिंग है तो डिक्लेरेशन ऑफ डिविडेंड के टाइम पे इनको टैक्स पे करना पड़ेगा. अब क्वेश्चन उठता है व्हाट अबाउट नॉन रेजिडेंट. तो फर्स्ट क्वेश्चन इज कि नॉन रेजिडेंट भी सेक्शन 145 यूज कर सकता है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है. पर मान लीजिए वो मर्केंटाइल सिस्टम अकाउंटिंग करता है तो ऐसे केस में क्या जब डिक्लेरेशन ऑफ डिविडेंड होगा उस टाइम पे टैक्सेबिलिटी बनेगी, तो प्लीज नोट कर ले सर आपको सेक्शन 8A के साथ रीड करना पड़ेगा सेक्शन 914. सेक्शन 914 क्या बोलता है, सर कोई भी डिविडेंड पे हुआ पेबल आउटसाइड इंडिया इट इज ओनली बी टैक्स व्हेन द सेम इज पेड. तो प्लीज नोट कर ले जब मैं 914 को सेक्शन 8A के साथ कोरिलेट करता हूं तो जो डिविडेंड की टैक्सेबिलिटी सिर्फ पेमेंट बेसिस पे होगी. तो व्हाट आई वांट टू से अगर मैं कोई नॉन रेजिडेंट को पेमेंट कर रहा हूं आउटसाइड इंडिया डिविडेंड को तो उसका टैक्सेशन तभी होगा जब मैं पेमेंट को जब डिविडेंड की पेमेंट करूंगा तभी मैं टीडीएस काटूंगा, अदरवाइज टीडीएस नहीं कटेगा ऑन द केस ऑफ डिक्लेरेशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन.
से मान लीजिए डिविडेंड डिक्लेयर हुआ फरवरी में पर पेमेंट कर रहे हैं मई जून में, तो अगले साल में टीडीएस काटेंगे इन इन रिलेशन टू अ नॉन रेजिडेंट। नाउ अब बात करते हैं सर एज टू इंटरेस्ट, ये भी बहुत सारे इश्यूज हैं जो आपको दिक्कत आएंगे, मैंने सब लिखे हुए हैं, पर मैं आज दो इश्यूज की बात करूंगा जो बहुत इंपॉर्टेंट है। सर धर्मेंद्र साहब ने क्या किया, व्हाट हैपेंड, इनका एक क्लाइंट है उसने एक एनबीएफसी से एक लोन ले लिया, इट कुड बी आउटसाइड इंडिया और कुड बी इन इंडिया। अब लोन ले लिया, अब जैसी वो लोन लिया तो धर्मेंद्र साहब के क्लाइंट को उस एनबीएफसी ने बोला कि भाई साहब मैं तो पहले अप्रेजल करूंगा कि भैया आपको भी लोन देने लायक भी हो ही नहीं हो, उसके लिए वो लाख डेढ़ लाख दो लाख जो लेने वो ले लूंगा। उन्होंने कहा ठीक है जी, अब वो पैसे ले लिए, उन्होंने बोला अगर आपका लोन ओके हो गया तो उसके बाद मैं आपसे सर फ्रंट एंड फीस लूंगा। फ्रंट एंड फीस क्या होती है, जैसे आपके प्रोसेसिंग चार्ज होते हैं 1% 2% डिपेंडिंग ऑन कि क्लाइंट का प्रोफाइल किस तरह से है। अब साथ के साथ उसने ये लिखा कि भाई साहब अगर आपने लोन की रिपेमेंट पहले कर दी तो मैं 4% प्रीपेमेंट चार्जेस भी लगाऊंगा। अब क्वेश्चन ये उठता है अगर इफ आई एम डीलिंग विद एनबीएफसी तो ऐसे केस में चाहे वो रेजिडेंट हो चाहे नॉन रेजिडेंट हो, क्वेश्चन ये उठता है सर ये जो मैं आपको अपफ्रंट अप्रेजल फीस दी है या फ्रंट एंड फीस दी है या जो अगर मैं लोन की रिपेमेंट कर देता हूं तो क्या ऐसे केस में सर क्या इसमें इंटरेस्ट की डेफिनेशन में आएगा या नहीं आएगा, तो प्लीज नोट कर लें सेक्शन कॉल्ड 228A ऑफ इनकम टैक्स। सेक्शन 228A ये बोलता है सर, प्लीज नोट कर लें सर आगे क्या लिखा हुआ है, एंड इंक्लूड्स एनी सर्विस फी और अदर चार्जेस इन रिस्पेक्ट ऑफ द मनी बोरोड और डेट इनकर्ड। तो अगर कोई भी मैंने सर्विस फी ली है, सर्विस फी इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ फ्रंट एंड फीस, सर्विस फी इन द एंड ऑफ अपफ्रंट अप्रेजल फीस, सर ये प्लीज मान के चले ये इंटरेस्ट की डेफिनेशन में फॉल करेगा और ऐसे केस में टैक्सेबल होगा। अब क्वेश्चन आता है व्हाट अबाउट प्री पेमेंट चार्जेस, जब मैं प्री पेमेंट चार्जेस की बात करता हूं तो प्लीज नोट कर लें सर मैंने क्या बोला है, सर इंक्लूड एनी सर्विस फी और अदर चार्जेस इन रिस्पेक्ट ऑफ मनी बोरोड और डेट इनकर्ड। तो प्लीज नोट करें जब मैं प्री पेमेंट चार्जेस पेमेंट कर रहा हूं वेदर इन कंटेक्स्ट ऑफ मनी बोरोड, आंसर इज नो, ये तो प्री पेमेंट के लिए लोन दे रहा जब मैं आपको चार्जेस पे कर रहा हूं, तो ऐसे केस में इट विल नॉट फॉल अंडर द डेफिनेशन ऑफ इंटरेस्ट। तो ऐसे केस में प्री पेमेंट चार्जेस पे आपको सर इंटरेस्ट की डेफिनेशन में फॉल नहीं करेगा, आपको टीडीएस नहीं काटना। अब एक और इशू आता है, मान लीजिए धमजा साहब से मैंने कोई सर फ्रॉम चाइना और चाइना से इन्होंने कुछ माल मुझे बेच दिया और साथ बोला नितिन तू 3 महीने पेमेंट कर देगा ठीक, वरना 3 महीने बाद 3% से ब्याज लेना शुरू कर दूंगा। मैंने कहा ठीक है सर, अब ड्यू टू पेंडेमिक आई कुडंट मेक हिम पेमेंट, अब ऑफर बाद पेमेंट 6 महीने लेट हो गई तो 3% के हिसाब से मुझे ब्याज भी देना पड़ गया। तो एक क्वेश्चन बहुत दिमाग में आता है, यार जो इंटरेस्ट की पेमेंट कर रहा हूं धमजा साहब को क्या इस पे इंटरेस्ट पे मुझे टीडीएस काटना है, तो प्लीज नोट करें सर सेक्शन 228 अगेन वो बोलता है इंटरेस्ट मींस इंटरेस्ट पेबल इन एनी मैनर इन रिस्पेक्ट ऑफ मनी बोरोड और डेट इनकर्ड। सर जो मैंने सर से पैसे लिए थे क्या वो मनी बोरोड था, आंसर इज नो, मैंने तो गुड्स परचेस किए थे, इट इज नॉट मनी बोरोड और डेट इनकर्ड। तो ऐसे केस में सर इट विल पार्टेक द कल ऑफ परचेज ओनली, तो ऐसे केस में धमेजा साहब के हाथ में इट बी टैक्सेबल एज अ बिजनेस इनकम ओनली, और अगर इंडिया में इनका पी नहीं हुआ तो ऐसे केस में दिस इनकम विल नॉट बी टैक्सेबल। नाउ अब इसके लिए 2-3 जजमेंट्स भी है, मैंने आपको बता दिया, एक सुप्रीम कोर्ट जजमेंट है 1965 की, एक कारगिल ग्लोबल ट्रेडिंग की है दिल्ली हाईकोर्ट की, अभी एक और जजमेंट आई है 2019 में मुंबई ITAT की विच सेज कि भैया ऐसे केस में विल पार्टेक द परचेज ऑफ परचेजेस, ये टोटली बिजनेस इनकम हो जाएगी। नाउ एक और इशू कई बार आपके दिमाग में आता है क्योंकि आपके बहुत सारे क्लाइंट ऐसे भी होंगे विच आर एक्चुअली इन रियल एस्टेट, तो ऐसे केस में मान लीजिए धमजा साहब बीइंग अ नॉन रेजिडेंट इन्होंने रियल एस्टेट में 95% पेमेंट कर दी, सिर्फ 95% तक पेमेंट कर दी पर अभी तक अलॉटमेंट लेटर दिया है, अभी तक कन्वेंस डीड साइन नहीं हुई, तो क्वेश्चन ये उठा और वहां पर यह लिखा था कि भाई साहब पेमेंट कर दोगे करीबन आपको 2 साल तक हम आपको एश्योर्ड रिटर्न देते रहेंगे। तो एक दिमाग में क्वेश्चन उठा कि भाई साहब ये जो डेट है ये जो पेमेंट है जो इंटरेस्ट आ रहा है क्या ऐसे केस में इंटरेस्ट की डेफिनेशन में आएगा, तो ये महेंद्र सिंह संगेरा वर्सेस ADIT 2019 में जजमेंट आया चंडीगढ़ ट्रिब्यूनल की है, ये जजमेंट में उन्होंने बोला है दो मुझे जो पहला लॉजिक है वो साउंड नहीं करता, दे सेड अलॉटमेंट से कोई राइट क्रिएट नहीं होता, मेरा लगता है ये मुझे लगता है लॉजिक गलत है, सर अलॉटमेंट से आपका राइट क्रिएट होता है और अलॉटमेंट के बाद अगर प्रॉपर्टी आप बेचते हो तो कैपिटल गेन भी अराइज होता है। नाउ फर्दर दे सेड कि जो ऐसे केस में जो आपने पेमेंट करी है इट इज नॉट इन्वेस्टमेंट, इट इज नॉट रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, और ऐसे केस में जो आपने 95% या 90% या 60% जो पेमेंट कर दी है वो डेट क्लेम माना जाएगा, इसलिए सर आपका सेक्शन आर्टिकल 11 में सर इंटरेस्ट की डेफिनेशन में फॉल करता है। अब
एक और कंटेक्स्ट जो हमें समझना बहुत जरूरी है। सर मैंने आपको बताया सर 10, 11, 12 में ऑलरेडी रेट डिफाइंड है कि भैया ट्रीटी में कि भैया डिविडेंड में 10% रेट, 11 में इंटरेस्ट में मान लीजिए 10% रेट, रॉयल्टी एफटीएस 5%, 10% या 15% रेट। बट प्लीज माइंड इट, रेट वॉज डिफाइंड, रेट वॉज गिवन विद अ राइडर फॉर सोर्स स्टेट। व्हाट इज दैट? सर वो ये बोलता है, जैसे मैंने रॉयल्टी पढ़ के बताया था, वो क्या बोलता है, हाउएवर सच रॉयल्टीज मे ऑल्सो बी टैक्स इन विच दे अराइज। और उसके सेकंड लाइन से वो शुरू करता है कि अगर वो व्यक्ति जो जिसको आप पेमेंट कर रहे हैं अगर वो बेनिफिशियल ओनर भी है तो रेट 10% है। प्लीज नोट कर ले सर, आपको जो रिड्यूसिंग रेट तभी मिल पाएगा जब आप ये प्रूव करोगे कि आप बेनिफिशियल ओनर भी हो। अगर आप ये प्रूव नहीं कर पाते कि आप बेनिफिशियल ओनर हो तो ऐसे केस में वो रिड्यूस रेट नहीं मिल पाएगा। तो एक डिक्लेरेशन और लिख लें 15 CFDs के साथ। तो जब आप आर्टिकल 10, 11 या 12 की बात कर रहे हो तो बेनिफिशियल ओनरशिप का एक डिक्लेरेशन आपने जरूर लेना है। अब आप बोलोगे सर नितिन भाई बेनिफिशियल ओनरशिप कैसे पता लगेगा? ये गोल्डन बेला के जजमेंट है, ऐसी बहुत सारी जजमेंट है, ये 2019 मुंबई ट्रिब्यूनल की जजमेंट है, जहां पे इन्होंने बोला था कुछ फैक्टर्स बताए हैं। पहला फैक्टर है कि क्या एसएससी का कॉन्ट्रेक्चुअल या लीगल ऑब्लिगेशन तो नहीं है। लेट अस टेक एग्जांपल, मैं एग्जांपल देकर समझाता हूं आपको। से मान लीजिए दबैया साहब मेरी होल्डिंग कंपनी से और मेरी कंपनी मॉरिशस में और हेमंत पावा जी को मैंने एक लोन दे दिया हाइपोथेटिकली। अब धमेजा साहब से मैंने सर लोन लिया क्योंकि मेरी यूके बेस्ड कंपनी थी, होल्डिंग कंपनी, इनसे मॉरिशस से पैसे आए और उठा के मैंने हेमंत जी को दे दिए। अब हेमंत जी से इंटरेस्ट आया। अब मान लीजिए मेरा बैक टू बैक एग्रीमेंट साइन है धमेजा साहब के साथ कि भाई नितिन भाई जैसे ही तेरे को इंटरेस्ट हिट करेगा साथ के साथ मुझे पैसे वापस चाहिए। सर टेक माई वर्ड्स, सर यहाँ पे मैं बेनिफिशियल ओनर नहीं हूं। पर अगर मान लीजिए मैं प्रॉपर दिमाग लगा रहा हूं या फिर मैं ये प्रूव कर पाता हूं कि सर जो लोन आया था वो बैक टू बैक नहीं था, सर धमेजा साहब से तो 500 करोड़ का लोन आया था पर मैंने लोन आपको 1000 करोड़ का दिया, या फिर धमेजा साहब से तो 500 करोड़ रुपए आए, मैंने आपको 300 करोड़ रुपए दिए पर ऑलरेडी मेरी शेयर कैपिटल भी 1000 करोड़ है, तो जहां पे ओल्ड फंड थ्योरी भी हो सकती है। तो व्हाट आई वांट टू से सर, अगर मैं ये प्रूव कर पाऊं इन सबसेंस कि मेरा बैक टू बैक एग्रीमेंट नहीं है, मैंने कोई एप्लीकेशन और माइंड लगाया बिफोर गिविंग इट बैक टू सुनील धमेजा जी, और जहां पे मैं प्रूव कर पाऊं मेरे पास और भी फंड्स अवेलेबल थे। साथ के साथ एक फैक्टर और है कि भैया फॉरेन एक्सचेंज रिस्क किसने लिया। लेट अस टेक एग्जांपल, हेमंत पावा जी से मैं इंटरेस्ट को ले रहा हूं रुपीज में, तो प्लीज नोट करें ऐसे केस में फॉरेन एक्सचेंज रिस्क किस पे है? मुझ पे। मेरे को तो पेमेंट डॉलर्स में करनी है तो कन्वर्जन रेट का झाड़ा भी मुझ पे पड़ेगा। तो ऐसे केस के अगर इस तरह के फैक्टर्स मिलेंगे तो आई कैन प्रूव इट आई एम नॉट बेनिफिशियल ओनर। पर मान लीजिए इस तरह के फैक्टर्स नहीं मिलते, आपको बैक टू बैक एग्रीमेंट है, मान लीजिए मैंने इधर पैसे आए हाथ का ट्रांसफर कर दिए, तो वन कैन से दैट आई एम नॉट बेनिफिशियल ओनर। तो ऐसे केस में जो रिड्यूस रेट है उसका बेनिफिट भी मुझे नहीं मिलेगा। नाउ एक क्वेश्चन और मैं आपसे वैसे पूछ लेता हूं बिफोर गोइंग इन रॉयल्टी और एफटीएस। एक सर टाइम कितना हो गया पावा साहब? मैं टाइम नहीं पता मुझे आइडिया। टाइम तो सर 5:30 शुरू होने वाला हो गया सर जी। सो ऑफ इंटरेस्टिंग क्वेश्चन इन द क्यूए सर, बस ये 10 मिनट क्लेरिफिकेशन फ्रॉम यू सर, 10 मिनट में ये खत्म कर रहा हूं, 10 मिनट बाद फिर आप अपना अपने वो कर लेंगे 10 मिनट, ठीक है? गिव मी 10 मिनट, ठीक है? थैंक यू सर। सर एक क्वेश्चन कई बार दिमाग में आता है कि रिलेशन टू कंसल्टेंसी एंड प्रोफेशनल सर्विस, कंसल्टेंसी एंड प्रोफेशनल सर्विस। मेरा क्वेश्चन आपसे ये है, कई बार आपके दिमाग में एक क्वेश्चन आता होगा नितिन भाई कि क्या मैं जो प्रोफेशनल सर्विस दे रहा हूँ तो वो क्या, अगर मैं टैक्सेशन की बात करूँ इन रिलेशन टू प्रोफेशनल सर्विस, पहली बात तो कंसल्टेंसी और प्रोफेशनल सर्विस में फर्क क्या है वो समझ लें पहले सर। से मैं धमेजा साहब के पास आता हूँ ओपिनियन लेने के लिए, बोला सर ये काम मैं कर रहा हूँ बताइए मैं काम करूँ ना करूँ। धमेजा साहब ने मुझे 4-5 कमोडेशन कमीशन बना के दे दिए कि नितिन ये करेगा तो इसका ध्यान रखियो, ये करेगा तो ये ध्यान रखियो, ये करेगा तो ये ध्यान रखियो। प्लीज नोट करें सर, देयर इज नो एग्जीक्यूशन ऑफ सर्विसेज, तो इट इज ओनली अ कंसल्टेंसी, तो वो कंसल्टेंसी में आएगा। अब आप बोलोगे सर प्रोफेशनल सर्विस क्या है? सर प्रोफेशनल सर्विस अगर मैं एक्ट की बात करता हूँ, प्लीज नोट कर ले, इट इज नथिंग बट अ वेयर द सर्विस हैज बीन एग्जीक्यूटेड फॉर यू। अब एग्जीक्यूटेड कैसे? मैंने धमेजा साहब को बोला सर दुबई में एक कंपनी बना दीजिए, यूके में एक कंपनी बना दीजिए, मुझे ब्रांच खोलनी है, मेरा सारा प्रोसीजर आप ठीक करा दीजिए, फेमा का सारा कॉम्प्लायंस करा दीजिए। तो जो ये एग्जीक्यूशन ऑफ सर्विस है दैट इज कॉल्ड प्रोफेशनल सर्विस। अब बोलो ये नितिन कैसे इसको सफाइस कर पाएगा? प्लीज नोट करें, लेट अस कम टू 194J। सर 194J में सर हम टैक्सेशन की बात करते हैं तो 4 तरह के टैक्सेशन की बात कर रहा है, पहला प्रोफेशनल सर्विस, दूसरा एफटीएस, तीसरा बोल रहा है रॉयल्टी और चौथा बोल रहा है डायरेक्टर फीस। सर प्लीज नोट करें, जब मैं डेफिनेशन सेक्शन में आता हूं सर एफटीएस को वहां पे डिफाइन किया जो 917 में लिखा हुआ, 917 में 3 चीजें हैं, मैनेजरियल,
असिडेंसी एंड टेक्निकल सर्विस. और प्रोफेशनल सर्विस के लिए देखिए ए में लिखा हुआ है, इट हैज डिफाइंड इज व्हाट इज डिफाइंड इन 44AA. व्हाट आई वांट टू से सर, यू कैन ऑलवेज से लाइक दिस कि प्रोफेशनल सर्विस और कंसल्टेंसी में सर्विस में जमीन आसमान का फर्क है. अब ये बात आपको मैं क्यों समझाना चाहता हूं. लेट अस टेक एग्जांपल, धमेजा साहब इज यूके लॉयर, राइट? और मैंने धमेजा साहब को बोला, धमेजा साहब मेरे लिए कोई कंपनी इनकॉर्पोरेट कर दीजिए. या फिर मैंने पावा साहब को बोला, ही इज अ यूएसए में चार्टर्ड अकाउंटेंट है या सीपी है. मैंने बोला सर एक काम करें, सर आप ये पर्टिकुलर आर्बिट्रेशन एग्रीमेंट आप इसको एग्जीक्यूट कराएं. तो प्लीज नोट करें, मैंने इन दोनों से प्रोफेशनल सर्विस ली है, सर कंसल्टेंसी नहीं ली. तो मोमेंट मैंने प्रोफेशनल सर्विस ली है और कंसल्टेंसी नहीं ली, तो इसका मतलब मैं 917 में फॉल नहीं करता. अगर मैं 917 में फॉल नहीं करता तो प्लीज नोट कर लें, ऐसे केस में क्या हो, व्हाट इज गोइंग टू हैपन, सर मुझे सेक्शन 911 के अंदर ये चेक करना पड़ेगा क्या बिजनेस कनेक्शन इंडिया में है या नहीं है. ये बहुत सारी गलती लोग करते हैं. तो प्रोफेशनल सर्विस और कंसल्टेंट सर्विस अलग अलग चीजें, ये डायरी में नोट कर ले. अभी मैं जब आर्टिकल 14 में आऊंगा तो केस भी बताऊंगा ऑफ लिंक ट्रांसपोर्ट का केस भी बताऊंगा, साइटेशन भी बताऊंगा. 2013 के जजमेंट थी जहां पे जजमेंट में डिस्कस किया गया था कि अगर कोई प्रोफेशनल सर्विस दी गई है वो आर्टिकल 15 एंड सेक्शन 91 में टैक्सेशन चेक करेंगे एज पर द एक्ट, या फिर सर आर्टिकल 13 917 में करेंगे. तो यहां पे सर मुंबई ट्रिब्यूनल ने बोला था, भैया अगर डीटीए देखना है तो आर्टिकल 15 में जाएगा और अगर एक्ट देखना है तो सेक्शन 911 में जाएगा, राइट सर? नाउ इसको थोड़ा जल्दी कर लेते हैं सर. आई बिलीव आई एम नॉट गोइंग ऑन डिटेल, अदरवाइज दो तीन इश्यूज और हैं जो कवर करने वाले हैं. कोई पॉइंट होगा तो वी कैन डिस्कस. सर पहली बात, कमीशन एजेंट के केस के अंदर सर टैक्सेशन कमीशन एजेंट कभी टैक्सेबल नहीं होता. विदर लेदर्स का एक चेन्नई हाईकोर्ट का डिसीजन भी, ऐसे बहुत सारे जजमेंट है और इट्स वेरी क्लियर. सर प्लीज नोट कर लें, फीस फॉर टेक्निकल सर्विस की बात करते हैं, इट इज नॉर्मली टॉकिंग अबाउट सर मैनेजरियल टेक्निकल एंड कंसल्टेंसी. तो जब आप कमीशन सर्विस कमीशन दे रहे हो तो ना तो मैनेजर सर्विस है, ना टेक्निकल है, ना कंसल्टेंसी है. अब क्वेश्चन ये उठता है मैनेजर सर्विस किसे कहते हैं. लेट अस एग्जाम्पल से हेमंत जी मान लीजिए यशराज फिल्म के मालिक है. अब उन्होंने बोला यार जैसे पेंडेमिक खत्म होगा मुझे ऑस्ट्रेलिया में आउटडोर शूटिंग करनी है. He called me up, he said, Nitin, एक काम करियो, मुझे ऐसे ऐसे फिल्म बनानी है, ये शूटिंग होनी है, तो तूने क्या करना है, what you are supposed to do? आपको वहां पे इस तरह की लोकेशन ढूंढ के मुझे देनी है और वो सब मैनेज करना है. प्लीज नोट कर लें सर, इन्होंने वर्ड मैनेज जरूर लिख दिया, तो क्या वो मैनेज से मैनेजर सर्विस बन के आंसर इज नो. सर मैनेजर सर्विस का मतलब होता है कैन आई टेक डिसीजन एज इफ हेमंत पावा जी, क्योंकि हेमंत पावा जी यशराज फिल्म के मालिक है, जिस तरीके से वो डिसीजन ले सकते हैं क्या आंसर मैं ले सकता हूं, आंसर इज नो. सर जो मैं सर्विस प्रोवाइड कर रहा हूं वो प्रोफेशनल सर्विस तो हो सकती है पर इट कांट बी मैनेजर सर्विस. मैं क्लियर हूं सर आपको, राइट? नाउ व्हाट अबाउट कंसल्टेंसी, मैंने ऑलरेडी समझा दिया. अब क्वेश्चन आता है व्हाट अबाउट टेक्निकल सर्विस. सर टेक्निकल सर्विस पहली बात तो आप ये मान के चल रहे सर टेक्निकल सर्विस के लिए सर कुछ ना कुछ सर आपके पास सर प्रॉपर डिग्री या फिर कुछ ऐसी चीज होनी चाहिए जो आपका एक्सपीरियंस हो. अदरवाइज अगर आप देखोगे टेक्निकल सर्विस में इवन अ मोची, इवन आप बोलोगे सर कोई हेयर हेयरड्रेसर है तो वो भी अपने आप में टेक्निकल सर्विस है. नो सॉरी सर, ये आपकी बिजनेस इनकम है पर अगर आपको टेक्निकल सर्विस प्रोवाइड करनी है तो देर हैज टू हैव सम डिग्री, कोई डिग्री, कोई पढ़ाई वढ़ाई आपने की हो, वो जो चीज आपकी टेक्निकल सर्विस में आएगी. नाउ हैविंग सेड दैट, प्लीज नोट करें टेक्निकल सर्विस इज वेरी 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 वाइडर टर्म. जब मैं बहुत वाइडर टर्म की बात करता हूं तो प्लीज नोट कर ले दो तीन चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है. पहला सर, आप जब FTS पढ़ते हैं तो टेक्निकल इज अ सैंडविच बिटवीन मैनेजरियल एंड कंसल्टेंसी. सर और मैनेजर सर्विस के लिए मैंने बताया देयर हैज टू हैव ह्यूमन इंटरवेंशन, कंसल्टेंसी के लिए सर ह्यूमन इंटरवेंशन जरूरी है. तो जब मैं प्रिंसिपल लाऊंगा एजम जनरिस, इन दैट केस आई हैव टू टेक द कलर फ्रॉम सर माई राइट हैंड एंड माई लेफ्ट हैंड, क्योंकि मेरे राइट हैंड और लेफ्ट हैंड के अंदर मुझे सर ह्यूमन इंटरवेंशन करना पड़ेगा. तो टेक्निकल सर्विस के लिए भी मुझे ह्यूमन इंटरवेंशन पढ़ना पड़ेगा. तो व्हाट आई वांट टू से सर, अगर लेट अस टेक एग्जांपल, आपको कोई सर्विस मिली और वहां पे कोई सर ह्यूमन इंटरवेंशन नहीं है तो वो जितने मर्जी टेक्निकल नेचर हो सर, टेक माय वर्ड्स सर, एफटीएस में फॉल नहीं कर पाएगा. एक और इश्यू आता है स्टैंडर्ड फैसिलिटी, और मैं टेक माय वर्ड्स ये बहुत जगह यूज होता है. सर स्टैंडर्ड फैसिलिटी आप समझिए कैसे होता है. मान लीजिए आप एक्सरे कराने अपने किसी स्टाफ का एक्सरे कराने का, या फिर आपका टारगेट है सर फोन, आपने वोडाफोन के बाद जियो में ट्रांसफर कर लिया, तो आप देखोगे सर पीछे का प्लेटफॉर्म देखोगे या एक्सरे मशीन देखोगे या फोटोस्टेट कराने जाओगे, इट्स क्वाइट टेक्निकल. तो क्वेश्चन ये उठता है
क्या सर ये टेक्निकल सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं? आंसर इज नो, इट इज लाइक अ स्टैंडर्ड फैसिलिटी। कोई भी जाएगा फोटोस्टेट करा लेगा, कोई भी जाएगा एक्सरे करा लेगा, कोई भी जाएगा भाई टेलीफोन सुनने के लिए कर देगा। तो दैट इज आवर स्टैंडर्ड फैसिलिटी। और प्लीज एक बात को ध्यान रखें सर, आज से 10 साल पहले कोई कोई टेक्निकल सर्विस थी, अब टेक्नोलॉजी इतनी डेवलप हो गई है, वो आज की डेट में स्टैंडर्ड फैसिलिटी हो गई है। मैं एग्जांपल देकर समझाता हूँ सर। सिमुलेटर्स सर, एक स्टेज थी आज से 15 साल पहले जजमेंट आती थी, जहां पे सिमुलेटर्स क्या होते हैं सर, जहां पे आप एयरप्लेन कैसे उड़ाते हैं उसे सीखते हैं। तो ऑफिस बात है, हर बंदा तो एयरप्लेन उड़ाना शुरू कर देगा। तो जब आप सब कुछ आप सीख लेते हो तो सिमुलेटर्स इज मोर लाइक सेम एनवायरमेंट देता है, आप बैठे बैठे देखते हो सोचते हो कि आप प्लेन उड़ा रहे हो। अब आज से 15 साल पहले सर इसे टेक्निकल सर्विस में काउंट किया जाता था, पर नाउ अब बोला जा रहा है कि सिमुलेटर्स इज अ स्टैंडर्ड फैसिलिटी, आप कहीं कोई भी जाके सिमुलेटर की सिमुलेटर पे को यूज कर सकता है। तो प्लीज नोट कर ले सर ये पॉइंट, जो आज टेक्नोलॉजी या फिर कोई टेक्निकल सर्विस आज की डेट में टेक्निकल सर्विस है, पॉसिबिलिटी है 10 साल बाद, 15 साल बाद या 6 साल बाद सर शायद वो स्टैंडर्ड फैसिलिटी बन जाए। तो इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट। नाउ एक्रेडिटेशन सर्टिफिकेशन आपका प्रोफेशनल में आता है, एक आता है सर रीइंबर्समेंट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है सर। प्लीज नोट कर ले, अगर रीइंबर्समेंट आप ले रहे हैं विदाउट मार्कअप तो एफटीएस नहीं हो पाएगा। बट उस रीइंबर्समेंट में एक पॉइंट बहुत जरूरी है, बहुत इंपॉर्टेंट है, वो नोट कर ले। मान लीजिए से धमीजा जी हाइपोथेटिकली, और रीइंबर्समेंट कैसे एग्जांपल सर, मैं इंडियन एंटिटी हूं, से हेमंत बाबा जी सिंगापुर में एक एंटिटी है जो मुझे फीस फॉर टेक्निकल सर्विस दे रहे हैं या फिर कोई रॉयल्टी दे रहे हैं, लेट अस टेक एग्जांपल लाइक दिस राइट। और धमीजा साहब मेरी यूके के से मान लीजिए फॉरेन एई है, होल्डिंग कंपनी है। अब हेमंत बाबा जी ने मुझे सर्विस दी या फिर मुझे रॉयल्टी की सर्विस दी, इंटरेस्ट, मैंने इंटरेस्ट की पेमेंट करी, व्हाटएवर इट इज। अब स्पाइट ऑफ मैंने पेमेंट करी सर, सुनील धमीजा जी ने मेरे यहां पे पेमेंट कर दी यूके टू सिंगापुर और मुझे उठा के बिल दे दिया विदाउट मार्कअप कि नितिन भाई ऐसा कर मुझे रीइंबर्समेंट कर दे। तो क्वेश्चन ही उठता है क्या मैं धमीजा साहब का टीडीएस काटूंगा नहीं काटूंगा? अब आप बोलोगे नितिन तूने अभी तो समझाया जहां पे मार्कअप नहीं लगा वो एफटीएस ही हो सकता। तो प्लीज नोट कर लें, साथ के साथ आपको ये भी चेक करना है, जब आप रीइंबर्समेंट कर रहे हैं आपको ये भी चेक करना पड़ेगा कि अगर पेमेंट जो धमीजा साहब ने हेमंत जी को करी है, अगर पेमेंट डायरेक्टली मैंने की होती हेमंत जी को, अगर टीडीएस की लायबिलिटी आती एज टू डीटीडब्ल्यूए और इनकम टैक्स एक्ट, तो सर मैं धमीजा साहब का भी टीडीएस काटूंगा। ऐसे केस में धमीजा साहब इज वर्किंग एज अ कंड्यूट ओनली। मैं क्यों हूं आपको सर? तो प्लीज नोट कर ले, ऐसे केस में सर मुझे टीडीएस काटना पड़ेगा चाहे धमीजा साहब ने सर मुझ पर मार्कअप लिया या नहीं लिया। अब अगला केस है सेकॉन्डमेंट और डेपुटेशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और प्लीज नोट कर लें, इसमें बहुत सारे लोग गलती करते हैं। और मेरा पर्सनल मानना ये है सेंट्री का दिल्ली हाईकोर्ट जजमेंट, इसमें भी जो आर्ग्यू कर रहा था उससे क्या गलती हुई वो बताता हूँ। सेंट्री का केस में क्या हुआ सर, पहले आप समझ लें सेंट्री का डेपुटेशन में होता क्या है। पवार साहब इज अगेन से मान लीजिए इज अ फॉरन एक्सपैक्ट्स जो टेक्निकल एक्सपैक्ट्स हैं राइट, धमीजा साहब मेरे यूके के होल्डिंग कंपनी है। अब होता क्या है कि धमीजा साहब कुछ लोग मेरे पास भेज देते हैं ऑन डेपुटेशन। अब डिपेंडिंग ऑन कि मान लीजिए पावा साहब को मुझे भेजा और मान लीजिए पावा साहब का सर जो भी रिपोर्टिंग है वो मेरे पास है, सब कुछ उसकी इनका जो बेनिफिट उठा रहा हूं सारी रिपोर्टिंग मेरे पास है, वो सब कुछ मेरे हिसाब से करते हैं, मेरे सुपरविजन में करते हैं, तो ठीक। अब ऐसे केस में क्या होगा जब वो सारी पेमेंट मुझे करते हैं, अब हो क्या रहा है पावा साहब को पेमेंट मैं नहीं कर रहा हूं, प्लीज नोट कर लें सर, पावा साहब को पेमेंट कर रहे हैं उधर धमीजा जी बींग अ यूके कंपनी, बिकॉज पावा साहब सर अपनी यूके कंपनी की सर जो एंटिटी की जो जहां एम्प्लॉयमेंट जो है वो नहीं छोड़ना चाहते। अब पावा साहब को तो पेमेंट धमीजा साहब कर रहे हैं यूके के अंदर राइट सर। नाउ अब मैं रीइंबर्समेंट कर रहा हूं धमीजा साहब को। अब इसके दो केस लेते हैं, पहले केस में पावा साहब इज वर्किंग इन माई कंट्रोल और दूसरे केस के अंदर सर पावा साहब रिपोर्टिंग कर रहे हैं धमीजा साहब को यूके कंपनी को। पहले केस के अंदर प्लीज नोट कर लें सर 192 में टीडीएस मैं काटूंगा क्योंकि मैं इकोनॉमिक एम्प्लॉयर हूं पावा साहब का, ही इज रिपोर्टिंग टू मी, और जो रीइंबर्समेंट है प्योर रीइंबर्समेंट है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है, कोई टैक्सेबिलिटी नहीं बन पाएगी। मेरा दूसरा केस, दूसरे केस के अंदर जहां पे सर मान लीजिए पावा साहब इज रिपोर्टिंग, दो ही इज रिपोर्टिंग इन इंडिया टू माई कंपनी बट ही इज रिपोर्टिंग ऑल द डिटेल्स, जो भी कंट्रोल सुपरविजन है वो धमीजा साहब का है। तो ऐसे केस के अंदर प्लीज डायरी में नोट कर लें सर, ऐसे केस के अंदर 192 में टीडीएस अब धमीजा साहब काटेंगे पावा साहब का, क्योंकि वो इकोनॉमिक एम्प्लॉयर आज भी धमीजा साहब के हैं। अब क्वेश्चन आता है व्हाट अबाउट मी एंड धमीजा साहब। अब ऐसे केस में सेंट्रिका केस के अंदर हुआ क्या सर, पहले एआर के अंदर एडवांस रूलिंग के अंदर, जिसे मैं एडवांस और एडवर्स रूलिंग कहता हूं, सही मैंने में
इट इज वर्ड इज डिफरेंट. तो मैं तो एडवर्स रूलिंग कहता हूं. अब उस केस में क्या हुआ, AAR ने बोला भैया सर्विस पीई है. अब हाईकोर्ट ने, दिल्ली हाईकोर्ट ने साथ ही साथ ये बोल दिया जो नितिन कनवर धमिया साहब को पेमेंट कर रहा है दैट इज बेसिकली FTS. अब इसमें इश्यू क्या है वो बाद में बताता हूं आपको सर. अब इश्यू क्यों रेज हुआ वो बता देता हूं. उन्होंने बोला पवा साहब पहली बात तो सर जितनी भी सर्विस कर रहे थे दे रहे थे सर, नितिन कनवर के पास बींग एन इंडियन कंपनी कोई अथॉरिटी नहीं थी कि वो कल को फायर कर पाए जैसे वो अपने रेजिडेंट एम्प्लॉयज को कर सकते. तो पहली बात आप नोट कर ले, कभी भी डेपुटेशन की बात करें तो आपके अंदर एक क्लॉज जरूर होना चाहिए जिस तरह से आप अपने इंडियन एम्प्लॉयज के लिए बनाते हो, सो सेम क्लॉज आपका सर फॉरेन एक्सपर्ट्स के लिए भी होना चाहिए. दूसरा मेजर पॉइंट सर, हमेशा कोशिश ये करें सर जो आपके एक्सपर्ट्स आ रहे हैं जो मिडिल लेवल पे है या लोअर लेवल पे है उनको तो इस तरीके से ले. जब जब आपके हाई लेवल एक्सपर्ट्स आते हैं तो ये चांसेस आर वेरी वेरी बिग कि सर वहां पे सर सर्विस पी बन जाएगा. अब ऐसे केस में क्या होगा सर, सर्विस पी बन जाएगा इंडिया के अंदर राइट. अब पावा साहब को 192 पे टीडीएस सुनील जी काटेंगे और मैं जब पेमेंट करूंगा FTS कर जाएगा. अब सेम केस आया पैनासोनिक का. पैनासोनिक ने अभी 2019 में जजमेंट आई है इन रिलेशन टू इंडिया जापान TT और उन्होंने बोल दिया सॉरी भैया सेंट्रिका के हिसाब से भैया टैक्सेबिलिटी बनेगा, वहां पे कोई दिक्कत नहीं. अब प्रॉब्लम कहां पे है सेंट्रिका वाले केस में, प्लीज नोट कर ले. सेंट्रिका वाले केस के अंदर सर TT एप्लीकेबल थी इंडिया UK एंड इंडिया कैनेडा. और इंडिया UK और इंडिया कैनेडा के अंदर सर अगर आप 52K एंड 52L आर्टिकल पढ़ें तो वो ये बोलता है जब FTS हो जाएगा, प्लीज नोट कर लें, जहां पे FTS हो जाएगा वहां पे सर्विस पी नहीं बन पाएगा. दिस इज मिसिंग इन इंडिया जापान TT. तो इंडिया जापान TT में जो पैनासोनिक का डिजाइन है वो एकदम करेक्ट है, दो इट इज एक्चुअली रिलाइंग ऑन सेंट्रिका, बट इट हैज बीन नेवर बीन आर्ग्यूड बाय SS काउंसिल कि सर अगर ऑलरेडी सर्विस पी बन गया तो सर FTS तो हो नहीं सकता, और अगर FTS हो गया तो सर्विस पी नहीं बन सकता. तो प्लीज नोट कर ले, मैंने फिर आपको बताया दिस इज द चेंज क्यों आर्टिकल, आपको रेलिवेंट आर्टिकल को अलग अलग तरीके से पढ़ना है राइट सर. एक बात और जो मैं आपको नया पॉइंट बताता हूं, शायद आपको ये बात किसी ने बताई नहीं होगी सर, प्लीज नोट करें. अगर मैं एक्सप्रेशन 2 की बात करता हूं तो देखिए मैं नीचे क्या लिखा हुआ है, वो क्या बोलता है, फॉर द पर्पस ऑफ दिस क्लॉज FTS मैनेज सर्विसेज बट डज नॉट इंक्लूड कंस्ट्रक्शन वर्क एंड कंस्ट्रक्शन असेंबली माइनिंग और लाइव प्रोजेक्ट अंडरटेकन बाय द रेसिपिएंट एंड और क्या बोल रहा है, और कंसिडरेशन व्हिच वुड बी इनकम ऑफ द रेसिपिएंट चार्जेबल अंडर द हेड सैलरीज. तो क्वेश्चन ही उठता है कि सर अगर सैलरी हो गई, क्योंकि क्या हुआ सर पापा साहब को क्या मिल रहा है सैलरी, तो ऐसे केस के अंदर सर, ऐसे केस के अंदर कैन आर्ग्यू लाइक दिस, जब रेसिपिएंट है इमीडिएट जो एंड ऑफ द डे रेसिपिएंट है उसको सैलरी मिल रहा है वो FTS में टैक्सेबल हो नहीं सकता. अब पापा क्वेश्चन ये आएगा नितिन भाई तू तो पेमेंट धमिजा साहब को कर रहा है, जब तू धमिजा साहब को पेमेंट कर रहा है अब ऐसे केस के अंदर हेमंत पावा जी को तो कर नहीं रहा. प्लीज नोट कर ले सर, यहां पे रीइंबर्समेंट हो रही है सर, कोई मार्कअप नहीं जोड़ रहे. जब सर मार्कअप नहीं जोड़ रहे तो ऐसे केस के अंदर इन सबसेंस तो पेमेंट मैं हेमंत पावा जी को कर रहा हूं, ही इज ओनली वर्किंग एज अ कंड्यूट. तो वन कैन वेरी वेल आर्ग्यू लाइक दिस कि सर इन सबसेंस ओवर फॉर्म वन कैन वेरी वेल आर्ग्यू लाइक दिस कि जहां पे सिर्फ रीइंबर्समेंट हो रही है और कोई मार्कअप नहीं जोड़ा जा रहा तो वहां पे रेसिपिएंट सैलरी के अंदर आता है तो FTS तो लग ही नहीं सकता. ये मैंने आपको अलग आर्गुमेंट देने की कोशिश करी है सर, आप देखिए कहां पे आप ट्राई कर सकते हैं. सर MFN मैंने ऑलरेडी समझा दिया, एक मेक एवरी क्लॉज में आपको समझा देता हूं, जो मैंने बताया था इंडिया USA सिंगापुर UK ऑस्ट्रिया ऑस्ट्रेलिया में है. सर मेक एवरी कुछ ऐसा होता है, लेट अस टॉक अबाउट इफ आई गिव यू फिश vis-a-vis आई विल टीच यू हाउ टू कैच फिश. मैंने आपको या तो मछली पकड़ के आपको पकड़ा दी या आपको लर्न करा दिया कि मछली पकड़नी कैसे है. या फिर कुछ एग्जांपल दे दें कि अगर मैं एरोप्लेन की बात करूं, मान लीजिए मैं पायलट हूं और मैं एरोप्लेन उड़ाना सिखाता हूं, मैंने किसी बंदे को पीछे बिठाया एरोप्लेन उड़ाना सिखा दिया, अब वो अगर मेरी बिना हेल्प के एरोप्लेन उड़ा लेता है, अगर नीचे उतर ही नहीं पाया तो बात ही खत्म हो गई. अगर वो नीचे मेरी बिना हेल्प के उड़ाता है और उतर जाता है तो टेक माई वर्ड्स ही हैज लर्न हाउ टू फ्लाई द प्लेन, He has learned the knowledge. So that is called make available. तो अगर आपको इन TT की बात करें और FTS आर्टिकल की बात करें और अगर आपको ये नॉलेज मिल गई है कि उसने सर्विस किस तरह से प्रोवाइड करी, सर उसका एंड रिजल्ट नहीं, प्लीज नोट करें एंड रिजल्ट नहीं, उसने सर्विस कैसे दी है अगर आप लोगों ने सीख लिया तो मेक अवेलेबल हो गया, तो टैक्सेबिलिटी बनेगी, वरना आपकी टैक्सेबिलिटी नहीं बन पाएगी अंडर दिस DTAA. ठीक है सर, नाउ
कुछ आर्टिकल कंट्रीज है जहाँ पे सर FTAs आर्टिकल नहीं है, ये नोट कर ले सर, कहाँ पे मेक अवेलेबल है वो मैं आपको नोट कराया था, मेरी सर्विस नहीं है वो मैंने लिखवा दिया आपको। एक बात और सर, एक बार कई बार आपके पास एक क्वेश्चन और आता है कि सर मान लीजिए आपने वेब होस्टिंग के लिए स्पेस ले लिया, कई बार आपके दिमाग में क्वेश्चन ये भी आता है कि वेब होस्टिंग ने स्पेस दे दिया, सिंगापुर वाली कंपनी को आप पेमेंट कर रहे हो, तो क्वेश्चन ये उठता है क्या ये इक्विपमेंट रॉयल्टी बनेगा? प्लीज नोट कर लें सर, एज पर द एक्ट एक्सप्रेशन 5 हैज बीन एडेड, जहां पे बोलता है कि ये पोजीशन कंट्रोल आपके हाथ में होना हो सर, आप डायरेक्टली यूज कर रहे हो नहीं कर रहे हो, लोकेशन ऑफ दैट प्रॉपर्टी इज इंडिया में होना हो मैटर नहीं करता। और प्लीज नोट कर ले, जैसे मैंने आपको समझाया, ये एक्सप्लेनेशन आप DDAA में नहीं पढ़ेंगे क्योंकि इट इज नेवर बीन पार्ट टू DDAA। तो अगर कोई इक्विपमेंट आपके डिस्पोजल पे नहीं है या फिर इंडिया में नहीं है, यू कैन वेरी वेल आर्ग्यू लाइक दिस कि सर इक्विपमेंट रॉयल्टी पी नहीं बन पाएगा। मैं क्लियर हूं आपको सर, इक्विपमेंट रॉयल्टी नहीं बन पाएगा, इक्विपमेंट रॉयल्टी तभी बन पाएगा जब कोई चीज आपके डिस्पोजल पे होगी। जब आप सर्वर स्पेस लेते हो तो प्लीज नोट कर ले, जो सर्वर पड़ा होता है समवेयर बैक इन सिंगापुर या यूएसए पड़ा होता है, तो इट इज नथिंग बट अ स्टैंडर्ड फैसिलिटी ओनली। आज दबिया साहब ने पेमेंट करी उनको मिल गया स्पेस, हेमंत जी ने की तो हेमंत जी को मिल गया, मेरे को मिला तो मेरे को मिल गया, ना तो ये FTS है ना ये रॉयल्टी है। मैं क्लियर हूं आपको सर। नाउ अब एक और बात, सॉफ्टवेयर सर, सॉफ्टवेयर में अभी 2021 में एक जजमेंट आई है और जजमेंट का नाम है EACE, मैं नाम पूरा आप ये लिखवा दूंगा आपको। इस जजमेंट में प्लीज नोट कर ले, सॉफ्टवेयर के अंदर चार मेजर इश्यूज थे। पहला, जब मैं सॉफ्टवेयर एंड कस्टमर को देता हूं, जब मैं सॉफ्टवेयर डिस्ट्रीब्यूटर को देता हूं, इट कुड बी फॉरेन इट कुड बी इंडियन डिस्ट्रीब्यूटर, और चौथा था जब मेरा एम्बेडेड सॉफ्टवेयर, एम्बेडेड का मतलब मान लीजिए आपका जो फोन आईफोन, तो आईफोन के अंदर जो जिस चीज से चलता है वो सॉफ्टवेयर है। पर क्वेश्चन ये उठता है क्या वो सॉफ्टवेयर कहीं बाहर आप निकाल सकते हो? आंसर इज नो। कहीं और चल सकता है? आंसर इज नो। तो ऐसे केस में वो प्रोडक्ट का पार्ट ही है, उसमें सर्कुलर भी आ रखा है, बहुत सारे केस में उसकी दिक्कत नहीं है। पर मैंने आपको ये बात इसलिए समझाई है सर, जिस जजमेंट EACE जो 2021 में जजमेंट आई है सुप्रीम कोर्ट की, इट इज रेलिवेंट फॉर फर्स्ट थ्री डिस्ट्रीब्यूटरशिप, चाहे फॉरन हो चाहे इंडियन हो, या फिर उन्होंने सर एंड कस्टमर की बात करी है, एम्बेडेड सॉफ्टवेयर की इसमें कोई बात नहीं की गई है। दूसरी बात जो बहुत इंपॉर्टेंट है, इट इज रेलिवेंट फॉर DDAA, इन्होंने बोला DDAA में वर्ड लिखा हुआ यूज और राइट टू यूज, तो जहां पे यूज और राइट टू यूज लिखा होगा वहां पे सर आपके केस में सॉफ्टवेयर में रॉयल्टी नहीं बन पाएगा। क्यों नहीं बनेगा वो समझ ले सर, मैं बहुत ग्रिस्ट समझाता हूं सर। प्लीज नोट करें, दे एक्चुअली डिस्कस कॉपीराइट एक्ट। कॉपीराइट एक्ट के अंदर उन्होंने बोला कि सबसे मेन राइट जो होता है सॉफ्टवेयर के अंदर वो होता है जो सॉफ्टवेयर बनाता है, से धमेजा साहब ने सॉफ्टवेयर बनाया तो सबसे बड़ा राइट, तो बड़ा मेन राइट तो उनका होगा, पर दे कैन असाइन दिस राइट टू से पावा साहब। अब जब वो पावा साहब को ये बोल सकते हैं राइट असाइन करने के, दो तरीके हो सकते हैं। पावा साहब को बोले पावा साहब ये चीज आपकी हुई, मुझे आप रॉयल्टी की पेमेंट करेंगे, पर साथ के साथ आप इस पर जितने मर्जी सॉफ्टवेयर की कॉपी बना लें और बाहर भेज दें, सॉफ्टवेयर की कॉपी जितनी मर्जी बना के बाहर भेज दें। दूसरा तरीका होता है ये सोर्स कोड मैंने आपको दे दिया, आपको नया सॉफ्टवेयर बना लें। तो दिस इज द कंसेप्ट ऑफ यूज एंड राइट टू यूज। बट मान लीजिए धमिया साहब ने सर उसकी 1000 कॉपीज बनाई और 1000 कॉपीज बनाने के बाद सर हेमंत पावा जी को दे दी बेचने के लिए, सर प्लीज नोट कर लें सर, यहां पे सर रॉयल्टी नहीं आ पाएगा। क्यों? बिकॉज सॉफ्टवेयर एक बार आपने सर यूज कर लिया, 1000 कॉपीज जब बना ली, तो ऐसे केस में हेमंत पावा जी के हाथ में सर अब जब वो पेमेंट करेंगे इट इज नथिंग बट अ बिजनेस इनकम ओनली। बट अगर इन्होंने हेमंत पावा जी को सॉफ्टवेयर दिया, बोले जितनी मर्जी बना लो मेरे को, तो पूरे साल के इतने पैसे दे देना, महीने के इतने पैसे दे देना, अब यहां पे सर द राइट हैज बीन असाइंड। तो प्लीज नोट करें सर, करीबन 166 पेज का जजमेंट है, वो जजमेंट को पढ़े, मैंने मोटा मोटा क्रस बताया। और इस अगर आपने जजमेंट को पढ़ लिया, कॉपीराइट एक्ट चाहे सेक्शन 14 हो, 29 हो, 30 हो, 18 हो, 51, 52 हो, सारे सेक्शन आपको क्लियर हो जाएंगे। नाउ अब आर्टिकल 14 इज वेरी इंपॉर्टेंट, कई बार आपने कोशिश नोट किया होगा कि आर्टिकल 14 होता है आईपीएस आर्टिकल। आईपीएस आर्टिकल कैसे कहते हैं? मान लीजिए हेमंत पावा जी इज अ प्रोफेशनल, ही केम टू इंडिया एंड ही प्रोवाइडेड सम सर्विसेज। अब कई बार टारगेट होता है कि ये FTS में फॉल कर रहा है, उसकी बात भी करेंगे, और कई बार पता रहता है किसी और में फॉल भी कर रहा है। तो क्वेश्चन ये उठता है क्या ये सिर्फ इंडिविजुअल पे लगेगा आईपीएस, इंडिपेंडेंट पर्सन सर्विसेज? आंसर इज नो सर, इट ऑल डिपेंड्स कि सर व्हाट इज द लैंग्वेज ऑफ द TT। कई कई TT बोलती है इट इज ओनली एप्लीकेबल टू इंडिविजुअल, कई बोलती है इंडिविजुअल एंड फर्म ऑफ इंडिविजुअल, UK बोलता है इंडिविजुअल एंड मेंबर ऑफ पार्टनरशिप फर्म, ऐसे ही कुछ TT बोलती है टू ऑल रेजिडेंट्स। तो आपको सर रेलिवेंट सर
ट्रीटी पढ़ के देखना पड़ेगा किस पे एप्लीकेबिलिटी बनती है किस पे एप्लीकेबिलिटी नहीं बन पाती, राइट सर। दूसरी बात सर, अब कई बार आपके क्वेश्चन आएगा कि यार कई बार ओवरलैपिंग हो जाती है, मेरा पर्सनल मानना ये है, दो मेरा पर्सनल मानना है ओवरलैपिंग बहुत ही कम है, मैंने आपको बताया कंसल्टेंसी और प्रोफेशनल सर्विस में जमीन आसमान फर्क है। एक क्वेश्चन और दिमाग में आता है कि सर प्रोफेशनल सर्विस की जब बात करता है देयर हैज टू हैव सम एग्जीक्यूशन इन इंडिया, कोशिश ये होनी चाहिए कि जब आपने प्रोफेशनल सर्विस प्रोवाइड करी है कुछ ना कुछ सर्विस आपको प्रोवाइड की होनी चाहिए। नाउ हैविंग सेड दैट, अगर मान लो कुछ ओवरलैपिंग भी है तो आप आर्टिकल 14 विजावेस आर्टिकल 12 या 13 व्हाटएवर इट इज विजावेस आर्टिकल 7 की बात करते हैं, तो प्लीज नोट कर लें सर स्पेशल लॉ विल प्रिवेल ऑन जनरल लॉ, तो आर्टिकल 14 इज अ स्पेशल लॉ विजावेस आर्टिकल 12, तो अगर आर्टिकल 12 और आर्टिकल 14 के झगड़ा होगा एफटीएस विजावेस आईपीएस का झगड़ा होगा तो आईपीएस प्रिवेल करेगा। और अगर मान लीजिए सर FTS vis-a-vis business income का झगड़ा होगा तो सर FTS आर्टिकल सर स्पेशल लॉ है तो वो आर्टिकल 12 प्रिवेल करेगा। तो व्हाट आई वांट टू से आर्टिकल 14 इज अ स्पेशल लॉ एज टू आर्टिकल 12 एंड आर्टिकल 12 इज अ स्पेशल लॉ एज टू आर्टिकल 7। नाउ अब अगला क्वेश्चन दिमाग में आता है सर आईपीएस लिखा हुआ इंडिपेंडेंट का मतलब क्या है। सर इंडिपेंडेंट का मतलब ये है कि ऐसे केस के अंदर प्लीज नोट करें कि क्या जब मैं सर्विस ले रहा हूं तो ऐसे केस में क्या सारा रिस्क मैं बोर कर रहा हूं या नहीं कर रहा हूं। लेट अस टेक एग्जांपल, मैं कुछ काम कर रहा हूं सुनील धमीजा जी के लिए और धमीजा जी कह रहे नितिन ये मैं बोल रहा हूं सर इतना काम हो गया तू मुझे पैसे दे देना, अगर ये काम नहीं हुआ तो पैसे मत देना, तो आई एम बियरिंग द रिस्क। पर दूसरे केस में धमीजा साहब ने बोला नितिन ये काम करना है, काम हो ना हो तेरे को सैलरी मिलेगी। सर प्लीज नोट करें मेरे पे कोई रिस्क नहीं है तो यहां पे इंडिपेंडेंट वर्ड काउंट नहीं होगा। तो इंडिपेंडेंट का मतलब वेदर आई एम बियरिंग सम रिस्क और नॉट। एक क्वेश्चन दिमाग में आता है कि मान लीजिए कुछ सर्विसेज आपने रेंडर करी किसी व्यक्ति ने आईपीएस में कवर हो रहा है पर इट इज परसुएंस टू सेल्स। मान लीजिए लेट अस एग्जांपल हेमंत पावा जी ने बोला कि भाई मेरे यहां पे प्लांट लगा दियो और प्लांट परचेज कर रहा हूं पर इंस्टॉलेशन भी तूने करनी है। अब टेक माय वर्ड्स आई एम इंडिविजुअल, मैंने प्लांट बेचा हुआ है अब इंस्टॉलेशन भी करनी है, तो अगर मैं इंस्टॉलेशन भी कर रहा हूं प्लांट भी मैंने बेचा है तो प्लीज आप नोट कर लें इट इज इन परसुएंस सेल, वो आर्टिकल 14 में कवर नहीं होगा, वो प्योरली बिजनेस इनकम है। एक बार अब कौन सी कवर होती है जो मैंने निकाली है एज पर डिफरेंट केस लॉ, ऑडिटिंग सर्विसेज, प्रोफेशनल सर्विस फॉर टैक्सेशन, प्रोफेशनल सर्विस फॉर फिल्म शूटिंग, लीगल सर्विसेज, साइंटिफिक सर्विस जर्मनी उस कोटेशन में लिखी हुई है, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट सर्विस यूएस के कंटेक्स में केस लॉ आया हुआ है, सुपरवाइजरी सर्विसेज, सप्लाइंग सैंपल्स एंड स्केचेस इन ऑर्डर टू गिव इन्फॉर्मेशन एज टू फैशन ट्रेंड्स इन यूरोप। नाउ अब क्वेश्चन आता है व्हाट अबाउट पार्टनरशिप फॉर्म ऑफ यूके। मैंने आपको बताया सर पार्टनरशिप फॉर्म ऑफ यूके, मैंने बताया वहां पे मेंबर ऑफ पार्टनरशिप फॉर्म लिखा हुआ है, इट इज ऑलरेडी कवर्ड, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। अब एक क्वेश्चन दिमाग में और आएगा कि मान लीजिए पार्टनर तो है धमीजा साहब और हेमंत पावा जी, मैं उनका एम्प्लॉई हूं, उन्होंने मुझे भेज दिया जाके इंडिया में आके सर्विस प्रोवाइड कर, तो क्वेश्चन जो उठता है क्या ऐसे केस में अगर एम्प्लॉई सर्विस प्रोवाइड करता है आप पार्टनर नहीं करता क्या इसमें कवर होगा? आंसर इज यस कवर होगा सर, ऐसे तो बड़ी फर्में तो कभी काम कर ही नहीं पाएंगी, हर जगह थोड़ा पार्टनर भेजेंगी। तो अगर वो आप एम्प्लॉई द्वारा भी किया जा रहा है पर वो एम्प्लॉई को सुपरवाइज एक रेलिवेंट पार्टनर कर रहा है तो कहीं कोई दिक्कत नहीं है, इट विल बी कवर्ड। नाउ ये केस लॉ मैंने आपको बताई दिया सर, ये क्लिफोर्ड चांस का जो केस था कि भैया ये चीज सेक्शन 911 में कवर होगा प्रोफेशनल सर्विस वाला। अब अगला क्वेश्चन आता है यार मल्टीपल विजिट्स हो गई, मान लीजिए देयर कुड बी अ पॉसिबिलिटी धबिया साहब इंडिया आ रहे हैं मतलब कहने को तो 6 महीने आ गए पर 6 महीने करीबन 25 बार चक्कर लगाए। अब ऐसे केस में सबसे पहला क्वेश्चन ये आएगा क्या ऐसे केस के अंदर मान लीजिए जब आए होंगे फिर गए होंगे तो ऐसे केस के अंदर क्या आने वाला दिन और जाने वाले दिन सारे काउंट कर पाएंगे? और मान लीजिए वो 25 दिन में कम करता हूं तो 6 महीने से कम बढ़ जाते हैं, तो प्लीज डायरी में नोट कर लें सर जनरल क्लॉज एक्ट है 1897, वो ये बोलता है पहला दिन ही जोड़ना है, तो जो बाद वाला दिन है जिस दिन वो ही इज गोइंग बैक सर वो दिन काउंट नहीं होगा। तो व्हाट आई वांट टू से अगर ये 6 महीने इंडिया में रहे हैं और 25 बार आना जाना किया है तो जो 25 दिन जो गए होंगे वो दिन काउंट नहीं होंगे। दूसरा बात दबैया साहब ने क्या किया सर, क्योंकि इनको फर्म को काम मिला इन्होंने काम जल्दी खत्म करना है, इन्होंने हेमंत पावा जी अपने पार्टनर को भेज दिया, खुद भी आ गए और 2-4 पार्टनर को और भेज दिया, तो जो काम 6 महीने में होना था इन्होंने 30 डेज में कंप्लीट कर दिया। अब 5 बंदों के दिन लग गए या 6 बंदों के दिन लग गए। अब क्वेश्चन ये उठा कि भैया ऐसे केस के अंदर क्या सबके मल्टीपल दिन अलग अलग काउंट होंगे? आंसर इज नो सर, मल्टीपल दिन काउंट नहीं होंगे। ऐसे केस में क्या होगा? What is going to happen?
सर ऐसे केस के अंदर अगर 30 डेज है, अगर अगर चार बंदे या पांच बंदे एक दिन में अवेलेबल, एक दिन में अवेलेबल, तो एक ही दिन काउंट होगा सर, उनके पांच दिन काउंट नहीं होंगे। नाउ सर डायरेक्टर फीस अगेन एक बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है, फिर मैं बोल रहा हूँ, फिर वो मे बी टैक्स वाला। सर ये बहुत अच्छी चीज है, मान लीजिए राजेश भैया ने दुबई में कोई कंपनी बनाई और ही इज अ नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ऑफ दैट कंपनी और ही बीइंग अ डायरेक्टर ऑफ दैट कंपनी और वो उस कंपनी की डायरेक्टर मीटिंग अटेंड करने के लिए 10 बार जाते हैं सर, और 1 लाख रुपए या फिर 2 लाख रुपए इनको पर मीटिंग मिलते हैं सर, वो इनकम सिर्फ टैक्सेबल होगी इंडर इन यूएई नॉट इन इंडिया, क्योंकि आर्टिकल 16 में सर राइट सिर्फ कहां पे दिए हुए हैं, जहां पे कंपनी रेजिडेंट है। प्लीज नोट कर लें सर, यहां पे अगेन आर्टिकल 6 वाला सेम लगेगा, ऐसे केस में इंडिया में टैक्सेबिलिटी नहीं होगी, जो मे बी टैक्स वाली बात यहां पे आप नहीं पढ़ पाओगे अनलेस द कॉन्टेक्स्ट अदरवाइज रिक्वायर्स, जो मैंने आर्टिकल 3(2) में समझाया था। अब मान लीजिए हाइपोथेटिकली एक और डायरेक्टर इनकी कंपनी में उसको रिमुनरेशन मिल रही है, क्या उसको आर्टिकल 16 हिट करेगा? आंसर इज नो, उसको आर्टिकल 15 हिट करेगा। आर्टिकल 16 में सर वही कब होगा जो डायरेक्टर फीस है, डायरेक्टर मीटिंग फीस ले रहे हैं। नाउ 17 लेट मी लीव इट 19 अच्छा आर्टिकल 20 इज वेरी इंपॉर्टेंट, वो बता देता हूं। लेट अस से एग्जांपल, और मैं इसमें धवेंद्र साहब आपका मुझे आपकी हेल्प भी चाहिए। लेट अस से एग्जांपल से धवेंद्र साहब का बेटा है और उसका एक फर्दर एक और उनका भी एक बेटा है, मतलब धवेंद्र साहब का एक पोता है। अब जो धमेजा साहब का जो बेटा ही इज अ नॉन रेजिडेंट, ही इज अ नॉन रेजिडेंट और रेजिडेंट इन यूएस है, अब वो कहता है कि अब इनका बेटा चाहता है कि बेटा पढ़ाई वो इंडिया में आके करे, पढ़ाई वो इंडिया में आके करे। धमेजा साहब भी कहते हैं यार हमारे रूट्स इंडिया के साथ जुड़े हैं, आई वॉन्ट यू टू स्टडी इन इंडिया। अब वो जो पोता है वो धमेजा साहब की बात पूरी सुनता है, कहता है ठीक है दादू आपने बोल दिया तो ऐसे ही होगा। व्हाट हैपेंड सर, वो ही इज अ माइनर, ही केम टू इंडिया, अब वो इंडिया आता है, इंडिया में आके 182 दिन सुपर रह लेता है। अब धमेजा साहब को क्योंकि बहुत प्यार करते होते हैं उसे, तो वो अपने फादर को या दादू को फोन मारता है कि दादू पैसे या फादर पैसे, तो फादर क्या करते हैं उनको एक 5 करोड़ का चेक बना के उसको भेज देते हैं, बोलते बेटा तूने बैंक में FD करानी है, और बैंक में FD कराने के बाद 30 करोड़ के लिए बैंक में FD कराने के बाद इसका जो इंटरेस्ट है उसी से आपने अपना खर्चा चलाना है। वो लड़का बहुत समझदार है, ही डू इट। अब क्वेश्चन ये उठता है सर, ये जो इनकम है, जो इंटरेस्ट इनकम है, जो इंटरेस्ट इनकम जो कमा रहा है, क्या वो उसके नॉन रेजिडेंट जो फादर है, नॉन रेजिडेंट जो फादर है उसके हाथ में क्या क्लबिंग होगी? आंसर इज यस, कहीं कोई दिक्कत नहीं है सर, क्लबिंग हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं। लेट अस रिवर्स दिस केस। अब बात करता हूं मैं राजेश जी की। राजेश जी सबको पता है मल्टी बिलियनर, मल्टी ट्रिलियनर, अब इनका बेटा फर्दर बेटा, अब ये कहते हैं मैं अपने बेटे को यूएसए, अपने पोते को भेजूंगा यूएसए पढ़ने। अब वो पोता चला जाता है पढ़ने के लिए, यूएसए पढ़ने जाता है। अब वही वाली बात, दादू पैसे पापा पैसे, ये 5 करोड़ के इनका बेटा 5 करोड़ की FD यूएसए भेज देते हैं और उनको बोलते हैं बेटा तूने FD करानी है, और FD कराने के बाद उस इंटरेस्ट से तूने सिर्फ खर्चा चलाना है, और बच्चा बहुत समझदार है वही काम करता है। अब क्वेश्चन उठता है, वो जो इंटरेस्ट कमा रहा है वो यूएसए में बीइंग अ नॉन रेजिडेंट, क्या उसकी क्लबिंग सर इसके जो फादर है, जो राजेश जी के जो बेटे हैं, क्या उनके हाथ में क्लबिंग होगी? बताइए सर, आंसर यस या नो, मैं वेट कर रहा हूं सर आपका। अभी तो आप सर ओजा साहब के साथ इतने बड़े सेमिनार कर रहे हैं और वो जब कंसेप्ट समझाते हैं तो दुनिया को समझ में आता है सर। प्लीज ट्राई टू अप्रिशिएट सर, जब वो बेटा नॉन रेजिडेंट है पहले उसके हाथ में टैक्सेशन होना चाहिए, उसके पास 64 आएगा। He being a non-resident in India, he being a non-resident, क्या वो जो इंटरेस्ट कमा रहा है, आप प्लीज नोट करें, प्लीज नोट करें, वो जो टैक्सेशन कमा रहा है तो उनके हाथ, उसके हाथ में टैक्स नहीं हो पा रहा अंडर इंडियन टैक्स, तो 64 में क्लबिंग कैसे होगी? 64 में तो क्लबिंग तब होगी, पहले बेटे के हाथ में टैक्स होनी चाहिए, मतलब पोते के हाथ में, के बाद बेटे के हाथ में क्लबिंग हो पाएगी। मैं क्लियर हूं आपको सर, सर काम कैसे होता है आप समझिए सर, लोग कैसे काम करते हैं, लोग कैसे काम करते हैं सर, देखो आर्टिकल 20 को कैसे यूज किया जाता है। आर्टिकल 20 में लिखा हुआ है अगर कोई बच्चा पढ़ने जा रहा है और ही इज अ स्टूडेंट, पढ़ने के लिए जा रहा है, और वो इमीडिएटली उससे पहले किसी कंट्री का रेजिडेंट था और अब यहाँ पे सिर्फ पढ़ने के लिए आया किसी कंट्री में, तो ऐसे केस के अंदर अगर जो पैसे मिलेंगे जो उसी कंट्री से कमा रहा है वही टैक्स होगा, अदरवाइज बाहर के सोर्स से अगर पैसे आ रहे हैं उसके हाथ में टैक्स होंगे। तो लोग क्या करते हैं, अब राजेश जी ने जो FD कराई वो यूएसए में नहीं होगी, वो FD कहाँ पे होगी सर? दुबई में।
अब दुबई में जब एफटी होगी तो क्या है, मैंने आपको बताया फादर के हाथ में टेस्ट होगा नहीं, 64 की क्लबिंग नहीं हो रही। और व्हाट अबाउट बेटा, अब बेटा रेजिडेंट कहां पे है? सर यूएसए में। और यूएसए केस के अंदर ही विल यूज आर्टिकल 20, और आर्टिकल 20 कह रहा है अगर आउटसाइड द सोर्स ऑफ दैट कंट्री, जो यूएसए के बाहर के सोर्स है। सर अब आपको इंटरेस्ट कहां से मिल रहा है? दुबई से मिल रहा है सर, यूएसए से नहीं मिल रहा। तो ऐसे केस में सर वो जो इंटरेस्ट आ रहा है ना, तो बेटे के हाथ में टैक्स होगा यूएसए के अंदर, ना फादर के हाथ में टैक्सेबल होगा इन इंडिया। दिस इनकम विल बी गो सर टैक्स फ्री। मैं क्लियर हूं आपको सर? यू विद मी यस और नो? नहीं, व्हाट योर लाइन ऑफ आर्गुमेंट इज करेक्ट, बट आई थिंक आई हैव टेकन द फैक्ट्स स्लाइटली डिफरेंटली इन द सेंस आई थॉट द मनी इज स्टिल विद इन द कंट्रोल ऑफ द सेंडर एंड टैक्सेशन बेटे के हाथ ना पोते के। तो मैं क्लियर हूँ आपको सर? तो दिस इनकम विल गो टैक्स फ्री, ठीक है सर? नाउ एक बात और आपसे मैं वैसे पूछ लूं बिफोर गोइंग फर्दर, एक पॉइंट पूछ रहा हूं आपसे। मेरा क्वेश्चन आपके बाद हर बंदे से पूछता हूं, 64 में क्लबिंग, अगर चाहे बेटे की बात करूं या वाइफ की बात करूं, सारी होती है सर। मान लीजिए बेटा है, माइनर है, सारी इनकम भी क्लबिंग होगी क्या? बताइए जी, म्यूट पे हैं, बताइए। अगर कोई माइनर बच्चा है कि सारी इनकम जो कमाएगा सबकी अमाउंट सारी इनकम भी क्लबिंग होगी क्या? नहीं सर, नहीं सारी नहीं होगी ना। कौन सी वाली छूट जाएगी सर? सर बेसिकली सर टैक्स फ्री इनकम, उसका नाम का पीपीएफ नहीं होगी, इट इज माइनर जोन्स के लिए अर्निंग इनकम, वो क्लब नहीं होगी। सर आपको लगता है कि मैं इतना आसान चीजें पूछने के लिए आपको पूछूंगा? ये तो पूछूंगा नहीं ना सर, आप ये मान के चलो। चलिए सर, कोई दिक्कत नहीं, आप प्लीज नोट करें, मैं सेक्शन आपको बता रहा हूँ, वो नोट कर लें सर, आप तैयारी कर लीजिएगा। सर कंप्यूटिंग देखिए, सेक्शन 64 बने क्या बोलता है, इन कंप्यूटिंग द टोटल इनकम ऑफ एन इंडिविजुअल देयर शुड बी इंक्लूडेड ऑल सच एज अराइजेस और एक्रूज टू हिज माइनर चाइल्ड। तो जो इनकम रिसीव होती है, प्लीज नोट कर लें। अब आप बोलोगे इनकम रिसीव क्या होती है? सर गिफ्ट रिसीव होते हैं, एक्रू अराइज नहीं होते। Arise has been defined in 26 ITR 27, 1954, E.T. Sassoon, जिसको Excel Industries, Murphy Industries में सर Supreme Court ने confirm किया। Supreme Court ने बोला, what do you mean by accrue arise? Not only you have earned, other person should have liability to pay it also. जैसे मैं example देता हूँ, मैं family के साथ मैं पावा साहब के पास आया, घर पे आया, dinner किया। अब there could be a possibility, पावा साहब बोले दिन पहली बार आया, 2100 पकड़ा दो, 5100 पकड़ा दो, या भी ये उस तरह कुछ भी नहीं पढ़ाते। क्या मैं बोल सकता हूँ बाबा साहब को कि बाबा साहब आपके यहाँ डिनर कराने आया, 2100 जरूर देने पड़ेंगे या 5100 देने पड़ेंगे? आंसर इज नो। गिफ्ट हमेशा रिसीव होता है सर, एक्रू अराइज नहीं होता, किसी की लाइबिलिटी नहीं है। तो व्हाट आई वांट टू से, अगर मेरे माइनर बेटे को गिफ्ट रिसीव हो गए, टेक माई वर्ड्स, 64 बने के हिसाब से वो इनकम मेरे हाथ में क्लब नहीं हो पाएगी सर, क्योंकि सिर्फ एक्रू अराइज वाली इनकम वो कह रहा है। सेक्शन 5 में बोलता है accrue और receive, तो जो income receive होती है सर वो clubbing में नहीं आ सकती, ठीक है सर? आप चेक कर लीजिएगा सर, मैं food for thought दे रहा हूँ। anyway, I'm not going on other details सर, एक दो चीजें मैं आपको बता देता हूँ सर। कभी भी आपकी इनकम अगर FTS आर्टिकल ना हो, मैनेजर सर्विस ना हो, जो हमने डिस्कस किया जैसे, और आपकी इनकम रेलिवेंट आर्टिकल में टैक्सेशन ना हो रही हो, तो हमेशा कोशिश करें एक ही टू बिजनेस इनकम वाइट एस हो, क्योंकि बिजनेस इनकम में टैक्सेशन तभी होता है जब आपका पीए होता है, जबकि अदर इनकम में दिक्कत क्या, पीए की कोई रिलेवेंस नहीं है, तो ऐसे केस में टैक्सेशन आपके हाथ में हो जाएगा। दूसरी बात, मान लीजिए आपने राजेश जी को कुछ पेमेंट करनी है, और राजेश जी को पेमेंट करने के बाद आपने क्रेडिट किया बिल, ही इज अ नॉन रेजिडेंट, और पेमेंट करी आपने 2 महीने बाद, और तब तक मान लीजिए जो आपका रेट था, फॉरेन एक्सचेंज रेट है, वो बढ़ गया। अब ऑफिस बात है, इनको पेमेंट करनी थी मान लीजिए $10, तो $10 उस टाइम पे 80 रुपए था, अब 85 रुपए रेट हो गया, तो टीडीएस तो आपने कब काटा होगा? 80 डॉलर था जब क्रेडिट किया था आपने, तो क्वेश्चन ही उठता है। अब जब आप पेमेंट कर रहे हैं $5 फालतू, तो पेमेंट जब 5 रुपए के हिसाब से उनके पास जा रही है, तो ऐसे केस में क्या उस पर दोबारा टीडीएस काटेंगे? प्लीज नोट करें, आंसर इज नो।
सर ऐसे केस में दिस इनकम विल नॉट बी टैक्सेबल एट ऑल, क्योंकि बिजनेस इनकम बन जाएगी, ये रॉयल्टी के शेप नहीं लेगी। नाउ अब फॉरेन टैक्स रेट के दो तीन इश्यूज की बात कर लेते हैं, देन मैं फिर अपनी वाणी को विराम दूंगा। 15 सिटी में दो तीन इश्यूज दे गए हैं, वो पर डिस्कस कर लेंगे। सर पहली बात, और टाइप्स ऑफ क्रेडिट क्या क्या होते हैं? पहला होता है फुल क्रेडिट, जो टैक्स कटा वो पूरा पूरा मिल जाएगा। एक होता है नॉर्मल क्रेडिट, जहां पे आप कंप्यूटेशन करते हो कि भाई डब्ल्यू टैक्स इनकम कितनी है, वो कैलकुलेशन करते हो, जो नॉर्मली आप सेक्शन 1991 में करते हो। देन एक दो मेथड और अलग है, एक है सर अंडरलाइंग टैक्स क्रेडिट। अब अंडरलाइंग टैक्स रेट कैसे कहते हैं वो समझने सर। सर अंडरलाइंग टैक्स रेट का मतलब होता है, जैसे मैं इंडिया सिंगापुर टीटी बताता हूं, इंडिया सिंगापुर में लिखा हुआ है कि अगर मान लीजिए कोई कंपनी आप होल्ड, आप शेयर होल्ड कर रहे हो, यहां पे भी इंडिया में भी कंपनी है और सिंगापुर में भी कंपनी है, और मान लीजिए आप 25% से ऊपर शेयर होल्डिंग अगर आप लेके चल रहे हो, अब ऐसे केस में जो टैक्स आपने प्रॉफिट पे टैक्स दिया हुआ, होता क्या है पहले आप प्रॉफिट पे टैक्स देते हो, उसके बाद जो पोर्शन बचता है उस पर डिविडेंड डिक्लेयर करते हो। अब अंडरलाइंग टैक्स रेट ये कहता है जो आपने प्रॉफिट पे जो टैक्स दिया है अगर, और आपकी शेयर होल्डिंग 25% से ऊपर है, तो ऐसे केस में वो जो टैक्स पे किया है ना आपने प्रॉफिट पे, उसका भी क्रेडिट आपको मिलेगा एज इफ इट हैज बीन पेड अगेंस्ट डिविडेंड। मैं फिर से बोल रहा हूं सर, अंडरलाइंग टैक्स रेट ये बोलता है जो आपने प्रॉफिट पे टैक्स पे कर दिया है वो भी मिलेगा। तो व्हाट आई वांट टू से सर, इन प्लेस ऑफ आपको डीडीटी जो टैक्स, जो आपको डिविडेंड पे जो टैक्स मिलेगा, साथ में अंडरलाइंग टैक्स रेट का भी एक बेनिफिट मिलता है जो बहुत यूनिक है और हम बहुत जगह यूज करते हैं। एक होता है सर कंसेप्ट होता है टैक्स पेयरिंग। अब टैक्स पेयरिंग किसे कहते हैं सर? मॉरिशियस। सर मॉरिशियस ये बोलता है कि लेट अस एग्जांपल, एक पर्टिकुलर आर्टिकल में टैक्स रेट 10%, पर वो बोलता है भैया आप मुझे सिर्फ 1% दे दो, मैं 90% ये मानूंगा कि मैंने टैक्स पेयर कर दिया, इट इज डीम्ड क्रेडिट आपको दे दूंगा। तो व्हाट आई वांट टू से, दो टैक्स लाइबिलिटी सर 10% की है, सर 10% टैक्स, 90% टैक्स पेयर कर दिया गया है, तो डीम क्रेडिट मिल जाएगा आपको एज इफ यू हैव पेड 10%, पर एक्चुअली आपने पेमेंट कितनी है 1% की। तो ऐसे केस में जो क्रेडिट मिलेगा आपको सर 10% का मिलेगा, 1% का नहीं मिलेगा। नाउ एक और क्वेश्चन कई बार दिमाग में आता है और नॉर्मली हमने बहुत ओपिनियन भी दी है इस पे, और इसमें मैं कुछ फैक्टर्स बता देता हूं। प्लीज नोट करें कि मान लीजिए आप कोहली साहब का वो क्लाइंट है, उसका कहीं किसी कंट्री में FTS मान लीजिए कटिया से 2-3 करोड़ रुपए, अब ऑफिस बात है पूरा का पूरा तो क्रेडिट मिलेगा नहीं, नॉर्मल क्रेडिट मिलता है हमारे यहाँ, चाहे नॉर्मल क्रेडिट मिलता है जो बैलेंस अमाउंट बच जाता है, बैलेंस अमाउंट बच जाता है, क्या उसका डिडक्शन मैं क्लेम कर सकता हूं? तो इसके लिए मैं आपको 2-3 चीजें बता देता हूं। प्लीज रीड 40 सब क्लॉज 2 II पढ़िए, साथ के साथ पढ़िए कि क्या वो जो आपको टैक्स कट रहा है वो ग्रॉस बेस है कि वो नेट बेसिस पे टैक्सेशन हो रहा है, कहीं ऐसा तो नहीं जिसकी डिडक्शन क्लेम कर रहे हो उसका आप रिफंड ले रहे हो, ऐसे बहुत सारे फैक्टर्स जब आप कम्युनिकेट करोगे यू विल कम टू नो आप सेक्शन 371 में आराम से डिडक्शन इसकी क्लेम कर सकते हो जो अनयूटिलाइज क्रेडिट है। जैसे मान लीजिए आप ना टीडीएस तो कट गया 1 करोड़ रुपए, पर आपको क्रेडिट मिला सिर्फ 95 लाख रुपए का या 92 लाख रुपए का, तो बैलेंस 8 लाख का क्या होगा? तो बैलेंस 8 लाख पॉसिबिलिटी है सर आपको डिडक्शन क्लेम मिल सकती है, उसके लिए आपको होमवर्क करना प्रॉपर करना पड़ेगा। अब एक और क्वेश्चन दिमाग में आता है कि भैया सेक्शन 91 में या 90 के अंदर क्रेडिट आप क्या एक्चुअली तभी मिल पाएगा जब आप एक्चुअली पे कर चुके होंगे फाइनेंशियली? मैं आंसर इज नो सर, टैक्स की लाइबिलिटी होनी चाहिए बाद में चाहे पे हो जाए, अब किसी किसी कंट्री में 2-2 साल बाद टैक्स पे होता है, तो ऐसे केस में पेमेंट हो जानी चाहिए एट द टाइम ऑफ असेसमेंट, तो आपको क्रेडिट मिल जाएगा फाइनेंशियली, रिस्पेक्टिव फाइनेंशियली में पेमेंट होना हो मैटर नहीं करता। अब एक और क्वेश्चन आता है, व्हाट अबाउट स्टेट टैक्सेस? अगर मैं जैसे यूएसए की बात करूं, एक्सेप्ट डेलावेयर, व्योमिंग, नवेडा, ये तीनों स्टेट्स मैंने क्यों अलग करी है? मैंने जब टैक्स हेवन में 2019 से बोला था समवेयर बैक इन 5 जुलाई या 19 जुलाई 2019 में, तब भी मैंने समझाया था सर यूएसए इज अ टैक्स हेवन कंट्री। तो प्लीज नोट करें ये तीनों के तीनों, डेलावेयर, व्योमिंग, नवेडा क्या कर रही है? सो नो डाउट यहां पे स्टेट टैक्सेस भी नहीं है, पर ट्रांसपेरेंसी भी बिल्कुल नहीं है, क्योंकि सर आप टैक्स हेवन का मतलब क्या है कि आपके पास ट्रांसपेरेंसी है या नहीं मैटर वो करता है। अब व्हाट हैपेंड अगर मान लीजिए आपने कैलिफोर्निया में बनाया या फिर किसी और वाशिंगटन डीसी में बनाया, तो वहां पे स्टेट भी टैक्स लगाता है इनकम टैक्स और फेडरल भी इनकम टैक्स लगा रहा है। अब जब DTAA की बात करते हैं तो प्लीज नोट कर लें, DTAA जब बात करते हैं तो प्लीज नोट कर लें DTAA सिर्फ फेडरल टैक्स की बात करता है। अब स्टेट ने जो इनकम टैक्स लगा दिया उसका क्या होगा? तो प्लीज नोट कर लें, देयर वाज जजमेंट ऑफ आदित्य खन्ना, अभी जजमेंट आई है 2019 में, जिसने एक्चुअली फॉलो किया था जजमेंट ऑफ कर्नाटक हाईकोर्ट ऑफ विप्रो लिमिटेड, विच सेड कि अगर स्टेट टैक्सेस या कोई भी टैक्सेस जो आपकी DTAA में कवर नहीं है, तो ऐसे केस में उन टैक्सेस का क्रेडिट आपको किससे मिलेगा? सेक्शन 91 में मिलेगा। मैं क्यों आपको सकता
नाउ अब लेट अस डिस्कस फ्यू इश्यूज ऑन 15C 50CB, फिर कोई भी इशू को तो बता दीजिएगा। पहली बात सर, 15C 15CB कैसे इशू होता है वो समझ ले सर। 15C 15CB के चार पार्ट है सर, ABCD। सर सबसे पहले डी समझे, अगर कोई इनकम आप पेमेंट दे रहे हो और इनकम एग्जम्प्टेड है, इनकम एग्जम्प्टेड है तो सर इसमें पार्ट डी लगेगा और तीनों में से कुछ भी लगेगा। पर मान लीजिए देयर कुड बी अ पॉसिबिलिटी कि सर इनकम टैक्सेबल है और वह 5 लाख से कम है तो पार्ट ए लगाएंगे। अगर इनकम टैक्सेबल है और 5 लाख से ज्यादा है और आपके पास 197, 195(2) या 195(3) का सर्टिफिकेट है तो पार्ट बी लगाएंगे। अगर इन तीनों में से कोई भी केस नहीं है तो यू विल इशू अ सर्टिफिकेट अंडर पार्ट सी रेड विद 15CB साथ में देंगे। अब कई बार दिमाग में क्वेश्चन नहीं आता है कि 15CB इशू कौन कर पाएगा, प्लीज नोट कर लें। सर 15CB सर इशू करेगा चार्टर्ड अकाउंटेंट, और प्लीज नोट कर लें सेक्शन 288 जरूर पढ़े। लेट अस टेक एग्जांपल, सर राजीव कोहली जी की कंपनी में मैं इंटरनल ऑडिटर हूं, तो प्लीज नोट करें इफ आई एम इंटरनल ऑडिटर, सेम वे अगर मैं अगर ऑडिट मैं अगर इनका टैक्स ऑडिटर या फिर मैं इनका सेशन ऑडिटर नहीं बन सकता, तो इसका मतलब मैं 15CB भी नहीं इशू नहीं कर सकता। तो प्लीज नोट कर ले, जो इंटरनल ऑडिटर गलती से 15CB इशू कर रहा है दैट इज बैड इन लॉ, आप इशू नहीं कर सकते। 15CB वो इशू करेगा जो टैक्स ऑडिटर बन सकता है। नाउ अब एक क्वेश्चन दिमाग में आता है कि भैया जब आप टैक्स रेट की बात करते हैं, जब 15CB की बात करते हैं, तो कई बार सर 15CB आपको तो लगता है यार मान लो LRS पेमेंट कर रहे हैं, LRS पेमेंट कर रहे हैं, लिबरल रेमिटेंस स्कीम में पेमेंट कर रहे हैं, या फिर मान लीजिए कोहली साहब अपने भाई को कुछ पैसे भेज रहे हैं या धमेजा जी अपने बेटे को पैसे भेज रहे हैं, ऐसे केस में आप तो कहते हो यार 15CB मुझे चाहिए क्यों, ये तो सीधा पार्ट डी में जाना चाहिए। और आंसर आपकी बात अगर आप नोटिफिकेशन पढ़ेंगे यहाँ पे 37 आइटम दिए LRS लिखा हुआ है, पर जब आप एक्चुअली बैंक के पास जाते हैं बैंक बोलता सॉरी मुझे तो भैया 15CB चाहिए पार्ट सी, तो प्लीज नोट कर लें ऐसे केस के अंदर नो डाउट आप ओवर कॉम्प्लायंस कर रहे हैं, तो ओवर कॉम्प्लायंस में कोई दिक्कत नहीं, अंडर कॉम्प्लायंस करने में दिक्कत है। और साथ के साथ हम एक और काम करते हैं, अगर ऐसा कोई सर्टिफिकेट मुझे इशू करना पड़ता है 215CB अब डिजिटली साइन होता है, तो ऐसे केस में एक लेटर और बना के अलोंग विद 15CB की सर हार्ड कॉपी बना के मैं सर बैंक से साइन भी करा लेता हूं, उस लेटर में एक्नॉलेज करा लेता हूं, उस लेटर में लिख देता हूं कि दिस सर्टिफिकेट वाज इशूड ओनली एट द इंस्टेंस ऑफ बैंक ओनली, अदरवाइज देयर इज नो नीड ऑफ इशूइंग 15CB फॉर दिस पर्पस ओनली, वन थिंग ये आप भी कर सकते हैं। नाउ एक और इशू और आपके दिमाग में आएगा नितिन भाई, जब हम 15CB बनाते हैं या फिर हम जब करते हैं तो जो वहां पे जैसे मैं डॉलर से पेमेंट करनी है तो रुपीज में कन्वर्जन करना है, तो रुपीज में कन्वर्जन कब करना है, किस पीरियड का दिखाना है, प्लीज नोट करें इट शुड बी अ डेट ऑफ ट्रांजेक्शन या आपने बुक्स अकाउंट में जब एंट्री डाली है। अगर बुक्स अकाउंट में जब एंट्री डाली है तो रूल 26 के हिसाब से सर आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का सर TTBR रेट देखेंगे। जब हम TTBR रेट देखेंगे अब आप बोलोगे TTBR रेट कहां से मिलेगा, तो TTBR रेट इज टेलीग्राफ ट्रांसफर बाइंग रेट। तो नॉर्मली आप SBI की साइट पे जाएंगे, फॉरेक्स वाली साइट पे जाएं, वहां पे आपको डेज वाइज डिटेल मिल जाती है। और कई बार अगर आपको डेज वाइज डिटेल नहीं मिलती है तो बहुत सारी वेबसाइट्स हैं, इट कुड बी एक्सचेंज SE.com, ऐसी बहुत सारी वेबसाइट्स हैं जहां से आप इस तरह की डिटेल ले सकते हो। पर हैविंग सेड दैट, जब आप सर आप SBI की फॉरेक्स ब्रांच में जाएंगे तो एक पॉइंट और आपको आएगा। मान लीजिए मैं कोहली साहब को पेमेंट सर $4,900 भेज रहा हूं, और वहां पे भी आप देखना सर अलग अलग स्लैब्स बनाए होंगे, $5,000 तक ये रेट TTBR रेट, 5,000 से 15,000 ये रेट, 15,000 से 25,000 वो रेट। तो जो जहां पे आप फॉल कर रहे हैं वो वाला TTBR रेट लेके आप उसको डाल दें। अब आपका क्वेश्चन आएगा नितिन भाई मैंने वो TTBR रेट तो मिला नहीं क्योंकि वो 2 महीने पहले TDS काट लिया था और पेमेंट आज कर रहे हैं, सर्टिफिकेट आज चाहिए, तो ऑफिस बात है मैं रेट उस 2 महीने पुराना लूंगा, अब वो रेट मिल नहीं रहा। अब ऐसे केस में अगर मैंने किसी और साइट से ले लिया तो दिक्कत है, आंसर इज नो, प्लीज नोट कर ले TTBR रेट जो बाकी रेट साइट पे मिलते हैं वो हमेशा SBI की TTBR रेट से ज्यादा होते हैं। तो ऑफिस बात है जब ज्यादा है तो TDS भी आपने ज्यादा जमा किया है, तो आज जब आपने TDS ज्यादा जमा किया तो सर आपको डिपार्टमेंट दिक्कत नहीं करेगा। नाउ अब बात करते हैं सर एक नेट ऑफ टैक्सेस वाला इश्यू छूट गया जो मैं आपको समझाना था। सर मान लीजिए मैंने हेमंत जी को पेमेंट कर दिया और हेमंत जी कहते नथिंग डूइंग, भाई मुझे तो 10 लाख का मतलब 10 लाख रुपए चाहिए, टैक्स वैक्स तूने देखना है। अब ऐसे केस में अगर मान लीजिए मुझे टैक्स की लायबिलिटी आती है तो मुझे ग्रॉसिंग अप करना पड़ेगा अंडर 195A। तो व्हाट आई वांट टू से, अगर मुझे अगर 10% टैक्स काटना है या 10.4 काटना है तो प्लीज नोट करें मुझे 10.4 से ग्रॉस अप करके कैलकुलेशन निकालनी पड़ेगी, तो ये बात आपने ध्यान रखनी है, उसके बाद ही आपकी TDS की लायबिलिटी आएगी। नाउ एक और क्वेश्चन कई बार दिमाग में आता है कि नितिन भाई जब हम 15CB इशू करते हैं
तो क्या मैं टैन नंबर से ही कर सकता हूँ? आंसर इज यस। जैसे बहुत सारी मल्टीनेशनल कंपनीज हैं जिनके टैन नंबर डिफरेंट ब्रांचेस के अलग अलग हैं, और मान लीजिए वो चाहते हैं कि भैया जो इशू कर रहा है उसी की सही महीने में रिस्पॉन्सिबिलिटी रहनी चाहिए, तो आपकी मर्जी, आप पैन से या टैन बेस से आप अपना 15 CB इशू कर सकते हैं। नाउ अगला एक क्वेश्चन आता है, भैया क्या मैं मान लीजिए 15 CB गलत हो गया, मान लीजिए मेरी डिटेल आई और मुझे पता लगा कि आज के मान लीजिए मैंने आहुजा साहब को सुना या किसी और स्पीकर को सुना, बाद में पता लगा यार ये तो मैंने जो 15 CB इशू किया था वो तो कल था, तो क्या मैं 15 CB को आज की डेट में कैंसिल कर सकता हूँ? सर आंसर इज नो। अब जब मैं 15 CB को कैंसिल नहीं कर सकता तो ऐसे केस में क्या 15 CB मैं कैसे वापसी लूंगा? तो प्लीज नोट कर ले, 15 CB तब यूटिलाइज माना जाएगा जब 15 CA के साथ कंपनी हो जाएगा, जब उसको एग्जॉस्ट कर लेगा 15 CA। अब पता लगा 15 CB आपने बताया यार ये तो गलत था, तेरे को 15 CA वापस करना पड़ेगा, तो व्हाट हैपेंस से राइट वे इज कि 15 CA को विद इन 15 डेज आस्क योर क्लाइंट टू रिवोक इट, वो उसे 15 CA को सर कैंसिल कर सकता है। तो जब वो उसे कैंसिल कर देगा आपका 15 CB ऑलरेडी कैंसिल हो जाएगा, और साथ के साथ जो आपने यूटिन जनरेट किया हो उसको भी आप रिवोक कर ले। अच्छा यूटिन जनरेट करना है वो नोट कर लें। उसके बाद देन एक इशू और आता है एज टू लास्ट इशू वन थिंग कि सर मान लीजिए मैं क्रेडिट कार्ड से पेमेंट कर रहा हूँ, गूगल पे से पेमेंट कर रहा हूँ, पेटीएम से पेमेंट कर रहा हूँ, तो ऐसे केस में क्या मुझे 15 CB जो है क्या मैं ऐसे केस के अंदर क्या मुझे 15 CB जनरेट करना है? तो मी आंसर इज नो। प्लीज नोट कर ले, आंसर इज नो। प्लीज नोट कर ले क्योंकि व्हाट हैपेंस जब आप 15 CB जनरेट करते हैं या 15 CB जनरेट करते हैं तो आपको BSR कोड चाहिए। अभी अब इट इज नॉट अ बैंक तो BSR कोड तो आपके पास है नहीं, तो ऐसे केस में देयर वाज अ प्रिंसिपल लैटिन मैक्सिम है लेक्स नॉन नॉन कोगिट एट इम्पॉसिबिलिया, लेक्स नॉन कोगिट एट इम्पॉसिबिलिया, नोबडी कुड बी आस्क्ड टू डू समथिंग इम्पॉसिबल। तो ऐसे केस में इम्पॉसिबिलिटी ऑफ परफॉर्मेंस हो नहीं सकता। तो ऐसे केस में मेरा पर्सनल मानना यह है कि मैं क्लाइंट को बोलता हूं तो 15 CA मैनुअल बना ले, 15 CB मैनुअली बना के अपने पास रख ले, और कल को डिपार्टमेंट मांगे तो यू कैन ऑलवेज गिव दिस कॉपी टू देम। अब एनी इशू ऑन सर कुछ पूछना हो तो बताइए सर। कुछ थैंक यू वेरी मच। कुछ क्वेश्चन है मैं सर थोड़ा सा पढ़ लूं? आप तो राजेश भैया, मेरा नाम सर नहीं है नितिन, आपसे बहुत। अरे सर भाई बोला करो ना यार। नितिन भाई एक क्वेश्चन है सौरभ जी का, वी आर मेकिंग पेमेंट्स टू जूम USA, इज देयर एनी रिक्वायरमेंट टू फाइल 15 CA एंड TDS डिडक्ट? मैंने अभी ना जूम के लिए मैंने बिल्कुल कल परसों ही फोन आया था तो भी मैंने बताया भी था, और मैंने आपको EAC का केस बता दिया। जूम इज नथिंग बट अ सॉफ्टवेयर, प्लीज करें जब आप सॉफ्टवेयर यूज कर रहे हैं इट इज योर एंड कस्टमर, और अगर वो TRC दे देता है, प्लीज नोट कर लें वो TRC दे देता है, तो ऐसे केस में यू कैन ऑलवेज रिलाई ऑन दिस केस लॉ। हैविंग सेड दैट, अगर मान लीजिए हाइपोथेटिकली वो आपको TRC नहीं देता, लेट अस टेक एग्जांपल, और आप मान लीजिए एक्ट में रहे और जूम किसी को दे नहीं रहा TRC, तो ऐसे केस में यू कैन ऑलवेज टॉक अबाउट की जूम की अगर आप बात करें तो ट्रांसफर ऑफ ऑल राइट्स का मतलब ये नहीं है कि उससे आप आगे कल को नया सॉफ्टवेयर बना सकते हो, समथिंग लाइक दिस। आर यू गेटिंग पॉइंट? यू आर जस्ट यूजिंग अ सॉफ्टवेयर, यू कैन ऑलवेज से लाइक दिस कि मैं सॉफ्टवेयर सिर्फ मैं यूज़ ही कर रहा हूँ, और ऐसे केस के अंदर टैक्सेबिलिटी बननी नहीं चाहिए मेरे हिसाब से। तो सर आई बिलीव आप यू कैन ऑलवेज डू दैट, पर आई पर्सनली थिंक सो ऑलवेज ट्राई टू हैव अ TRC फ्रॉम देम एंड रीड डिटेल इन रिलेशन टू EAC दैट पर्टिकुलर जजमेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन, वेदर 15 CB इज रिक्विजिट इन केस ऑफ पेमेंट ऑफ रीइंश्योरेंस प्रीमियम बाय एन इंडियन इंश्योरेंस कंपनी टू द फॉरेन इंश्योरर? सर देखिए जब रीइंश्योरेंस की पेमेंट करते हैं सर, ना तो ये FTS आता है, ना रॉयल्टी आता है, ना ये इंटरेस्ट की डेफिनेशन में आ रहा है, ना डिविडेंड के डेफिनेशन में आ रहा है, तो ऑफिस बात है इट इज नथिंग बट अ बिजनेस इनकम। तो ऑफिस बात है जब आप TRC लेंगे तो आपको नो पी का डिक्लेरेशन देना पड़ेगा, अगर आपके पास TRC नहीं है तो नो बिजनेस कनेक्शन का डिक्लेरेशन ले ले, आपका काम हो जाएगा। पर अगर मान लीजिए इंडिया में बिजनेस कनेक्शन है, पर देयर कुड बी अ पॉसिबिलिटी, मैं आपको बताना भूल गया, बिजनेस कनेक्शन कंपैरेटिवली इज अ वेरी वेरी वाइड टर्म, और जो पी है वो कंपैरेटिवली नैरो टर्म है। अब कई बार ऐसा भी लगता है वो मान लो कई बार एक्टिविटी मिला के वो बिजनेस ऑक्सिलरी एक्टिविटी मिला के या फिर प्रॉपर्टी ऑक्सिलरी एक्टिविटी मिला के अगर वो पी मान लो बिजनेस कनेक्शन बन रहा हो, पर ऐसे केस में मैंने जो आपको एग्जांपल दिया था जहाँ पे कोर एक्टिविटी इंटीग्रल एक्टिविटी अलग अलग है और वो कोई रेवेन्यू जनरेशन नहीं कर रही है, यू कैन ऑलवेज से लाइक कि पी नहीं बन पाएगा, तो ऐसे केस में TRC लेके अगर पी नो पी का डिक्लेरेशन ले ले तो ज्यादा बेटर है। Else, अगर आपके पास आपको लगता है कि नो बिजनेस कनेक्शन भी अप्रूव कर सकते हो तो कहीं कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इन केस ऑफ दुबई देयर इज नो इनकम टैक्स, कैन वैट सर्टिफिकेट ऑफ दुबई वैलिड फॉर क्लेमिंग? अच्छा मैं आपको एक बात सर TRC में एक बात बताना भूल गया सर, व्हेन आई सेड इट हैज टू बी इशूड, जब आप TRC किससे मिलना है, जैसे हमारे इंडिया में इनकम टैक्स अथॉरिटी से मिलेगा
ऑस्ट्रेलिया में ऑस्ट्रेलिया इनकम टैक्स अथॉरिटी से मिलेगा। अब जहां पे इनकम टैक्स लॉ है ही नहीं तो वहां पे इक्विवेलेंट कंपेटिटिव अथॉरिटी, तो वहां पे मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस इशू करता है सर, वहां पे टीआरसी, प्लीज नोट कर ले, टीआरसी इशू करता है। तो ये जो वैट का सर्टिफिकेट है, जीएसटी का सर्टिफिकेट है, ये रेलिवेंट नहीं है। इनकॉर्पोरेशन सर्टिफिकेट इज नॉट रेलिवेंट, ड्राइविंग लाइसेंस इज नॉट रेलिवेंट। व्हाट इज रेलिवेंट, जो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने आपको रेजिस्ट सर्टिफिकेट दिया, दैट इज दैट इज द वैलिड थिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन इज फॉर्म 10F टू बी इन द सेम प्रिस्क्राइब फॉर्मेट एंड हु इज टू साइन द सेम। सर 10F आपको अपने लेटर एड पे साइन करना है, प्लीज नोट करें 10F। मैंने बताया टीआरसी तो ऑफिस बात है, दैट रिक्वेस्ट कंप्यूटर अथॉरिटी देगी। अब छह चीजें मांगी थी आपसे मैंने, मैंने क्या मतलब डिपार्टमेंट ने, अब छह में से दो चीजें वो नहीं दे पा रहा, मान लीजिए पैन नंबर एड्रेस नहीं दे पा रहा, तो आप अपने 10F में रेलिवेंट 10F फॉर्म भरेंगे, उसके साथ वो डिटेल भर देंगे, और जो 10F में जो आप भर रहे हैं उसके साथ रेलिवेंट उसका प्रूफ भी चाहिए। तो जो टीआरसी में लिखा है उसका प्रूफ नहीं चाहिए, प्लीज नोट करें। पर जो आप 10F में लिख रहे हैं, जैसे पैन नंबर, आप ऑफिस बताया सामने वाला जो स्पेन गवर्नमेंट या जर्मन गवर्नमेंट आपका पैन नंबर क्यों लिख के देगी, मान लीजिए वो एड्रेस लिखती नहीं है, उनका फॉर्मेट नहीं है। तो ऐसे केस के अंदर जो आप एड्रेस लिख रहे हैं या पैन नंबर लिख रहे हैं और 10F में लिख रहे हैं, तो उसका साथ आप प्रूफ जरूर दीजिएगा प्लीज। नेक्स्ट क्वेश्चन, एन एनआरआई हु कम बैक इन मार्च 2020 एंड कुड नॉट गो बैक टू 2021 एंड गेटिंग सैलरी फ्रॉम यूके कंपनी इन 2021, वेदर इट इज टैक्सेबल इन इंडिया। सर देखिए, अगर आपका स्टेटस आरओआर का स्टेटस बन गया, प्लीज सर मेरे को फैक्ट्स आपके नहीं पता, अगर वो आरओआर का स्टेटस है तो आपकी वर्ल्ड वाइड इनकम टैक्सेशन हो जाएगी। पर अगर आपका स्टेटस आरएनओआर का है, मान लीजिए आपका स्टेटस आप लास्ट ईयर था तो आप यूके में थे और इस साल सिर्फ इंडिया में है, तो ऑफिस बात है यू विल बी ऑलवेज रिमेन आरएनओआर। तो ऑफिस बात है अगर बाहर कोई इनकम कमा रहे हैं, पर यहाँ पे सर्विस क्या है सर, आप इंडिया बैठे बैठे काम कर रहे हैं, इट इज रेंडर्ड इन इंडिया, तो सेक्शन 912 में टैक्सेबिलिटी बन जाएगी। तो प्लीज नोट करें ऐसे केस में, यस इट विल बी अ टैक्सेबल इन इंडिया 912 में, क्योंकि सर्विस इज रेंडर्ड इन इंडिया और रेंडर्ड इन इंडिया अर्नड इन इंडिया, तो टैक्सेबिलिटी इंडिया में बनेगी सर। Next question, if we book the bull in one financial year and amount is paid in other financial year, then whether TDS would be deductible, and if yes, then at what time, at the time of booking or payment? Sir, मैंने आपको example देके बताया था कि ये सबके लिए नहीं है, around 50% TT में, और that too in the context of article 10, 11, 12. 10, 11, 12 में क्या है कि जैसे मैंने example दिया था जैसे royalty का, अब royalty में जहाँ पे sir पहले paragraph में लिखा हो arising और पेड, और नीचे लिखाओ हाउवर सच रॉयल्टीज, मैं फिर से बोल देता हूँ अराइजिंग और पेड, और सेकंड पैराग्राफ में लिखाओ हाउवर सच रॉयल्टीज, तो आपके दिमाग की घंटी बजनी चाहिए। इसका मतलब टीडीएस की लायबिलिटी पेड बेसिस पे है। तो ऐसे केस में मान लीजिए मेरे को पहले साल का टीआरसी चाहिए होगा कि मैं टीडीएस नहीं काटूं, और जब पेमेंट करूंगा तब भी मुझे टीआरसी चाहिए होगा, अगर वो टीआरसी नहीं चल पाएगा वो इसलिए चाहिए होगा कि जस्ट वॉन्ट टू सी कि अगर मैं आपको जो बेनिफिशियल रेट का बेनिफिट देना चाहता हूं, क्या उस साल आप टैक्स रेजिडेंट है नहीं। लेट अस टेक एग्जांपल हेमंत पावा जी, मैंने इनका नवंबर में बिल रेज हुआ, इज एन इंडिविजुअल सर, जिस साल में मैंने इनको टीडीएस काटना था, यूके के रेजिडेंट थे, तो मैंने इनका टीडीएस नहीं काटा क्योंकि मैंने पेमेंट फरवरी में या मार्च में करनी थी। अगले साल ही है शिफ्टेड टू डेनमार्क, तो प्लीज नोट कर लें जब यूके की इन्होंने रेजिडेंटशिप छोड़ दी तो, और मैं मान लीजिए बेनिफिट जो एफटीएस आर्टिकल का मेक अवेलेबल का जो बेनिफिट है वो मैं बेनिफिट दे रहा हूं से एज टू इंडिया यूके टीटी, अब अगले साल जब मैं पेमेंट करूंगा तो मेरे को टीडीएस काटना है पेमेंट के हिसाब से, तो मुझे दोबारा अब इनका टीआरसी चाहिए। अब ऑफिस बात है क्वेश्चन ये उठेगा नितिन भाई अगर ना मिलता हो तो क्या करेंगे, तो मुझे इनसे इंडेमनिटी बॉन्ड चाहिए होगा, मुझे इससे अंडरटेकिंग चाहिए होगी कि सर आप यहीं के हो, पर मान लीजिए अगर इंडिया डेनमार्क का अगर दे देंगे तो मुझे इंडिया डेनमार्क के हिसाब से फिर टीडीएस की लायबिलिटी काटनी पड़ेगी हिसाब से। नेक्स्ट क्वेश्चन, कैन वी टेक क्रेडिट एंड क्लेम रिफंड फ्रॉम इनकम टैक्स इन इंडिया on the basis of TDS certificate of a foreign country if I don't have any tax liability in India? Sir, आपकी अगर tax liability India में नहीं है फिर कैसे मिलेगा? Sir, try to appreciate. Sir, यहाँ पे credit मिलेगा, refund नहीं मिलेगा. Try to appreciate. और that on a doubly tax income. Please try to appreciate. Next question. Our protocol are in public domain. From where these protocols? Raji, एक मिनट. पहली बार वो जो income है, जैसे मैंने आपको article 6 बताया था, मैंने बोला यार वो इंडिया में tax ही नहीं हो रही। Let us example, आप DTA का बेनिफिट ले रहे हो, वो थोड़ा आप पता लगा, आप बोल रहे मैं इनकम तो ऑफर करूंगा नहीं पर टैक्स टैक्स अगर दे लूंगा वो नहीं चलेगा। तो व्हाट आई वांट टू से सर, आपको जो डबली टैक्स हो रही है, जो इंडिया में भी टैक्स हो रही है और बाहरी कंट्री में भी टैक्स हो रही है, उसी का क्रेडिट मिलेगा। और दूसरी बात, अगर आपका क्रेडिट ज्यादा है और टैक्स लायबिलिटी कम है, रिफंड नहीं मिलेगा आपको। अगर आपको रिफंड कुछ बनता है तो आप रिस्पेक्टिव उस गवर्नमेंट से लोगे जिसने जहां पे टीडीएस कटा है, अगर रिफंड मिलता होगा।
इंडिया में अगर क्रेडिट मिल रहा है तो इंडिया में से क्रेडिट तक मिलेगा, रिफंड नहीं मिलेगा। अब दूसरा क्वेश्चन सर ने प्रोटोकॉल का पूछा, सर प्रोटोकॉल सर पार्ट ऑफ द DTAA है, जब आप पढ़ोगे DTAA निकालेंगे चाहे आप इंस्टीट्यूट की साइड पे चले जाएं, विच इज एक्चुअली मैनेज्ड बाय टैक्समैन ओनली, तो आपको प्रोटोकॉल भी उसमें से मिल जाएंगे, कहीं कोई दिक्कत नहीं। हाउ टू टेक क्रेडिट विदाउट पेन बाय फॉरेन कंपनी, फिर से बोले सर, हाउ टू टेक, हाउ टू टेक क्रेडिट विदाउट पेन नंबर बाय फॉरेन कंपनी, पेन बाय फॉरेन कंपनी। सर अगर मान लो फॉरेन कंपनी का कोई क्रेडिट लेना है, मान लीजिए ऑफिस बात आप क्वेश्चन ये पूछ रहे हो कि देयर कुड बी अ पॉसिबिलिटी कि आपने TDS उसका काट दिया से 20% में, से या फिर उसने आपको TRC दे दिया से इन द केस ऑफ रॉयल्टी FTS एंड इंटरेस्ट, या कैपिटल गेन केस में उसने आपको TRC दे दिया, अब आपको पैन नंबर तो दिया नहीं आपने, तो आप सर्टिफिकेट कैसे इशू करोगे? आपका पॉइंट ठीक है, लेकिन सर ऐसे केस में कहीं ना कहीं आपको पैन नंबर निकाल के देना पड़ेगा अगर आपको क्रेडिट मिलता है वहां पर। अगर गवर्नमेंट ये मान लीजिए डिटेल देके वहां की गवर्नमेंट मान लेगी कि यहाँ पर TDS कट गया होगा तो ठीक, अदरवाइज प्रूव करने के लिए आपके पास तो कोई है तरीका है नहीं, ना तो NSDL में कोई सर्टिफिकेट जनरेट होगा जो आप निकाल के दे पाएंगे। अगर आप मैनुअली कुछ निकाल के दे दें, कुछ साइन करके दे दें जिसको वहां का डिपार्टमेंट मान ले तो ठीक, अदरवाइज अगर आपको गवर्नमेंट ऑथेंटिकेट चाहिए तो पैन नंबर आपको लेना पड़ेगा फॉरेन कंपनी को और उसके बाद वो सर्टिफिकेट इशू करवाना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पेमेंट ऑफ ओशन फ्रेट टू ए फॉरेन कंपनी टैक्सेबल इन इंडिया, फिर से बोले पेमेंट ऑफ ओशन फ्रेट पेड टू ए फॉरेन कंपनी इज टैक्सेबल इन इंडिया। सर मैंने आपको बताया था देयर वाज अ 44B, अगर मान लीजिए अगर आपका केस 172 में फॉल करता है या फिर 44B में फॉल करता है, अगर 172 में फॉल करता है आपको ये देखना है शिप बेस्ड सर्टिफिकेट मिल रहा है, अगर शिप बेस्ड मिल रहा है तो बात खत्म सर, वो पूरा 172 अपने आप में एक कोड है। पर मान लीजिए जहां पे 172 फॉल नहीं करता और आपका केस जो शिप जो आपकी शिपमेंट हो रही है वो इंडियन पोर्ट पे हो रही है, एक्सपोर्ट का केस है, तो प्लीज नोट कर ले अमाउंट अगर आपने पेमेंट कर दी है इंडिया में, इंडिया से बाहर पेबल है, मैटर नहीं करता, टैक्सेबल होगा। पर मान लीजिए कोई आपकी शिपमेंट हो रही है आउटसाइड इंडिया, इंपोर्ट का केस है, और ऐसे केस में अगर आप पेमेंट कर रहे हो आउटसाइड इंडिया, प्लीज नोट करें आउटसाइड इंडिया, अगर उसको इंडिया में ही पेमेंट कर रहे हैं उसका इंडिया में बैंक अकाउंट है तो टैक्सेबल बन जाएगा। तो ऐसे केस में इंपोर्ट के केस में जब आप फॉरेन शिपर को पेमेंट कर रहे हैं इन इंडिया या अमाउंट डीम टू रिसीव इन इंडिया, जो मैंने एग्जांपल देके पावा साहब वाला एग्जांपल देके बताया था, क्योंकि मैंने इनको पेमेंट कुछ करनी थी, मैंने राजेश भाई को बोला राजेश भाई मुझे क्या पेमेंट भेजोगे, सीधा पावा साहब को भेज दो, मुझे ये था कि मेरे कन्वर्जन चार्जेस बच जाएंगे, बट टेक माय वर्ड्स ऐसे केस में टैक्सेबिलिटी बन जाएगी। मैं क्लियर हूं आपको सर? तो व्हाट आई वांट टू से सर, इंपोर्टर के केस के अंदर अगर आप पेमेंट इंडिया से बाहर मंगाते हैं तो सर टैक्सेबिलिटी नहीं बन पाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, इज 15CB रिक्वायर्ड वेयर लोअर रेट ऑफ टैक्स डिडक्शन सर्टिफिकेट हैज बीन इशूड बाय द डिपार्टमेंट। सर मैंने सर 15CB नहीं चाहिए सर, मैंने आपको बताया वहां पे पार्ट बी लगेगा सर, प्लीज नोट कर लें, जहां पे 197 सर्टिफिकेट आया, 195-2 आया, 195-3 आ गया, वहां पे पार्ट बी लगेगा, वहां पे पार्ट सी नहीं लगेगा, पार्ट सी तो सबसे एंड में लगना है, जहां पे तीनों नहीं लगने वहां पे पार्ट सी लगना है अलोंग विद 15CB। नेक्स्ट, पेमेंट मेड टू गूगल फॉर स्पेस फॉर मेल वेदर टैक्स हैज टू बी डिडक्टेड। सर अगर आपने गूगल से स्पेस लिया है, मैंने बताया इट इज नथिंग बट अ सर्वर स्पेस, प्लीज नोट कर लें, मेल के लिए आपने सर्वर स्पेस ही लिया है तो प्लीज नोट कर लें, जब आप सर्वर स्पेस लेते हैं तो ऐसे केस के अंदर अगर वो आपको TRC दे रहा है, प्लीज नोट कर लें, अगर वो TRC दे रहा है तो जो एक्सप्रेशन 5 पड़ी थी एज टू 916, तो मैं आपको ये बता रहा था सर एक्सप्रेशन 5 आप DTAA में नहीं पढ़ पाएंगे, तो ऐसे केस में क्योंकि वो इक्विपमेंट वो सर्वर आपके डिस्पोजल पे नहीं है, इट इज नॉट इन इंडिया, तो ऐसे केस में सर TRC की वजह से DTAA में आपको बेनिफिट मिलेगा, इट विल नॉट बी टैक्सेबल। बट जहां पे सर आपके पास TRC नहीं है तो ऐसे केस में सर टैक्सेबिलिटी इंडिया में बन जाएगी, बिकॉज दैट एक्सप्रेशन हैज ऑलरेडी टेकन अवे ऑल द थिंग्स। नेक्स्ट, वेदर इंस्टॉलेशन कमीशनिंग टेस्टिंग एंड ट्रेनिंग सर्विसेज प्रोवाइडेड बाय ए फॉरेन सप्लायर इन रिस्पेक्ट ऑफ ए प्लांट एंड मशीनरी इन इंडिया इज टेक्निकल सर्विस और नॉट। सर मैंने बताया था अगर मान लीजिए देयर कुड बी अ पॉसिबिलिटी पावा साहब ही मशीन प्लांट बेच रहे हैं और पावा साहब इंस्टॉलेशन कर रहे हैं तो इट दिस सर्विसेज इन परस्यूएंट ऑफ सेल्स, प्लीज नोट कर लें, पर पावा साहब कर रहे हैं लेकिन काम उस पे कोहली साहब या नितिन कन्वर कर रहे हैं, श्रीवास्तव जी कर रहे हैं, तो बात है उस केस में इट कुड बी FTS, प्लीज नोट कर लें, ये डिपेंड करता है सर्विस कौन प्रोवाइड कर रहा है, राइट? अगर सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं हेमंत पावा जी, अब एक केस भी हो सकता है सर प्लांट तो बेचा हेमंत पावा जी ने पर इन्होंने श्रीवास्तव जी को बोला सब कॉन्ट्रेक्टर बना दिया, प्लीज नोट कर लें, तो मैं तो पेमेंट करूंगा हेमंत पावा जी को, प्लीज नोट कर लें, पर जो हेमंत पावा जी अनिल श्रीवास्तव जी को पेमेंट कर रहे हैं, राइट, इट कुड बी FTS। अब ऐसे केस में सर अनिल श्रीवास्तव जी कुड बी अ रेजिडेंट तो कोई दिक्कत है ही नहीं, अगर ये भी नॉन रेजिडेंट है थोड़ी देर के लिए आए हैं
तो आईपीएस भी हो सकता है, इंडिविजुअल पर्सनल सर्विस भी हो सकता है. आर यू रेडी मोहित? तो ये सारे इश्यूज टेकअप करने पड़ेंगे, देखने पड़ेंगे. नेक्स्ट क्वेश्चन, ए कंपनी हैज रिटर्न्ड ए लोन टू एनआरआई इन एनआरओ अकाउंट, नाउ इज रेमिटिंग बैक दैट अमाउंट टू हिज फॉरेन अकाउंट, वुड इट बी हिज इनकम एंड विल 15 सीबी बी एप्लीकेबल? सर वो इनकम कहां से होगी, उसने तो इनकम थोड़ा होगी सर, इनकम थी उसकी, इनकम उसकी इनकम. नेक्स्ट क्वेश्चन, माय क्लाइंट इज होल्डिंग ओसीआई कार्ड इन यूएसए एंड इज रेजिडेंट ऑफ यूएस फॉर लास्ट 45 इयर्स, नाउ होल्डिंग यूएस पासपोर्ट, his funds are lying in India for last more than 25 years in NRE account or NRO account, his tax return are filed in India since 2015-16 and all Indian income IS income included in US tax return, how the fund can be remitted back to USA? Sir, इसमें दो तीन issues बहुत important है, आप please note कर लें. दो, इन्होंने तो बोला है जो Indian income है वो already दिखा रहे हैं. problem कहाँ पे है सर, USA वालों के साथ ज़्यादा दिक्कत क्या है, वहाँ पे फाटका लग गया, और अगर अदर यूएस की बात करूँ तो ब्लैक मनी है. तो प्लीज नोट कर लें उस केस में क्या हो रहा है, व्हाट इज गोइंग टू हैपन. जो आप एनआरई अकाउंट के अंदर सर ऑलरेडी सेक्शन 10 सबसेक्शन 4, सेक्शन 10 सब क्लॉज 4 में ऑलरेडी एग्जम्पशन है. तो हो क्या रहा है यहाँ पे, तो इनकम एग्जम्प्ट है जो एनआरई अकाउंट में पैसे पड़े हुए हैं, दे आर नॉट शोइंग दोस एफडी इन इन दैट यूएस अकाउंट और यूरोपियन कंट्रीज रिस्पेक्टिव रेजिडेंट कंट्री में दिखा नहीं रहे. अब हो क्या रहा है, वहां से फाटका या फिर ऑटोमेटिक इन्फॉर्मेशन से ड्यू टू अब इन्फॉर्मेशन जनरेट होनी शुरू हो गई है. अब ऐसे केस के अंदर प्लीज नोट कर ले, पहली बात सर यहाँ पे दिक्कत सबको आएगी एक बात, पर इनके वाले केस में जब ये बोल रहे हैं कि ऑलरेडी ये इनकम पूरी दिखा रहे हैं तो ऐसे केस में कुछ कोई दिक्कत नहीं है सर. ही कैन ऑलवेज शिफ्ट द अमाउंट ओवर देयर, सिंस इज अ नॉन रेजिडेंट तो $10 million भेज सकते हैं. अगर ये रेजिडेंट होते एज पर फेमा तो $2.5 lakh भेज सकते थे एज पर एल आर एस. सर अब एक अखिल गर्ग जी के तीन क्वेश्चन रहते हैं, मैं उनको कहूंगा कि वो आपसे फोन कर लेंगे. तो मेरा कुछ बोलने में गलती हो रह गई हो, कुछ मेरे समझाने में गलती रह गई हो, मेरा कुछ खराब रह गया, तो आई एम सॉरी. और एक बात और मैं जो बहुत बोलना चाहता था सर, बहुत इंपॉर्टेंट है मेरा चाहता था, पहले ही बता दूं सर, 9 तारीख को वी आर ऑलरेडी प्लानिंग एनआईआरसी ड्राइव कोवैक्सीन, प्लीज नोट कर लें सर. सर 18 से जितनी मर्जी एज हो, कोई एज का आपको मैटर नहीं है सर, आपका फर्स्ट डोज हो सेकेंड डोज हो मैटर नहीं करता सर. सर इट इज मेंट फॉर सर सीएस एंड इमीडिएट रिलेटिव्स, एक आध दो कजन वजन भी चल जाएंगे जो मैं आपको बता रहा हूँ. टारगेट ये है कि सर वी वॉन्ट टू पार्ट ऑफ दिस, ऑलरेडी हमारे एनआईआरसी ने ऑलरेडी कराए थे, ऑलरेडी 3,000 कर चुके हैं. नाउ हमारा टारगेट वी आर क्रॉसिंग माइट बी, हमारा टारगेट है 1500-2000 वैक्सीन तब लगाएंगे और 2-4 जगह और करेंगे. तो मैं प्लीज आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, आपने फर्स्ट डोज लगानी है, सेकेंड डोज लगवानी है, को वैक्सीन लगवानी है, तो प्लीज रजिस्ट्रेशन करा दें. और कोशिश करके सर अपने भी आसपास सबको बोले कि भैया अगर हमें कोविड से बचना है तो जब तक 60-70% हमारा मान लीजिए लोग वैक्सीनेटेड नहीं होंगे, तब तक इस हर्ट इशू से जो दिक्कत आ रही है तब तक ये चीजें सॉल्व नहीं हो पाएंगी. मेरी पर्सनल आपसे रिक्वेस्ट है सर, इस चीज में हम लोगों का प्लीज साथ दें. ओवर टू यू सर. थैंक यू वेरी मच वंस अगेन. आई रिक्वेस्ट आवर गुरुजी सुनील धमीजा जी, प्लीज प्रेजेंट अ वोट ऑफ थैंक्स. सर सर हेमंत जी सेइंग समथिंग सर. हेमंत अच्छा हेमंत सर सर प्लीज प्लीज सर एक चीज पूछना चाह रहा था. खान भाई हेलो, एक्सीलेंट जॉब बाय एक्सप्लेनिंग ऑल द प्रोविजंस ऑफ द एक्ट डीटीए इंक्लूडिंग ऑल द aspects of the foreign taxation also, and we are really convinced, but I feel the subject is so wide and it requires a full day deliberation, and on the part for the benefit of my all members, I would request Rajesh ji, sometime if it is possible we hold a seminar or a web seminar for a little longer period, maybe 4-6 hours. If Nitin ji can really be that, but because it requires that, and in, especially in view of the fact that our economy is now becoming, we are globalizing to a lot extent, and more such issues are coming up, they are creeping up. So I request that we hold that kind of a seminar, whereby all these things can be tracked in a more positive manner. But I am really thankful the way you have done in such a short time. You have covered so exhaustively and in a such a lucid manner
the entire gamut of foreign taxation under this is we are really thankful to you. Thanks a lot. Thank you, sir. Thank you very much. Thanks a lot. So thanks a lot to all of you, Aman ji, Rajesh bhaiya, Rajiv Bole ji, Shrivastav ji, Chavla ji. कल हमारा फिर अगेन प्रोग्राम है पेनल्टीज अंडर इनकम टैक्स है और स्पीकर है मैडम रानो जैन जी. अरे बाप रे, मैं अभी भेजूंगा, आप जरा रजिस्ट्रेशन कर लेना. थैंक यू सर.